So hello and welcome everyone. Welcome to an academy which is India's largest learning platform. So I welcome you all on this platform. So let's begin today's session. Okay, so this is a brief introduction about myself. My name is Alok Singh and I have done my M.Tech in Machine Design from NIT Kurukshetra, and I have mentored more than 25,000 students in online as well as offline platforms. I've cleared UPPSC Assistant Engineer Examination. Apart from that, I have qualified GATE 4 times with top ranks and I have a total teaching experience of more than 5 years. Okay, so let's begin with today's session. So before we proceed to the session, I would like you to download the Unacademy's learning app. Agar abhi tak aap logon ne nahi kiya hai, so go and download. Kar liya hai, so it's good. So what you will get in this app, you can watch the special classes. Aap yahan par special classes dekh sakte ho. Special classes. And these special classes are free courses. These are free course. Okay, so you need not to take any subscription at all. आपको कोई subscription वगैरह लेने की जरूरत नहीं है. So इसको कोई भी देख सकता है. What you have to do, just you have to use a code to unlock the special class. इसको आपको unlock करना होगा. And to unlock this, you can use the code Alok S. ठीक है? So using this code, you can unlock any special classes. ऐसा नहीं है कि सिर्फ इसे आप मेरी special class को unlock कर सकते हो. Any educator's special class you can unlock with this code. करेक्ट. सो आप देखोगे बहुत से प्रैक्टिस सेशंस यहां पर होंगे स्पेशल क्लास में. बहुत से क्वेश्चंस आपको नए नए क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे. सो एवरीथिंग यू विल गेट हियर. सो एक बार इस पर जाकर जरूर देखिएगा, है ना. चलिए फिर आगे बढ़ते हैं. एंड व्हाट एल्स यू विल गेट, यू विल गेट डेली लाइव क्लासेस. डेली लाइव क्लासेस विल बी देयर. ओके, लाइक स्पेशल क्लासेस विल बी देयर, लाइक सम पेड कोर्सेज, फ्री कोर्सेज, ऑल विल बी देयर. एंड लाइव टेस्ट एंड क्विजेज आर ऑर्गेनाइज्ड. So you can attend those tests and quizzes. Courses will be structured, like it will be designed as per the requirement of the examination, as per the syllabus of the examination, and unlimited access to all the videos. ठीक है, तो यहाँ पर जितने भी वीडियो हैं उनकी आपके पास अनलिमिटेड एक्सेस है. दैट मीन्स यू कैन वॉच ए वीडियो एन नंबर ऑफ टाइम्स. ऐसा कुछ नहीं है कि अगर आपको एक बार समझ में नहीं आया तो यू कैन गो एंड वॉच द रिकॉर्डिंग्स ऑल्सो. करेक्ट. सो This is the plus subscription. So paid subscriptions है के अंडर में आता है आपका plus subscription. So under plus जो भी अभी मैंने आपको चीजें बताई, all the things are there in the plus subscription. और the next paid subscription is your iconic subscription. अगला है आपका iconic. And under iconic, all the plus benefits are there. And there are some extra benefits like personal coach, study tracker, and mains question and answer practice. Okay? Like if you are preparing for engineering services, civil services, so there mains paper will be there, conventional paper will be there, or you are preparing for any state engineering services examination. So yes, you will get the mains question and answer, practice sessions will be there, study tracker will be there, like how much you have covered, so that will be shown as a percentage. Okay, so and you will get to learn with the top educators of country on this platform. Aapko India ke top educators is platform pe milenge. ओके, सो आफ्टर डाउनलोडिंग द ऐप यू हैव टू सेलेक्ट योर गोल. आपको अपना गोल सेलेक्ट करना है गेट एंड एससी. ठीक है, सो उसके बाद आप जाके अपनी ब्रांच के अंदर कोर्सेज में इनरोल हो सकते हो. सो यू कैन सी ऑलमोस्ट फॉर एवरी ब्रांच देर इज ए कोर्सेज गोइंग ऑन. सो यू कैन इनरोल इन एनी ऑफ दोज कोर्सेज. सो रिसेंटली यस्टरडे वन बैच हैज बीन स्टार्टेड फॉर गेट 22 एंड 23, है ना. सो 11th ऑफ जनवरी को यस्टरडे एक बैच स्टार्ट हुआ. सो यू कैन गो एंड इनरोल इन टू दैट बैच. अभी जस्ट स्टार्ट हुआ है वो. ओके, सो अभी सिर्फ इंट्रोडक्शन हुआ होगा. सो अगर आप अभी लेट नहीं है, सो यू कैन गो एंड ज्वाइन द बैच. बट दैट बैच इज फॉर गेट 22 एंड 23. ठीक है, दो बैच स्टार्ट हुए हैं. ओके, सो प्लस की बात करते हैं. सो प्लस मैंने ऊपर अभी आपको बताया था, लाइक लाइव टेस्ट, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज. आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो आफ्टर द क्लास. Interactive live classes will be there, like you can interact with your educator. आप अपने doubts put कर सकते हो. So all the things will be there in the plus subscription. And ये सारे के सारे आपके iconic में हैं. इनके अलावा कुछ extra benefits हैं, ठीक है? Like preparatory study material you will get a personal coach who will mentor you, who will monitor your preparation. Okay, so yes, there are some extra benefits. So pricing details भी इसकी थोड़ी सी different होगी. So let's check that. So under the plus subscription, you can see जो भी बैचेस स्टार्ट हुए हैं. सो एक बैच 28 दिसंबर को स्टार्ट हुआ है, ए बैच. एंड नेक्स्ट बैच आपका स्टार्ट हुआ है 11th ऑफ जनवरी को. एंड नेक्स्ट बैच आई थिंक स्टार्ट होने वाला है 18th ऑफ जनवरी को. सो आप उस पे इनरोल हो सकते हो. सो आपको करना क्या है, यू हैव टू गो एंड परचेज द प्लस सब्सक्रिप्शन इफ यू आर एमिंग फॉर गेट 22,
है ना, गेट 22 के लिए आपका एम है, सो यू कैन इनरोल इन टू एनी ऑफ दीज टू एंड बेटर विल बी दिस वन, 18 मंथ्स विल बी बेटर, सो यू कैन गो एंड इनरोल इन टू दिस वन एंड दिस इज द प्राइजिंग एंड इफ यू यूज दिस कोड आलोक एस, सो द प्राइजिंग विल बी दिस वन, सो यू विल गेट अ डिस्काउंट एंड द फाइनल प्राइज विल बी 34,000 फॉर 18 मंथ्स एंड दोज हु आर एमिंग फॉर गेट 23, जो उनके 23 के लिए बैच स्टार्ट हुआ है, सो दे कैन गो फॉर दिस वन 2 ईयर सब्सक्रिप्शन प्लान एंड हेयर ऑल्सो यू हैव टू अगेन यूज द कोड आलोक एस एंड यू विल गेट द 2 ईयर सब्सक्रिप्शन प्लान इन 39,600, सो दिस इज द प्राइजिंग, सो डोंट फॉरगेट टू यूज दिस कोड आलोक एस एंड इफ यू आर लाइक एमिंग फॉर दिस एग्जाम सो डोंट वेट बिकॉज द बैच हैज बिन स्टार्टेड, तो उसमें जितनी जल्दी आप इनरोल होंगे तो चांसेस हैं उतनी जल्दी आपका कोर्स कंप्लीट होगा, आपको लास्ट में टाइम ज्यादा मिलेगा फॉर द प्रैक्टिस सेशंस एंड ऑल। ओके, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं एंड दिस इज द आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन, अंडर आइकॉनिक ओनली टू ऑप्शन आर देयर, 1 ईयर एंड 2 ईयर एंड हेयर ऑल्सो बिफोर इनरोलिंग यू दे विल आस्क हैव ए रेफरल कोड, सो यहां पर आपको पुट करना होगा आलोक एस एंड यू विल गेट द 2 ईयर और लाइक दिस 1 ईयर आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन इन 45,000 एंड 2 ईयर आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन इन 66,000। यस, प्राइसिंग इज लिटिल बिट हाई बट यस देर आर सम एक्स्ट्रा बेनिफिट्स ऑल्सो। ओके चलिए फिर, यस दिस इज द बैच विच आई एम टॉकिंग अबाउट, सो ये बैच स्टार्ट हुआ है यस्टरडे 11th of January एंड द टॉप एजुकेटर्स आर देयर इन दिस बैच, सो दिस एक्सेंट बैच इज फॉर गेट 23 के लिए है, सो इनरोल आप कर सकते हो इस बैच में यूजिंग दिस कोड। सिमिलरली देर इज ए बैच फॉर गेट 22 एस्पिरेंट्स, 22 के लिए भी बी बैच स्टार्ट हुआ है, अगेन ये भी स्टडी को स्टार्ट हुआ है, सो यहां पर भी आप एनरोल कर सकते हो यूजिंग द कोड आलोक एस। करेक्ट, चलिए फिर, एंड टुडे एट 6 PM देर इज ए अन अकेडमी कॉम्बैट, सो दिस विल बी ए टेस्ट, सो देर विल बी 15 क्वेश्चन, यू हैव टू अटेम्प्ट दैट 15 क्वेश्चन इन 1 आवर, सो यस डोंट फॉरगेट टू इनरोल इन टू दिस अन अकेडमी कॉम्बैट, आप इसमें इनरोल हो सकते हो, आपको ऐप पे जाना होगा, सो इनरोल होने के लिए आपको यहां पर कोड मांगेगा, सो यू कैन यूज द कोड आलोक एस टू इनरोल इन टू दिस अन अकेडमी कॉम्बैट जो कि आज शाम को 6 बजे है। ठीक है, चलिए, एंड देर आर एक्साइटिंग प्राइजेस ऑल्सो फॉर द रैंकर्स एंड फॉर माई प्रैक्टिस सेशंस यू कैन फॉलो मी ऑन द अन अकेडमी यूजिंग दिस लिंक। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का सेशन हमारा, डिजाइन ऑफ बियरिंग्स, डिजाइन ऑफ बियरिंग्स। एक्चुअली ये सेशन होने वाला था 2 दिन पहले बट एक्चुअली बिकॉज ऑफ सम टेक्निकल इशू ये नहीं हो पाया, सो यस टुडे वी विल कवर और वी विल कंप्लीट दिस टॉपिक डिजाइन ऑफ बियरिंग्स। ओके यस दिस इज इंपॉर्टेंट टॉपिक, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके ऊपर क्वेश्चन आते हैं गेट में अल्टरनेटिवली, रेगुलर तो नहीं आते हर साल ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे बट यस इसकी लाइक फ्रीक्वेंसी अगर देखोगे क्वेश्चन पूछे जाने की तो है, ऑलमोस्ट अल्टरनेट ईयर्स पे जरूर आते हैं। ठीक है, और 1 या 2 नंबर का क्वेश्चन इससे पूछा जाता है और आप देखोगे जो क्वेश्चंस हैं बहुत रेयरली, कभी कभार कुछ क्वेश्चंस आते हैं जो थोड़े से कॉन्सेप्चुअल होते हैं, अदरवाइज डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं। सो एक तो न्यूमेरिकल पोर्शन से क्वेश्चन आ गया, दूसरा जो थ्योरेटिकल पोर्शन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक से, उसमें होता है कि ये अगर आपकी बियरिंग है तो ये कौन सा लोड ले सकती है, दिस कैन बियर द एक्सियल लोड और द रेडियल लोड और बोथ, तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सो थ्योरेटिकल क्वेश्चन होगा तो ये होगा कि ये पर्टिकुलर बियरिंग है किस तरीके का लोड बियर कर सकती है, और जो दूसरे तरीके का क्वेश्चन आ सकता है वो आपका न्यूमेरिकल पार्ट के क्वेश्चन होंगे जहां पर आपसे लाइफ के बारे में पूछा जाएगा कि व्हाट इज द लाइफ ऑफ दिस बियरिंग। ओके सो लेट्स बिगिन विद द सेशन, चलिए स्टार्ट करते हैं एंड शेयर द लिंक ऑफ दिस वीडियो विद योर फ्रेंड्स ऑल्सो, अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर करिए, व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करिए सो दैट दे कैन ऑल्सो गेट द बेनिफिट। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं, सो व्हाट आर द टॉपिक्स विच वी विल कवर, सो रोलिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग एंड स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग, है ना, सो बेयरिंग्स के अंदर हम लोग ये दो टॉपिक कवर करेंगे, रोलिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग एंड स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग। सो रोलिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग से मेनली जो क्वेश्चन आते हैं वो आपके वही लाइफ वाले क्वेश्चन होते हैं कि ये कितनी लाइफ होगी इसकी इस तरीके से, या ये पर्टिकुलर बेयरिंग है कौन सा लोड ले सकती है। ठीक है, सो और स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग से आपके पास क्वेश्चन आते हैं सोमरफील्ड नंबर फाइंड आउट करने के, कितना टॉर्क का लॉस हो गया, कितना पावर का लॉस हो गया, इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग से, तो सारे क्वेश्चन हम लोग इस सेशन में कवर करेंगे। ओके चलिए फिर स्टार्ट करते हैं, सो बिफोर वी प्रोसीड टू दिस रोलिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग एंड स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग लेट्स सी द बेयरिंग। ओके सो लेट्स सी द बेयरिंग, व्हाट इज द फंक्शन ऑफ दिस बेयरिंग, सो यू कैन सी इन ऑलमोस्ट एवरी मशीन कंपोनेंट यू विल सी बेयरिंग्स आर यूज्ड, बेयरिंग्स आर यूज्ड बहुत जगह, देखो सपोर्ट करने के लिए यूज होता है, मेन फंक्शन क्या होता है, शाफ्ट को सपोर्ट करना, फ्रिक्शन को रिड्यूस करना। ठीक है, सो यू कैन सी दीज आर द बियरिंग्स,
सो दीज आर द सो दिस इज द पार्ट्स ऑफ द बेयरिंग विच वी आर गोइंग टू कवर, है ना। ये सारे के सारे पार्ट्स हम लोग देखेंगे, कौन कौन से पार्ट्स हैं, किस तरीके से हम लोग इसको देखते हैं। सो ऑल द पार्ट्स वी आर गोइंग टू कवर, लाइक वॉट इज बॉल्स, रेसेस, केज, तो ये सारी चीजें हम लोग देखेंगे इसमें। बॉल क्या है, रेसेस क्या है, केजेस क्या है। सो यस, दिस इज अ स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग, जिसके बारे में अभी हम लोग ऊपर बात कर रहे थे। स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग एंड रोलिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग दो टॉपिक है इसके अंदर। ओके, सो यस, दिस इज अ थ्रस्ट बेयरिंग। सो ये सब क्लासिफिकेशन है, आगे चल के सारे क्लासिफिकेशन हम लोग देखेंगे, फिर से सब देखेंगे। सो बिफोर वी स्टार्ट वी शुड नो, ओके, सो ऑलमोस्ट इन एवरी मैकेनिकल कंपोनेंट यू विल सी द बियरिंग्स आर यूज। सो लेट सी द बियरिंग्स। ओके, सो इन देर इज अ ब्रांच कॉल्ड ट्राइबोलॉजी। ओके, सो दैट मीन्स ट्राइबोज प्लस टेक्नोलॉजी। ओके, दिस इज ए ग्रीक वर्ड विच मीन्स रबिंग प्रोसेस, विच मीन्स रबिंग प्रोसेस, विच मीन्स रबिंग प्रोसेस। ओके, सो टेक्नोलॉजी रिलेटेड टू लुब्रिकेशन, वी कैन से दैट ट्राइबोलॉजी इज ए टेक्नोलॉजी रिलेटेड टू लुब्रिकेशन टू रिड्यूस द फ्रिक्शन एंड वियर। सो सेम चीज हम लोग बियरिंग से भी वही करते हैं, बियरिंग में भी वही चीज करते हैं। कब देखो, बियरिंग में क्या होता है, जब भी कभी रिलेटिव मोशन होगा, वेन एवर देर इज ए रिलेटिव मोशन बिटवीन टू मशीन एलिमेंट, किसी भी अगर दो मशीन एलिमेंट के बीच में अगर रिलेटिव मोशन हो रहा है, सो द एलिमेंट विच इज स्टेशनरी एंड सपोर्टिंग द मूविंग एलिमेंट, दैट इज कॉल्ड एज द बियरिंग। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप एक जनरल एग्जाम्पल हो, शाफ्ट के केस में नहीं, एक जनरल एग्जाम्पल लेते हैं। सो दिस इज द मूविंग मशीन एलिमेंट, ये आपका मूविंग मशीन एलिमेंट है, ये आपका मूविंग मशीन एलिमेंट है, मूविंग मशीन एलिमेंट, ये हो गया मूविंग मशीन एलिमेंट। एंड दिस इज द स्टेशनरी मशीन एलिमेंट, स्टेशनरी मशीन एलिमेंट। सो ये जो स्टेशनरी मशीन एलिमेंट है, जो सपोर्ट कर रहा है द मूविंग मशीन एलिमेंट को, दिस इज कॉल्ड एज द बियरिंग, इसको हम लोग बोलते हैं दिस इज द बियरिंग, ये हो जाएगा आपका बियरिंग, करेक्ट। बट हमें यहां पर शाफ्ट के रिस्पेक्ट में देखना है ना, वी आर गोइंग टू कवर द बियरिंग विद रिस्पेक्ट टू द शाफ्ट, कि शाफ्ट के रिस्पेक्ट में हम लोग बियरिंग को कैसे डिफाइन करते हैं, करेक्ट। चलिए फिर देखते हैं, विद रिस्पेक्ट टू द शाफ्ट, अगर हम लोग शाफ्ट के रिस्पेक्ट में देखते हैं, विद रिस्पेक्ट टू द शाफ्ट, सो यू कैन से दैट बेयरिंग इज ए मशीन एलिमेंट हुज फंक्शन इज टू टेक द लोड्स फ्रॉम द शाफ्ट, है ना। शाफ्ट के ऊपर, शाफ्ट के ऊपर जो लोड एक्ट कर रहा है, उसको लोड को लेना और शाफ्ट का मोशन उस डायरेक्शन में अवॉइड करना, है ना। अगर आपका ये शाफ्ट है, एंड दिस इज द बेयरिंग, दिस इज द बेयरिंग, सो बेयरिंग का क्या काम है, टू टेक अप द लोड्स ऑफ द शाफ्ट, है ना। सो टू टेक अप द लोड्स ऑफ द शाफ्ट, सो इफ दिस इज बेयरिंग नंबर वन, दिस इज बेयरिंग नंबर टू, दिस इज द शाफ्ट, एंड इफ द टोटल लोड ऑफ द शाफ्ट इज डब्ल्यू, सो सपोज दिस विल बी लाइक दिस वन, सो द लोड इज एक्टिंग इन दिस डायरेक्शन, लोड किस डायरेक्शन में लग रहा है, लोड आपका इस डायरेक्शन में लग रहा है, सो बेयरिंग का यह भी काम है to avoid the motion of the shaft in the direction of the applied load, जिस direction में load लग रहा है उस direction में shaft के motion को avoid करना, ये सारे कुछ functions हैं bearing के, अगर हम लोग shaft के respect में बात करते हैं। So yes, you can see the functions of bearing, अगर हम लोग shaft के respect में बात करते हैं, so what is the function of bearing, is to support the shaft, so main function है shaft को support provide करना और an axle and to hold them in the correct position, सो मेन फंक्शन है बेयरिंग का टू सपोर्ट द शाफ्ट और एन एक्सल एंड टू इंश्योर फ्री रोटेशन ऑफ द शाफ्ट विद मिनिमम फ्रिक्शन। ओके, सो ऊपर आपने देखा सर ट्राइबोलॉजी, यहां पर हम क्या करें, लुब्रिकेशन के बारे में पढ़ रहे हैं, टू अवॉइड द फ्रिक्शन एंड वियर, सो यस टू इंश्योर फ्री रोटेशन ऑफ द शाफ्ट विद मिनिमम फ्रिक्शन, एंड द लास्ट वन
to take up the loads acting on the shaft or axle and to transmit them to the foundation or the frame of the machine. Okay, so these are the three main functions of any bearing. किसी भी एक आप bearing की बात करोगे, so these are the main functions of any bearing. Okay, so फटाफट से इसको note down करेंगे और you can take the screenshot of this part. So if you have any doubt, so you can ask in the comment box. आप पूछ सकते हो. If you have any doubt, so you can put your doubt in the comment. Okay, फिर आगे बढ़ते हैं. Let's see the classification of the bearing. Bearings का classification check करते हैं फिर. So classification of the bearing. So before we classify, let's see कि power loss के basis पे हम लोग किस तरीके से classify कर सकते हैं. So here we know that power loss that is given by torque. यहाँ पर क्योंकि friction present है, so frictional torque will be there. यहाँ पर friction present है, so frictional torque will be there. So torque into omega. इस तरीके से आप बोल सकते हो, this is the power loss. And this frictional torque, this is given by frictional force into the radius into omega. Correct. And we know that R into omega is the velocity. Velocity equals to R into omega. So this direction mein friction force, agar mujhe us direction mein velocity mil gayi, so I can say that power loss, this equals to, yahan par aap isko likh sakte ho, frictional force V, yahan par ye R ओमेगा है, सो फ्रिक्शनल फोर्स को आप लिख सकते हो, फ्रिक्शनल फोर्स इक्वल्स टू म्यू इनटू द नॉर्मल फोर्स. ओके, म्यू इनटू द नॉर्मल फोर्स आप फ्रिक्शनल फोर्स को लिख सकते हो, म्यू इनटू द नॉर्मल फोर्स. तो नॉर्मल फोर्स क्या है, जो वेट उसके ऊपर एक्ट कर रहा है. ओके, सो यहां पर जो मैंने आपको बताया था, दिस इज द नॉर्मल लोड एक्टिंग. सो हियर यू कैन राइट फ्रिक्शनल फोर्स इक्वल्स टू म्यू इनटू डब्ल्यू, जो लोड एक्ट कर रहा है शाफ्ट के ऊपर, एंड आर ओमेगा हो जाएगा वी. तो यहां से आपका पावर लॉस का एक्सप्रेशन आ जाता है इन केस ऑफ बियरिंग्स. ठीक है, सो दिस इज द पावर लॉस दैट इज म्यू इनटू डब्ल्यू इनटू वी. एंड वी नो दैट म्यू इज द कोफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन. म्यू आपका क्या है, म्यू इज द कोफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन. ये आपका कोफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन है. एंड म्यू फॉर रोलिंग, म्यू रोलिंग के केस में बहुत कम होता है एज कंपेयर टू द म्यू ऑफ स्लाइडिंग. स्लाइडिंग में कोफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन ज्यादा होगा एज कंपेयर टू द रोलिंग. सो दैट्स मीन आई कैन से दैट अगर म्यू की वैल्यू बहुत ज्यादा है स्लाइडिंग में, सो यू कैन से दैट कि पावर लॉस जो होगा स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग. So, जो पावर लॉस होगा स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग में, दैट विल बी वेरी हाई एज कंपेयर टू द पावर लॉस ऑफ रोलिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग. ठीक है ना, तो ऊपर अभी हम लोगों ने क्लासिफाई किया था यहां पर. जस्ट वन मिनट पीछे चलते हैं. यस, सो रोलिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग एंड स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग, ये दो बियरिंग्स हम लोगों ने क्लासिफाई की थी. सो यस, दीज टू बियरिंग्स, इसको अगर आप देखोगे, सो अगर आप पावर लॉस के बेसिस पे क्लासिफाई करते हो, सो यू कैन सी दैट म्यू फॉर स्लाइडिंग इज वेरी हाई एज कंपेयर टू द म्यू फॉर रोलिंग. सो पावर लॉस भी स्लाइडिंग में ज्यादा होगा एज कंपेयर टू द रोलिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग. और क्योंकि यहां पर म्यू की वैल्यू बहुत कम है, दैट्स वाई वी कॉल दिस बियरिंग एज एंटी फ्रिक्शन बियरिंग. इसको हम लोग एंटी फ्रिक्शन बियरिंग भी बोलते हैं. दिस इज ऑल्सो कॉल्ड एज द एंटी फ्रिक्शन बियरिंग. ठीक है, इसको हम लोग एंटी फ्रिक्शन बियरिंग भी बोलते हैं. इज इट क्लियर अनूप? गुड मॉर्निंग अनूप. चलिए फिर देखते हैं. सो वी कॉल दिस बियरिंग एज एंटी फ्रिक्शन बियरिंग ऑल्सो. इसको हम लोग एंटी फ्रिक्शन बियरिंग से भी वो करते हैं. नाउ सी क्लासिफिकेशन बेस्ड अपॉन द टाइप ऑफ फ्रिक्शन, सो बियरिंग्स आर क्लासिफाइड इनटू टू कैटेगरीज. वन इज योर स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग और दूसरा हम लोग क्लासिफाई करते हैं रोलिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग. तो एक एक करके देखेंगे.
सो जस्ट 1 मिनट, इसको हम लोग देखते हैं। सो फर्स्ट विल सी दिस वन द रोलिंग कॉन्टैक्ट बेरिंग एंड देन विल कम टू द स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बेरिंग। उसके बाद हम लोग आ जाएंगे स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बेरिंग पे। सो लेट्स सी दिस वन फर्स्ट। सो इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन पुट योर डाउट हेयर। सो लेट्स सी द फर्स्ट वन। फर्स्ट वन इज योर रोलिंग कॉन्टैक्ट बेरिंग, है ना। सो सबसे पहले हम लोग देखते हैं रोलिंग कॉन्टैक्ट बेरिंग। रोलिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग, रोलिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग का क्लासिफिकेशन देखते हैं। सो रोलिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग, मिनट, सो अंडर रोलिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग यू कैन क्लासिफाई दिस रोलिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग इंटू टू कैटेगरीज। एक आपका हो जाएगा बॉल बियरिंग, वन इज योर बॉल बियरिंग। रोलिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग का सब क्लासिफिकेशन है। सो द फर्स्ट बियरिंग रोलिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग, इसका सब क्लासिफिकेशन है आपका बॉल बियरिंग। सब क्लासिफिकेशन इज योर बॉल बियरिंग। एंड द सेकेंड वन इज योर रोलर बियरिंग, सेकेंड है आपका रोलर बियरिंग। सो आप इसको फर्दर क्लासिफाई कर सकते हो इन दो कैटेगरीज में। सो बॉल बियरिंग एंड रोलर बियरिंग, एंड अंडर द बॉल बियरिंग, बॉल बियरिंग को आप फर्दर क्लासिफाई कर सकते हो इन टू सम कैटेगरीज। सो फर्स्ट वन इज योर डीप ग्रूव बॉल बियरिंग, डीप ग्रूव। इसके ऊपर क्वेश्चन आता है कि ये डीप ग्रूव है तो ये किस तरीके का लोड बियर कर सकता है, इस तरीके से यहां पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सो फर्स्ट वन इज योर डीप ग्रूव बॉल बियरिंग, सेकेंड वन इज योर एंगुलर कॉन्टैक्ट, एंगुलर कॉन्टैक्ट बॉल बियरिंग, थर्ड वन इज योर सेल्फ अलाइनिंग, सेल्फ अलाइनिंग बॉल बियरिंग, एंड द लास्ट वन इज योर थ्रस्ट बॉल बियरिंग। ओके, सो अंडर बॉल बियरिंग दीज आर द क्लासिफिकेशन, एंड अंडर द रोलर बियरिंग द क्लासिफिकेशन आर सिलिंड्रिकल रोलर बियरिंग। अच्छा देखिए, इसमें हम लोग को करना क्या है, आपको देखो क्लासिफिकेशन सब समझ में आ रहा है, सब कुछ आ रहा है। जब आपको क्वेश्चंस आएंगे तो या तो बॉल बेयरिंग रोलर बेयरिंग की लाइफ के लिए आएगा कि भाई कितना मिलियन रेवोल्यूशन है या कितना आर्स इसकी लाइफ है, एक तरीके की क्वेश्चन आता है। प्लस कि ये पर्टिकुलर बेयरिंग है तो ये कौन सा लोड बियर कर सकती, बस इतना क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। तो हम लोग इसके बारे में बहुत डिटेल में नहीं करेंगे, बट हम लोग ये जरूर देखेंगे कि ये बेयरिंग है ये कौन सा लोड ले सकती है। ठीक है, सो सिलिंड्रिकल बेयरिंग, नेक्स्ट वन इज योर स्फेरिकल बेयरिंग, स्फेरिकल रोलर बियरिंग, एंड द थर्ड वन इज योर टेपर रोलर बियरिंग, एंड द लास्ट वन इज योर निडल रोलर बियरिंग। ओके, सो दीज आर द सब क्लासिफिकेशन ऑफ बॉल बियरिंग्स एंड द रोलर बियरिंग। ये चीज हो गया। सो डीप ग्रूव बॉल बियरिंग के अगर आप एग्जाम्पल्स देखोगे तो इसको हम लोग इलेक्ट्रिक मोटर्स में यूज करते हैं, इलेक्ट्रिक मोटर्स में आप इसको देख सकते हो, इवन इन योर फैंस में भी आप देख सकते हो। इलेक्ट्रिक मोटर्स हो गया, फैंस हो गया, कंप्रेसर्स वगैरह हो गए, तो ये कुछ एग्जांपल्स है जहां पर आप डीप ग्रूव बॉल बियरिंग देख सकते हो। ओके, एंगुलर कॉन्टैक्ट बियरिंग यू कैन सी इन द गियर बॉक्स, इन द गियर बॉक्स हो गया, पंप्स वगैरह हो गए, ठीक है, गियर बॉक्स हो गया, पंप्स वगैरह हो गए, क्लचेस वगैरह हो गए। सो यहां पर आप देख सकते हो एंगुलर कॉन्टैक्ट बियरिंग। एंड द सेल्फ अलाइनिंग बॉल बियरिंग, दिस यू कैन सी इन द मशीन टूल, दिस यू कैन सी इन द मशीन टूल्स हो गया, ठीक है, ये आपकी विंड एनर्जी मिल्स हो गई, वहां पर आप देख सकते हो। एंड दिस थ्रस्ट बियरिंग के एग्जाम्पल्स आप देख सकते हो बोट एंड शिप प्रोपल्शन में। सो दीज आर द प्रैक्टिकल एग्जाम्पल जहां पर आप ये बियरिंग्स को देख सकते हो, ऑब्जर्व कर सकते हो। एंड दिस वन रोलिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग की अगर आप ये बात करोगे, सो बोरिंग एंड ग्राइंडिंग मशीन में ये यूज होता है, आपका जो सिलिंड्रिकल रोलर बियरिंग है, सो दिस इज यूज इन द बोरिंग और ग्राइंडिंग मशीन, ठीक है। सो एंड स्फेरिकल रोलर बियरिंग की अगर आप बात करोगे, सो दिस इज यूज इन एग्रीकल्चर मशीनरी, एग्रीकल्चर मशीनरी
या वेंटिलेटर्स में भी यूज होता है, स्फेरिकल रोलर बेयरिंग आपकी वेंटिलेटर्स में भी यूज होती है। सो टेपर रोलर बेयरिंग दैट इज यूज्ड इन कार एंड ट्रक्स, कार एंड ट्रक्स में यूज होती है आपकी टेपर रोलर बेयरिंग, और निडल रोलर बेयरिंग यूज होती है पिस्टन एंड पिन बियरिंग, पिस्टन एंड पिन बियरिंग में। सो दीज आर द सब क्लासिफिकेशन एंड द प्रैक्टिकल एग्जाम्पल जहां पर हम लोग ये बियरिंग्स यूज करते हैं। ओके, सो नाउ विल सी वन बाय वन, एक एक करके हम लोग देखेंगे कि भाई डीप ग्रूव किसमें यूज हो सकता है, मतलब डीप ग्रूव के लिए लोड कैसा बियर कर सकता है, क्या ये रेडियल लोड ले सकता है या एक्सियल या दोनों ले सकता है, ठीक है, रेडियल ज्यादा ले सकता है या एक्सियल ज्यादा ले सकता है, ये सारी चीजें हम लोग डिस्कस करेंगे। ओके, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं एंड लेट्स सी द बॉल बियरिंग का फर्स्ट क्लासिफिकेशन देखते हैं। सो जस्ट राइट इट डाउन, इसको फटाफट से इसको लिखिए एंड देन विल मूव अहेड। ओके देन, ठीक है फिर आगे बढ़ते हैं, क्योंकि देखो तो अभी तक कुछ ऐसा कॉन्सेप्चुअल वाली चीजें नहीं आई हैं, सो आई होप कि कोई ऐसा कोई डाउट नहीं होगा, है ना। सो धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे, सो यस कॉन्सेप्चुअल थिंग्स विल कम जहां पर फॉर्मुलेज वगैरह आएंगे, हाउ टू यूज दोज फॉर्मुलास। ओके, सो नाउ विल सी द एंटी फ्रिक्शन बियरिंग, इसको हम लोग एंटी फ्रिक्शन बियरिंग भी बोलते हैं, अपने बॉल बियरिंग को हम लोग एंटी फ्रिक्शन बियरिंग भी बोलते हैं, बॉल बियरिंग वी से दैट दिस इज द एंटी फ्रिक्शन बियरिंग। ओके, सो अभी सॉरी बॉल रोलिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग, सो दिस इज द रोलिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग था ना, एंटी फ्रिक्शन बियरिंग, रोलिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग एंड स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग। सो एंटी फ्रिक्शन बियरिंग के भी हमने दो क्लासिफिकेशन देखे, बॉल बियरिंग एंड रोलर बियरिंग, रोलर बियरिंग। ओके, सो ये दो क्लासिफिकेशन अभी हमने देखे कि बॉल बियरिंग और रोलर बियरिंग। सो देखिए यहां से कुछ कॉन्सेप्चुअल चीजें आती हैं सामने, जैसे अगर आप बॉल बेयरिंग की बात करोगे सो कॉन्टैक्ट कैसा होगा, बॉल्स और रेसेस के बीच में कॉन्टैक्ट कैसा होगा, तो यहां पर कॉन्टैक्ट जो होगा वो पॉइंट कॉन्टैक्ट होगा, यहां पर जो कॉन्टैक्ट होगा वो पॉइंट कॉन्टैक्ट होगा, और उसके पहले यहां पर जो यूज होंगे वो बॉल्स यूज होंगे बेयरिंग के अंदर, और यहां पर रोलर्स यूज होते हैं बेयरिंग के अंदर, सिलिंड्रिकल शेप के होंगे। ओके, सो रोलर्स यूज होते हैं, तो यहां पर पॉइंट कांटेक्ट आपको देखने को मिलेगा एंड हेयर यू कैन सी द लाइन कांटेक्ट, यहां पर आपको लाइन कांटेक्ट देखने को मिलेगा। ओके, सो पॉइंट कांटेक्ट, तो अगर यहां पर पॉइंट कांटेक्ट है तो इसकी जो लोड कैरिंग कैपेसिटी है, लोड कैरिंग कैपेसिटी वो कम होगी, और यहां पर जो इसकी लोड कैरिंग कैपेसिटी ये ज्यादा होगी बिकॉज ऑफ द लाइन कॉन्टैक्ट, लाइन कॉन्टैक्ट है तो इसकी लोड कैरिंग कैपेसिटी भी ज्यादा होगी। ओके, सो यहां पर लोड कैरिंग कैपेसिटी ज्यादा होगी तो लॉसेस जो होंगे, पावर लॉस वो भी कम होगा, पावर लॉस का भी आपने फॉर्मूला देखा था ना, पावर लॉस म्यू इंटू डब्ल्यू इंटू वी, सो लोड कम होगा तो पावर लॉस भी कम होगा, यहां पर लोड ज्यादा है तो यहां पर पावर लॉस जो होगा वो भी आपका ज्यादा होगा, एंड कॉस्ट इज ऑल्सो लेस इन दिस केस, कॉस्ट इज ऑल्सो लेस एंड हेयर, क्योंकि रोलर्स यूज हो रहे हैं तो यहां पर कॉस्ट भी आपकी ज्यादा होगी। ओके, सो इस तरीके से भी हम लोग डिफरेंस चेक कर सकते हैं, डिफरेंस के ऊपर भी क्वेश्चंस आते हैं, है ना, कि पॉइंट कॉन्टैक्ट के लिए कौन सी बेयरिंग है, कौन सी ये बेयरिंग है तो इसका कॉन्टैक्ट कैसा होगा, है ना, कंपेरिजन में आ जाता है कि ये बियरिंग आपका ज्यादा लोड बियर कर सकती है, तो आपको बस ये चेक करना है अगर रोलर बियरिंग है तो वो ज्यादा लोड बियर कर सकती है एज कंपेयर टू द बॉल बियरिंग बिकॉज ऑफ द लाइन कॉन्टैक्ट। क्लियर यहां तक, जस्ट राइट इट डाउन क्विकली, देन विल सी ऑल द बॉल बेयरिंग्स वन बाय वन, जितने भी हम लोगों ने बॉल बेयरिंग्स और रोलर बेयरिंग्स का क्लासिफिकेशन किया था उसको हम लोग फिर वन बाय वन करके देखेंगे कि व्हाट आर द लोड्स विच दे कैन बियर। सो जस्ट राइट इट डाउन क्विकली, ओके चलिए आगे बढ़ते हैं फिर। नाउ
विल सी द बॉल बियरिंग्स, है ना। अब हम लोग चेक करते हैं बॉल बियरिंग्स को। ओके, सो अंडर बॉल बियरिंग्स आप लोगों ने अभी थोड़ी देर पहले क्लासिफिकेशन देखा था। अंडर बॉल बियरिंग्स वी हैव क्लासिफाइड डीप ग्रूव बॉल बियरिंग, एंगुलर कॉन्टैक्ट बियरिंग, सेल्फ अलाइनिंग बॉल बियरिंग एंड थ्रस्ट बॉल बियरिंग। सो ये हम लोगों ने कुछ क्लासिफिकेशन देखा था। सो अब इसको एक एक करके देखते हैं। सो लेट सी द बॉल बियरिंग। सो अंडर बॉल बियरिंग, तो फर्स्ट आपका क्या है, डीप ग्रूव बॉल बियरिंग। ओके, सो फर्स्ट वन इज डीप ग्रूव बॉल बियरिंग, डीप ग्रूव बॉल बियरिंग। ओके, सो अंडर द बॉल बियरिंग, सो द फर्स्ट वन इज योर डीप ग्रूव बॉल बियरिंग, करेक्ट। सो यस, दिस इज द फिगर। हियर यू कैन सी डीप ग्रूव बॉल बियरिंग। डीप ग्रूव क्यों बोले ये, बिकॉज ऑफ दिस ग्रूव, बिकॉज ऑफ दिस ग्रूव, है ना, जिसके अंदर ये जो बॉल्स हैं जिसके अंदर ये रेस्ट कर रही है, ग्रूव जो है ये थोड़ा सा डीप है। सो दैट्स व्हाई वी आर कॉलिंग दिस एज डीप ग्रूव बॉल बियरिंग। एंड बिकॉज ऑफ दिस ग्रूव, ये जो डीप ग्रूव हो रहा है ना, डीप ग्रूव, सो बिकॉज ऑफ दैट इट कैन ऑल्सो कैरी द एक्सियल लोड। ये आपका एक्सियल डायरेक्शन में भी लोड बियर कर सकता है। देखो, रेडियल डायरेक्शन का मतलब हुआ कि लोड इन दिस डायरेक्शन, रेडियल का मतलब हुआ कि लोड इन दिस डायरेक्शन, वो तो ये कर ही सकता है, बट इट कैन ऑल्सो टेक लोड इन दिस डायरेक्शन ऑल्सो बिकॉज ऑफ दिस डीप ग्रूव, है ना। सो ये इस डायरेक्शन में तो लोड लेगा ही, दिस विल बी द रेडियल लोड। बट एक्सियल लोड का मतलब ये हो गया कि इस डायरेक्शन में भी अगर ये लोड बियर कर सकता है, सपोर्ट कर सकता है शाफ्ट को एक्सियल लोड के अगेंस्ट। सो इसको हम लोग बोल, ये होगा आपका एक्सियल लोड, और ये क्यों हो रहा है, बिकॉज ऑफ दिस डीप ग्रूव, ठीक है ना। सो हेयर वी कैन राइट कि किस तरीके का लोड ले सकता है, इट कैन टेक बोथ रेडियल एंड एक्सियल लोड, रेडियल एंड एक्सियल लोड, ये दोनों का दोनों ये बियर कर सकता है, बट मोर रेडियल, रेडियल ज्यादा होगा, एक्सियल कम होगा। ओके, सो मोर रेडियल। सो यू कैन सी हेयर जो रेशियो होगा एफ आर अपॉन एफ ए का, रेडियल लोड अपॉन एक्सियल लोड, दिस रेशियो विल बी ग्रेटर देन वन। क्यों ग्रेटर देन वन होगा, बिकॉज इट कैन टेक मोर रेडियल लोड, है ना, रेडियल लोड कैरिंग कैपेसिटी इसकी ज्यादा है एज कंपेयर टू द एक्सियल लोड। सो आपका एफ आर की वैल्यू ज्यादा होगी एज कंपेयर टू एफ ए। कंस्ट्रक्शन इसका सिंपल होगा, सिंपल कंस्ट्रक्शन, सिंपल कंस्ट्रक्शन विल बी देयर एंड इट इज द मोस्ट कॉमनली यूज्ड, इट इज द मोस्ट कॉमनली यूज्ड। इट इज द मोस्ट कॉमनली यूज्ड एंड दिस इज द नॉइज लेस बियरिंग। इसको हम लोग बोलते हैं नॉइज लेस बियरिंग, और यू कैन से मिनिमम इन ऑल, मिनिमम इन ऑल एंटी फ्रिक्शन बियरिंग, मिनिमम इन ऑल एंटी फ्रिक्शन बियरिंग, जितनी भी एंटी फ्रिक्शन बियरिंग है उनमें सबसे कम, मिनिमम इन ऑल एंटी फ्रिक्शन बियरिंग। ओके, एंड इट डजेंट परमिट एनी मिस अलाइनमेंट। ये जो पॉइंट्स है ना, इनके ऊपर क्वेश्चंस बनते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, मतलब पॉइंट्स हैं। डजेंट परमिट, ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि विच ऑफ द फॉलोइंग बियरिंग कैन परमिट द मिस अलाइनमेंट, तो उसमें ये ऑप्शन होगा, तो आपको देखना है कि डीप ग्रूव मिस अलाइनमेंट परमिट नहीं करता। डजेंट परमिट मिस अलाइनमेंट, डजेंट परमिट मिस अलाइनमेंट विद रिस्पेक्ट टू बियरिंग हाउसिंग, विद रिस्पेक्ट टू बियरिंग हाउसिंग, ठीक है। तो शाफ्ट और बियरिंग के एक्सिस में अगर मिस अलाइनमेंट है, सो आप यहां वहां पर बॉल बियरिंग्स को, डीप ग्रूव बॉल बियरिंग आप यूज नहीं कर सकते। ओके, सो दीज आर सम पॉइंट्स, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, एंड यू कैन एक्सपेक्ट, जो मैंने बताया, इससे जनरली जो क्वेश्चन होते हैं या तो आपके जो थ्योरेटिकल क्वेश्चन होंगे वो इन्हीं सब पॉइंट से बनते हैं, है ना। न्यूमेरिकल तो भी हम लोग आगे आने वाले हैं, जहां पर आपको लाइफ निकालनी होगी, मिलियन रेवोल्यूशन में या नंबर ऑफ आर्स में आपको लाइफ निकालनी होगी। ओके, सो या तो वो क्वेश्चन आपके गेट में पूछे जाते हैं, या तो थ्योरेटिकल क्वेश्चन होगा, तो इन पॉइंट्स से होगा वो क्वेश्चन, क्लियर। सो जस्ट राइट इट डाउन क्विकली एंड लेट मी नो इफ इट्स डन, इफ देयर इज एनी डाउट, सो और एल्स विल मूव टू द नेक्स्ट पार्ट। ठीक है, चलिए फिर नेक्स्ट उस पे मूव करते हैं। सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट पार्ट नाउ।
सो ये था आपका डीप ग्रूव बॉल बियरिंग, ये हो गया था आपका डीप ग्रूव बॉल बियरिंग, डन। ओके सो विल मूव टू द नेक्स्ट वन, दैट इज द एंगुलर कॉन्टैक्ट बॉल बियरिंग, एंगुलर कॉन्टैक्ट बॉल बियरिंग। सो अंडर एंगुलर कॉन्टैक्ट बॉल बियरिंग, लेट सी, सो इट कैन ऑल्सो टेक रेडियल, इट कैन ऑल्सो टेक रेडियल एंड एक्सियल बोथ, रेडियल एंड, अच्छा यूज कहां कहां पर होता है वो मैंने ऊपर बता दिया, तो इसलिए दोबारा यहां पर नहीं लिख रहे हैं, ठीक है ना, कहां कहां उसका प्रैक्टिकल एग्जाम्पल, ये चीज हम लोग ऊपर देख चुके हैं, रेडियल एंड एक्सियल बोथ, रेडियल एंड एक्सियल बोथ, एंड इट विल टेक मोर एक्सियल, ये एक्सियल ज्यादा ले सकती है, मोर एक्सियल। तो इसका मतलब जो आपका रेशियो होगा एफ आर अपॉन एफ ए का, दैट विल बी लेस देन वन हो जाएगा, बिकॉज रेडियल लोड ज्यादा है ये ले सकता है, तो एफ आर अपॉन एफ ए विल बी लेस देन वन, एंड इट इज मोर स्ट्रॉन्गर देन, मोर स्ट्रॉन्गर देन डीप ग्रूव बॉल बियरिंग, मोर स्ट्रॉन्गर देन डीप ग्रूव बॉल बियरिंग। ओके एंड इट ऑल्सो डजेंट परमिट एनी मिस अलाइनमेंट, डजेंट परमिट एनी मिस अलाइनमेंट, डजेंट परमिट एनी मिस अलाइनमेंट विद रिस्पेक्ट टू द बियरिंग हाउसिंग, विद रिस्पेक्ट टू द बियरिंग हाउसिंग, ओके एंड इट्स कंस्ट्रक्शन इज डिफिकल्ट, इस इट्स कंस्ट्रक्शन इज डिफिकल्ट। ओके सो ऊपर जैसे हमें लास्ट जैसे हमने भी डीप ग्रूव बॉल बेयरिंग का देखा, डीप ग्रूव बॉल बेयरिंग भी आपका रेडियल एंड एक्सियल बोथ, इट कैन टेक रेडियल एंड एक्सियल बोथ, बट वहां पर क्या था, रेडियल ज्यादा ले सकता था डीप ग्रूव बॉल बेयरिंग, बट एंगुलर में आपका क्या है, एक्सियल ज्यादा है, सो दैट्स वाई एफ आर अपॉन एफ ए रेशियो इज लेस देन वन, इट इज मोर स्ट्रॉन्गर देन डीप ग्रूव बॉल बेयरिंग, एंड इट ऑल्सो डजेंट परमिट एनी मिस अलाइनमेंट विद रिस्पेक्ट टू द बियरिंग हाउसिंग। ओके सो यस दिस इज अ कंस्ट्रक्शन, हेयर यू कैन सी, सो दिस इज द एंगुलर कॉन्टैक्ट, है ना, यहां पर पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट बन रहा है, दैट इज एट सम एंगल, यहां पर देखो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट बन रहा है, दैट इज एट सम एंगल, सो दैट्स वाई इट कैन टेक द मोर, इट कैन टेक बोथ रेडियल एंड एक्सियल, दिस इज द रेडियल लोड एंड दिस इज द एक्सियल लोड, है ना, सो रेडियल लोड इज इस डायरेक्शन में हो जाएगा, एक्सियल लोड इस डायरेक्शन में हो जाएगा, सो इट कैन टेक मोर एक्सियल लोड एज कंपेयर टू द रेडियल लोड, सो दिस इज द एंगुलर कॉन्टैक्ट बॉल बियरिंग, करेक्ट। सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट वन, थर्ड, थर्ड वन इज योर सेल्फ अलाइनिंग बॉल बियरिंग, सेल्फ अलाइनिंग बॉल बियरिंग, सो हेयर द मेन पॉइंट इज इट परमिट्स मिस अलाइनमेंट, इट परमिट्स मिस अलाइनमेंट बिटवीन शाफ्ट एंड, बिटवीन शाफ्ट एंड बियरिंग, बिटवीन शाफ्ट एंड बियरिंग हाउसिंग, इट कैन ऑल्सो टेक रेडियल एंड एक्सियल बोथ, रेडियल एंड एक्सियल बोथ, गुड मॉर्निंग आशीष, ओके सो ये हो जाएगा आपका सेल्फ अलाइनिंग बॉल बेयरिंग का, यहां पर इट परमिट्स मिस अलाइनमेंट बिटवीन द शाफ्ट एंड बेयरिंग हाउसिंग, इट कैन ऑल्सो टेक रेडियल एंड एक्सियल लोड बोथ, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका सेल्फ अलाइनिंग बॉल बेयरिंग में। तो क्वेश्चन ऐसे आता है कि विच ऑफ द फॉलोइंग कैन बी यूज व्हेन देयर इज अ मिस अलाइनमेंट बिटवीन द शाफ्ट एंड बेयरिंग हाउसिंग, इस तरीके से क्वेश्चन आएगा और ऑप्शन होंगे ये सारे कि डीप ग्रूव बॉल बेयरिंग, एंगुलर कॉन्टैक्ट बेयरिंग, सेल्फ अलाइनिंग बॉल बेयरिंग, थ्रस्ट बेयरिंग, तो देन योर आंसर विल बी सेल्फ अलाइनिंग बॉल बेयरिंग, आपका आंसर हो जाएगा सेल्फ अलाइनिंग बॉल बेयरिंग देन, ठीक है, तो मिस अलाइनमेंट जब होता है शाफ्ट एंड बेयरिंग हाउसिंग में तब हम लोग यूज कर सकते हैं दिस वन, ठीक है, सो यस देखो
एक एक्सिस यहां पर शाफ्ट की एक्सिस है, दूसरी एक्सिस आपकी बेयरिंग की एक्सिस है, एंड इफ देयर इज मिस अलाइनमेंट देन यू कैन यूज द सेल्फ अलाइनिंग बॉल बेयरिंग। ओके, चलिए नेक्स्ट पर आते हैं। सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट पार्ट। नेक्स्ट वन इज योर थ्रस्ट बियरिंग। थ्रस्ट बियरिंग दिस इज यूज्ड फॉर ओनली एक्सियल लोड। ये सिर्फ एक्सियल लोड आपका सपोर्ट कर सकता है। इट कैन सपोर्ट ओनली एक्सियल लोड एफ आर इक्वल्स टू जीरो। दैट मीन्स इट कैन नॉट सपोर्ट एनी रेडियल लोड, है ना। रेडियल लोड को ये सपोर्ट नहीं कर सकता। सो थ्रस्ट बियरिंग इज यूज व्हेन एक्सियल लोड इज देयर। सो जनरली वर्टिकल शाफ्ट के लिए यूज होते हैं। सो वर्टिकल लोड्स होता है ना, अगर शाफ्ट आपकी वर्टिकल डायरेक्शन में, तब हम लोग इसको यूज करते हैं। सो वैसे मैंने आपको बताया था ना वर्टिकल डायरेक्शन में। सो इसका आपका क्या बोलते हैं, बोट या शिप प्रोपल्शन में इसको हम लोग यूज करते हैं। ओके, सो दिस इज अ थ्रस्ट बियरिंग। सो इसमें आपको ये जानना, इफ देर इज ओनली एक्सियल लोड, सपोज देर इज अ क्वेश्चन दैट विच ऑफ द फॉलोइंग विल बी द बेस्ट फॉर सपोर्टिंग द एक्सियल लोड, तो आपका आंसर हो जाएगा थ्रस्ट बियरिंग। तो यू शुड नो दैट दिस बियरिंग कैन सपोर्ट एक्सियल लोड, दिस बियरिंग कैन सपोर्ट रेडियल लोड, और ये दोनों सपोर्ट कर सकता है। ठीक है, तो बस ये इंपॉर्टेंट है, जितनी भी बियरिंग्स आप कवर करते जा रहे हो सब में ये इंपॉर्टेंट है कि विच टाइप ऑफ लोड दिस बियरिंग कैन टेक। करेक्ट, तो थ्रस्ट बियरिंग में आपका जाएगा ओनली एक्सियल लोड, सो इस डायरेक्शन में। ठीक है, सो इट कैन ओनली टेक द रेडियल लोड इन दिस डायरेक्शन, इन दिस डायरेक्शन, सॉरी एक्सियल लोड। इट कैन नॉट टेक एनी रेडियल लोड। सो नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट पार्ट, नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं। सो नेक्स्ट पार्ट है हमारा एंटी फ्रिक्शन बियरिंग का। नेक्स्ट फर्स्ट पार्ट था हमारा बॉल बियरिंग। सो अंडर बॉल बियरिंग कौन कौन से हम लोगों ने कवर किया कर लिया। अंडर बॉल बियरिंग वी हैव कवर्ड डीप ग्रूप बॉल बियरिंग, वी हैव कवर्ड एंगुलर कॉन्टैक्ट बॉल बियरिंग। ओके, सो डीप ग्रूप बॉल बियरिंग, एंगुलर कॉन्टैक्ट बॉल बियरिंग, सेल्फ अलाइनिंग बॉल बियरिंग एंड थ्रस्ट बॉल बियरिंग। सो टोटल फोर क्लासिफिकेशन हमने देख लिया बॉल बियरिंग में। नाउ विल कम टू द रोलर बियरिंग एंड विल सी इन केस ऑफ रोलर बियरिंग कौन कौन सा लोड यहां पर सपोर्ट कर सकते हैं। ठीक है, सो रोलर बियरिंग के केस में फर्स्ट है आपका सिलिंड्रिकल रोलर बियरिंग, सिलिंड्रिकल रोलर बियरिंग। ओके, सो यहां पर देखो बॉल्स नहीं, यहां पर रोलर्स हैं, है ना। सो पिछले वाले केस में बॉल्स यूज हो रही थी, यहां पर आपका रोलर्स यूज हो रहा है। सो द फर्स्ट वन इज योर सिलिंड्रिकल रोलर बियरिंग, सिलिंड्रिकल रोलर बियरिंग। सो दिस इज यूज्ड फॉर ओनली रेडियल लोड, अगर आपका सिर्फ और सिर्फ रेडियल लोड है, ओनली रेडियल लोड। करेक्ट, दैट मीन्स एक्सियल लोड एफ ए इक्वल्स टू जीरो। ये तभी यूज होता है जब आपका सिर्फ और सिर्फ रेडियल लोड हो, एक्सियल लोड ये बिल्कुल सपोर्ट नहीं कर सकता। ठीक है, तो जैसे लास्ट आपने पढ़ा थ्रस्ट बियरिंग, थ्रस्ट बियरिंग सिर्फ एक्सियल बियर कर सकता है, रेडियल नहीं। तो वैसे ही सिलिंड्रिकल रोलर बियरिंग में जब आप आओगे, सो इट कैन टेक ओनली द रेडियल लोड, एक्सियल लोड कैरिंग कैपेसिटी इज जीरो एंड इट हैज द मैक्सिमम रेडियल लोड कैरिंग कैपेसिटी, मैक्सिमम रेडियल लोड कैरिंग कैपेसिटी की अगर आप बात करोगे, सो इट विल बी सिलिंड्रिकल रोलर बियरिंग। ओके, सो जनरली दिस इज यूज फॉर हॉरिजॉन्टल शाफ्ट, हॉरिजॉन्टल शाफ्ट। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल यू कैन सी हियर, सो यस, सो इट कैन ओनली टेक द रेडियल लोड, ये एक्सियल लोड ये बियर नहीं कर सकता, इट कैन नॉट टेक एनी एक्सियल लोड। ओके, सो इट कैन ओनली टेक द रेडियल लोड इन दिस डायरेक्शन, है ना, रेडियल लोड ही ये बियर कर सकता है, इट कैन नॉट बियर द एक्सियल लोड, एक्सियल लोड ये बियर नहीं कर सकता। ठीक है, सो यस, तो ये हो जाएगा यहां पर। सो जस्ट राइट इट डाउन क्विकली। सो ये सब कंप्लीट करके देन विल सॉल्व, देन विल कम टू द न्यूमेरिकल पोर्शन। नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट पार्ट इज योर स्फेरिकल रोलर बियरिंग। सेकेंड क्लासिफिकेशन है रोलर बियरिंग का आपका, स्फेरिकल रोलर बियरिंग। अंडर स्फेरिकल रोलर बियरिंग यू कैन सी इट परमिट्स मिस अलाइनमेंट, परमिट्स मिस अलाइनमेंट बिटवीन शाफ्ट, मिस अलाइनमेंट बिटवीन शाफ्ट एंड बियरिंग हाउसिंग, शाफ्ट एंड
बियरिंग हाउसिंग, ओके, सो इट परमिट्स मिस अलाइनमेंट बिटवीन द शाफ्ट एंड बियरिंग हाउसिंग एंड इट इज प्रिफर्ड ओवर सेल्फ अलाइनिंग बॉल बियरिंग, सेल्फ अलाइनिंग बॉल बियरिंग, है ना, सेल्फ अलाइनिंग बॉल बियरिंग के ऊपर इसको हम लोग प्रिफर करते हैं, बिकॉज इसकी लोड कैरिंग कैपेसिटी ज्यादा है ना, इसकी लोड कैरिंग कैपेसिटी ज्यादा होगी एज कंपेयर टू द सेल्फ अलाइनिंग बॉल बियरिंग्स, ओके। एग्जाम्पल्स आपने बताया था, मैंने आपको बताया था एग्रीकल्चर मशीनरीज में यूज होता है, वेंटिलेटर्स में यूज होता है आपका स्फेरिकल रोलर बियरिंग, सो यस दिस इज द शेप हियर यू कैन सी, ओके, सो देर इज अ मिसअलाइनमेंट बिटवीन द शाफ्ट एंड द बियरिंग एक्सिस, सो देन यू कैन यूज द स्फेरिकल रोलर बियरिंग, स्फेरिकल रोलर बियरिंग को आप वहां पर यूज कर सकते हो, ठीक है। So, ये हो गया सेकेंड क्लासिफिकेशन रोलर बियरिंग का, एक हो गया आपका सिलिंड्रिकल, नेक्स्ट वन वॉज योर स्फेरिकल, एंड द नेक्स्ट वन पे आते हैं, दैट इज द टेपर रोलर बियरिंग, सो आई होप ये कंप्लीट हो गया होगा, सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट वन, दैट इज द टेपर रोलर बियरिंग, सो आपको बस ये चेक करना है लोड और मिस अलाइनमेंट, लोड और मिस अलाइनमेंट, मिस अलाइनमेंट के लिए ओके, सो आप आ जाते हैं लोकोमोटिव में, नहीं वहां पर आप देखो वहां पर ये यूज होता है टेपर, वी आर कमिंग टू दैट, है ना, मैंने ऊपर आपको लिखवाया था सारा बियरिंग का क्लासिफिकेशन लिखवाया था कि कहां पर यूज होता है, तो यहां पर हम लोग टेपर रोलर बियरिंग यूज करते हैं उन सब केसेस में, सो हेयर इट इज यूज्ड फॉर हैवी एक्सियल एंड रेडियल बोथ, ओके, हैवी रेडियल एंड एक्सियल बोथ, यहां पर आपका FR अपॉन FA का जो रेशियो होगा दैट विल बी ग्रेटर देन 1, दैट मींस कि ये आपका रेडियल लोड ज्यादा लेगा एज कंपेयर टू द एक्सियल लोड, इट विल टेक मोर रेडियल लोड एज कंपेयर टू द एक्सियल लोड, एंड यू कैन से दिस इज हैविंग मैक्सिमम लोड बियरिंग कैपेसिटी होती है इसकी, मैक्सिमम लोड बियरिंग कैपेसिटी, एंड इट कैन बी यूज्ड इन केस ऑफ जहां पर आपका इंपैक्ट एंड फटीग लोड्स होते हैं, जहां पर आपके इंपैक्ट एंड फटीग लोड्स आर देयर, इंपैक्ट एंड फटीग लोड जहां पर होते हैं वहां पर भी यूज कर सकते हैं, लाइक कार या ट्रक की बात होगी वहां पर आप यूज कर सकते हैं इसको, इट्स कंस्ट्रक्शन इज डिफिकल्ट एंड हेयर यहां पर देखो रेल एंड रोड एक्सेल में भी आप ये यूज करते हो टेपर रोलर बियरिंग, नो मिसअलाइनमेंट एंड इट्स कॉस्ट इज ऑल्सो हाई, ओके, सो वहां पर हम लोग यूज करते हैं टेपर रोलर बियरिंग, है ना, टेपर रोलर बियरिंग यूज करते हैं इनकेस ऑफ कार ट्रक्स, ओके, सो ये हो गया आपका टेपर रोलर बियरिंग, तो एक लास्ट आपका बचा हुआ है निडल रोलर बियरिंग, लास्ट देख लेते हैं निडल रोलर बियरिंग, सो फर्स्ट राइट इट डाउन क्विकली, फटाफट से लिखिए इसको, then we'll move to the next part. चलिए okay, is it done? okay. So चलिए आगे बढ़ते हैं फिर. So yes. Here you can see the taper roller bearing. This is the taper roller bearing. Now, coming to the last one, that is the needle roller bearing. So, this is used when radial space is a constraint. जब आपका radial space बहुत कम होगा,
है ना, व्हेन द रेडियल स्पेस इज वेरी लेस और द रेडियल स्पेस इज ए कंस्ट्रेंट, देन वी यूज द निडल रोलर बियरिंग. उस केस में हम लोग यूज करते हैं निडल रोलर बियरिंग. एंड हेयर यू कैन से इट हैज द मैक्सिमम लोड बियरिंग कैपेसिटी. मैक्सिमम लोड बियरिंग कैपेसिटी, मैक्सिमम लोड बियरिंग कैपेसिटी इन ए गिवेन स्पेस, इन ए गिवेन स्पेस. ओके, सो इट हैज गॉट मैक्सिमम लोड बियरिंग कैपेसिटी इन ए गिवेन स्पेस and it can also take both radial and axial load, both radial and axial load, both radial and axial load, it can take both radial as well as the axial load. So dekho, jab aapka radial space kam hai, then you use this particular bearing. aur iska example maine aapko kahan bataya tha, piston and pin bearing mein isko hum log use karte hain. Okay, so इट हैज गॉट द मैक्सिमम लोड बियरिंग कैपेसिटी फॉर ए गिवेन स्पेस. अगर आप गिवेन स्पेस की बात कर रहे हो तो इसकी मैक्सिमम लोड बियरिंग कैपेसिटी होगी, करेक्ट. चलिए, तो ये तो हो गया आपका क्लासिफिकेशन ऑफ दिस वन, रोलिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग, है ना. तो रोलिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग में पहले हमने देखा बॉल बियरिंग. बॉल बियरिंग के आपके फोर क्लासिफिकेशन हो गए, डीप ग्रूव बॉल बियरिंग, एंगुलर कॉन्टैक्ट बॉल बियरिंग, ओके, देन द थ्रस्ट बॉल बियरिंग. So, ये सारे हम लोगों ने क्लासिफिकेशन देखे. देन वी हैव सीन फॉर द रोलिंग कॉन्टैक्ट बेरिंग के हमने क्लासिफिकेशन देखे, चार क्लासिफिकेशन हमने यहां पर देखे, डन. ओके, चलिए फिर. सो इसमें आपको बस ये याद रखना है, जितने भी अभी आपने टोटल फोर आपने देखे बॉल बेरिंग में, फोर आपने देखे रोलर बेरिंग, बस आपको ये ध्यान रखना है कि दिस पर्टिकुलर बेरिंग कैन टेक एक्सियल लोड और रेडियल लोड, या ये दोनों लोड बियर कर सकता है. और सेल्फ अलाइन, और जहां पर बात आएगी मिस अलाइनमेंट की, तो मिस अलाइनमेंट के लिए आपके पास एक बेयरिंग बॉल बेयरिंग के अंदर है और एक है आपके पास रोलिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग. इसके अलावा कोई और नहीं है जो आपको मिस अलाइनमेंट में यूज कर सकते हो, ठीक है. तो जनरली क्वेश्चन मिस अलाइनमेंट से पूछा जाएगा, या आपको पूछा जाएगा कि अगर लोड एक्सियल है देन वी विल प्रिफर विच बियरिंग, या लोड एक्सियल एंड रेडियल दोनों है देन वी विल प्रिफर विच टाइप ऑफ बियरिंग आउट ऑफ द गिवन बियरिंग्स, है ना. सो थ्योरेटिकल क्वेश्चन इससे यही पूछे जाएंगे. Now we'll see the parts of the bearing. Parts of the bearing. What are the different parts of the bearing? Okay, so what are the different parts of the bearing? See, या तो यहां पर balls होंगे, या तो यहां पर rollers होंगे, ठीक है, balls होंगे या तो यहां पर rollers होंगे. And this is called as the outer race. इसको हम लोग बोलते हैं outer race. अंदर वाला part ये हो जाएगा आपका inner race. Okay, और इसका जो material है that is the babbitt. इसको हम लोग babbitt bearing भी बोलते हैं. ओके, सो दिस इज ए एलॉय. बैबिट एक आपका एलॉय है. सो कभी कभी आप एंटी फ्रिक्शन बेयरिंग को हम लोग बैबिट बेयरिंग से भी आप कहीं पर देखोगे लिखा हुआ, तो आपका एंटी फ्रिक्शन बेयरिंग की ही बात हो रही है, ठीक है. सो दिस इज द केज. ये जो येलो कलर से मेंशन किया गया है, दिस इज द केज. तो केज का फंक्शन होता है बॉल की क्लस्टरिंग ना होने दे, है ना, बॉल की क्लस्टरिंग ना होने दे. स्टार्टिंग में मैंने आपको एक वीडियो दिखाया था, देखिए एक मिनट, जस्ट वापस चलते हैं. सो हेयर योर बॉल, दिस इज योर इनर रेस, या आपकी इनर रेस हो गया ब्लैक से यहां पर जो है, दिस इज द केज. ओके, so these are the different parts of the bearing, different parts of the bearing. So you should know what are the different parts. And now let's see the function of the cage. Function of the cage kya hai? So main function hai, see, it is used, you can write, it is used to avoid, it is used to avoid the clustering. It is used to avoid the clustering of the rolling elements, clustering of the रोलिंग एलिमेंट. रोलिंग एलिमेंट जो है उनकी एक जगह इकट्ठा ना हो जाए. ओके, सो टू अवॉइड द क्लस्टरिंग ऑफ द रोलिंग एलिमेंट एट वन पोजिशन. रोलिंग एलिमेंट एट वन पोजिशन. ओके, और यू कैन से इट इज यूज टू मेंटेन, इट इज यूज टू मेंटेन ए कॉन्स्टेंट. इट इज यूज टू मेंटेन ए कॉन्स्टेंट
कॉन्स्टेंट रिलेटिव एंगुलर पोजिशन, कॉन्स्टेंट रिलेटिव एंगुलर पोजिशन, एंगुलर पोजिशन बिटवीन टू एडजेसेंट, बिटवीन टू एडजेसेंट बॉल्स और रोलर्स, बॉल्स और रोलर्स, ठीक है, ये होता है। और मेनली ये है कि भाई अगर देखो मेटल टू, अगर आप ये यूज नहीं करोगे केस, सो देयर विल बी मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट, और वियर एंड टीयर भी होगा तो उसको भी अवॉइड करता है ना। सो अगर आप ये यूज नहीं करोगे तो क्लस्टरिंग हो जाएगी, सो वियर एंड टीयर आपका ज्यादा बढ़ जाएगा। ओके, सो ये भी एक पर्पज है इसको यूज करने का, केज को। एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, इन केस ऑफ निडल बियरिंग, अगर आप निडल रोल, आप निडल रोलर बियरिंग यूज कर रहे हो, इन दैट केस केज इज अब्सेंट, वहां पर हम लोग केज यूज नहीं करते हैं, ठीक है। नोट हियर, यू कैन राइट केज इज अब्सेंट इन केस ऑफ, केज इज अब्सेंट इन केस ऑफ निडल रोलर बियरिंग, निडल रोलर बियरिंग, निडल रोलर बियरिंग के केस में आपका केज जो होता है वो प्रेजेंट नहीं होता है। तो इस केस में क्या होता है, निडल रोलर बियरिंग के केस में क्या होगा, देखिए ये पेरीफेरी ऑफ द शाफ्ट पे ये इस तरीके से आपका निडल रोलर बेरिंग अरेंज होते हैं। सो इन दिस वे निडल रोलर बेरिंग आर अरेंज, सो दैट्स व्हाई यहां पर केज की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। सो केज इज नॉट प्रेजेंट इन केस ऑफ निडल रोलर बेरिंग, करेक्ट। सब में और यूज होता है एक्सेप्ट दिस वन, यहां पर हम लोग यूज नहीं करते। इज इट क्लियर? So, ये तो हो गया आपका जो बॉल बियरिंग के केस में जो थ्योरेटिकल पोर्शन आता है, या रोलिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग के केस में जो थ्योरेटिकल पोर्शन होता है वो यहां पर कंप्लीट होता है। नाउ विल सी द न्यूमेरिकल पोर्शन ऑफ दिस पार्ट, है ना। सो इस टोटल चैप्टर को हम लोग ऐसे डिवाइड कर सकते हैं चार पार्ट में। फर्स्ट पार्ट आपका रोलिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग का थ्योरेटिकल पोर्शन से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, दूसरे जो आपको पूछे जाते हैं न्यूमेरिकल पोर्शन, तो थ्योरेटिकल पोर्शन वी हैव कवर्ड, नाउ वी विल कम टू द न्यूमेरिकल पोर्शन, एंड आफ्टर कवरिंग दैट विल कम टू द स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग, ठीक है ना। चलिए देखते हैं इसको फिर। सो नाउ वी शुड अंडरस्टैंड द डिफरेंट टर्म्स विच आर यूज इन दिस वन, है ना। यहां पर जो डिफरेंट डिफरेंट टर्म्स यूज होते हैं उनको समझते हैं पहले। सो फर्स्ट टर्म जो यूज होता है दैट इज योर इक्विवेलेंट लोड, इक्विवेलेंट लोड, फर्स्ट टर्म जो हम लोग यूज करते हैं दैट इज इक्विवेलेंट लोड, जिसको हम लोग पीई और पीएम से डिनोट करते हैं, ठीक है। मीन लोड बोल देते हैं, इक्विवेलेंट लोड पी। ओके, सो ये है फर्स्ट टर्म जो हम लोग यूज करते हैं, सीरीज सेलेक्ट करने में बोल लो या कुछ भी उसमें बोल लो। ओके, सो दिस इज द फर्स्ट टर्म इज योर इक्विवेलेंट लोड। सो हाउ वी कैलकुलेट द इक्विवेलेंट लोड, सो पीई इज गिवेन बाई, देखो यहां पर मैं बहुत से टर्म्स लिख रहा हूं बट ये भी बता देंगे कि गेट के एग्जाम के लिए क्या इंपॉर्टेंट है। देखो यहां पे कुछ टर्म्स मैंने लिखे इक्विवेलेंट लोड निकालने के लिए, मैंने यहां पर कुछ टर्म्स लिखे एस एक्स वी एफ आर प्लस वाई एफ ए। नाउ एक एक करके समझते हैं, इजी है, ऐसा कुछ नहीं, इतनी ढेर सारे टर्म्स देख के कंफ्यूज नहीं होना है। एस आपका सर्विस फैक्टर है, सर्विस फैक्टर, ठीक है। अगर कुछ दिया है क्वेश्चन में तो कंसीडर कर लो, नहीं दिया है तो मत कंसीडर करो, वन हो जाएगा वो, ठीक है। कुछ दिया है तभी कंसीडर करना, अदरवाइज यू नीड नॉट टू कंसीडर। देन वी इज योर रेस रोटेशन फैक्टर, रेस रोटेशन फैक्टर, वी आपका है रेस रोटेशन फैक्टर। तो जनरली आपके जो केसेस होंगे वहां पर इनर रेस रोटेट करेगा, और अगर इनर रेस रोटेट करता है तो वी इक्वल्स टू वन होता है, और अगर आउटर रेस रोटेट करता है तो वी इक्वल्स टू 1.5 होता है, ठीक है। तो ये वैल्यू आपको याद करने की जरूरत नहीं है, क्वेश्चन में दिया होगा आउटर रेस रोटेट, अगर आपकी आउटर रेस रोटेट कर रही है तो वी की वैल्यू 1.5 हो जाएगी, और
जनरली अभी तक गेट में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं वहां पर ये कुछ भी मेंशन नहीं करता है कि इनर रेस रोटेट कर रही है, आउटर रेस रोटेट कर रही है। सिंपली आपको v की वैल्यू 1 लेके सॉल्व कर देना है, ठीक है ना, v की वैल्यू 1, अगर क्वेश्चन में कुछ भी मेंशनड नहीं है तो। और अभी तक गेट में ऐसा कोई क्वेश्चन पूछा नहीं गया है जहां पर सर्विस फैक्टर और रेस रोटेशन फैक्टर के बारे में कोई डेटा गिवन हो। तो ये दोनों चीज तो आपकी चली गई, ठीक है ना। अब क्या बचा, एक्स बचा। अच्छा देखो, नहीं पूछा इसका मतलब क्या है, नहीं है कि आगे भी नहीं आ सकता, आगे आ सकता है बट अभी तक नहीं आया है। ओके, नाउ एफ आर, ये आपका रेडियल लोड हो गया, एफ आर दिस इज योर रेडियल लोड, और एफ ए आपका हो गया एक्सियल लोड, एफ ए आपका हो गया एक्सियल लोड। अब एक्स एंड वाई क्या है, सी यहां पर जो एक्स आपका टर्म है, सी दिस एक्स टर्म इज योर रेडियल लोड फैक्टर, रेडियल लोड फैक्टर, रेडियल लोड फैक्टर, और वाई जो है वो आपका एक्सियल लोड फैक्टर, एक्सियल लोड फैक्टर। तो अगर ये सपोज करिए कि अगर आपका जो लोड है वो प्योरली रेडियल लोड है, अगर प्योरली रेडियल लोड होगा और एक्सियल लोड जीरो होगा तो एक्स की वैल्यू वन हो जाती है। जब आपका लोड प्योरली रेडियल लोड हो जाएगा तो एक्स की वैल्यू वन हो जाएगी सिमिलरली, और वाई की वैल्यू जीरो हो जाएगी। वैसे ही अगर आपका लोड प्योर एक्सियल लोड हो जाएगा तो एक्स की वैल्यू जीरो हो जाएगी, वाई की वैल्यू वन हो जाएगी, है ना। अब देखो, गेट में अभी तक जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं वहां पर जो इक्विवेलेंट लोड होता है वो हमेशा रेडियल लोड के बराबर ही दिया गया है। अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं है कि गेट में जितने भी क्वेश्चन अभी तक आए हैं उसके बारे में बता रहा हूं, वहां पर ना तो ये डेटा गिवन है, ना तो ये दिया गया है, ना तो ये गया है। सिर्फ ये मेंशन किया गया है कि टोटल लोड जो एक्ट कर रहा है बियरिंग पे वो रेडियल लोड है, सपोज कि वो 50 किलो न्यूटन है, 30 किलो न्यूटन है, जितना भी है वो सिर्फ और सिर्फ रेडियल लोड है। तो अगर कुछ भी नहीं गिवन है तो जो रेडियल लोड गिवन है दैट विल बी योर इक्विवेलेंट लोड, वो आपका इक्विवेलेंट लोड हो जाएगा। इज इट क्लियर, बात समझ में आई ये वाली पॉइंट। क्लियर हुआ कि नहीं पॉइंट बताइए फटाफट से, इज इट पॉइंट, इज दिस पॉइंट क्लियर। क्योंकि जो अभी तक गेट में क्वेश्चन पूछे जाते हैं वहां पर यही मेंशन होता है कि द रेडियल लोड एक्टिंग ऑन दिस बियरिंग इज सपोज दिस दिस वैल्यू एक्स वाई जेड, कुछ भी वैल्यू दे देगा, है ना। सो अगर वो वैल्यू दी हुई है और कुछ भी नहीं गिवन है तो वही रेडियल लोड आपका इक्विवेलेंट लोड हो जाएगा, करेक्ट। सो रेडियल ही आपका इक्विवेलेंट हो जाएगा इफ नथिंग एल्स इज मेंशनड, करेक्ट। ओके देन, ठीक है, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। So, एक तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर अभी क्वेश्चन जब आप सॉल्व करोगे ना तो आपको इक्विवेलेंट लोड निकालना पड़ेगा, आपको इक्विवेलेंट लोड निकालना ही पड़ेगा, ठीक है। चलिए अब देखिए एक और कुछ यहां पर एक्स्ट्रा चीजें कुछ डिस्कस करते हैं, है ना, क्योंकि इससे रिलेटेड भी अभी तक क्वेश्चन तो नहीं पूछा गया बट यू शुड नो, है ना, यू शुड नो दिस इज इंपॉर्टेंट पार्ट। तो ये जो फॉर्मूला है ऊपर, जो अभी आपने ऊपर फॉर्मूला देखा ये वैलिड तब है, ये जो ऊपर अभी आपने फॉर्मूला लिखा इक्विवेलेंट लोड का, दिस इज वैलिड ओनली व्हेन, जब ये जो लोड है, कौन कौन सा लोड, ये आपका रेडियल लोड और ये आपका एक्सियल लोड, ये दोनों टाइम के साथ कांस्टेंट है। ऐसा नहीं हो रहा कि टाइम के साथ ये चेंज हो जा रहे हैं, टाइम के साथ ये चेंज हो जा रहे हैं। ओके, सो अबव फॉर्मूला इज, द अबव फॉर्मूला ऑफ इक्विवेलेंट लोड इज वैलिड ओनली व्हेन द रेडियल लोड एंड एक्सियल लोड इज कॉन्स्टेंट विद रिस्पेक्ट टू टाइम। टाइम के साथ अगर एक्सियल लोड और रेडियल लोड कॉन्स्टेंट है तब आप इक्विवेलेंट लोड का यह फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हो। तो अभी तक गेट में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं वहां पर ये दोनों कॉन्स्टेंट ही रहे हैं, है ना, कॉन्स्टेंट ही दिए गए हैं। बट अब आप ये पूछोगे सर अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए जहां पर कॉन्स्टेंट नहीं है देन हाउ वी आर गोइंग टू सॉल्व, ठीक है। तो मैं अभी आपको फॉर्मूला बता दूंगा कैसे सॉल्व करेंगे, वो लास्ट में क्वेश्चन करेंगे, है ना, लास्ट में क्वेश्चन कर लेंगे जब पहले वो क्वेश्चन करेंगे जो गेट में जनरली जो गेट में पूछे गए हैं। उसके बाद हम लोग जो स्पेशल केस वाला है जहां पर एफ आर और एफ ए की वैल्यू टाइम के साथ चेंज कर रही है देन विल सॉल्व दैट क्वेश्चन ऑल्सो। ओके, सो देखते हैं वॉट विल बी द फॉर्मूला फॉर दैट। सो यहां पर आता है क्यूबिकल मीन लोड, क्यूबिकल मीन लोड, व्हाट इज दिस क्यूबिकल मीन लोड, चलिए दिखाते हैं आपको।
ओके, सो दिस इज योर लोड इन दिस डायरेक्शन, हेयर यू कैन सी द लोड, और यहां पर आपका टाइम हो गया इन दिस डायरेक्शन, देर इज अ टाइम। अच्छा, अब इस टोटल टाइम को तीन पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं, है ना। टोटल सपोज करिए 1 मिनट का टाइम है, 1 मिनट को तीन पार्ट में डिवाइड कर दो, 25%। क्वेश्चन कब स्टार्ट होगा? क्वेश्चन बस इसी के बाद स्टार्ट होने वाला है। ओके अनूप, जस्ट वी आर गोइंग टू स्टार्ट द न्यूमेरिकल्स आफ्टर दिस पोर्शन, है ना। इस पर्टिकुलर पार्ट के बाद जस्ट आफ्टर 5 to 10 मिनट्स वी आर गोइंग टू स्टार्ट द न्यूमेरिकल्स, है ना। अगर फर्स्ट पोर्शन में आपका रेडियल लोड सपोज करिए FR1 है, ठीक है, और फिर यहां पर एक्सियल लोड ये 1 है, ठीक है, एक्सियल लोड ये कुछ दिया हुआ। सेकेंड पोर्शन में आपका क्या हुआ, जब बचा हुआ टाइम था सपोज करिए स्टार्टिंग के 2 मिनट्स तक ऐसे चला, फिर जब नेक्स्ट 3 मिनट्स की बात आई तो आपका एक्सियल और रेडियल लोड बदल गया, रेडियल लोड आपका चेंज हो गया और एक्सियल लोड फिर से आपका चेंज हो गया। फिर जब थर्ड टाइम आया, अगला ड्यूरेशन आया टाइम का, तो यहां पर क्या हुआ, सिर्फ रेडियल लोड रह गया, सिर्फ रेडियल लोड रह गया, एक्सियल लोड आपका जीरो हो गया। तो अगर ऐसी कंडीशंस होंगी देन हाउ वी विल कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ पीई, फिर हम लोग इक्विवेलेंट लोड कैसे निकालेंगे, है ना। अब यह भी हो सकता है कि यहां पर सर्विस फैक्टर भी अलग हो, रोटेशन की स्पीड भी अलग हो, यहां पर हो सकता है कि सर्विस फैक्टर चेंज हो जाए, हो सकता है यहां पर रोटेशन की जो आरपीएम है वो चेंज हो जाए, सेम चीज यहां पर भी हो सकता है कि सर्विस फैक्टर कुछ चेंज हो जाए और रोटेशन भी आपका इस आरपीएम की स्पीड चेंज हो जाए, है ना। यहां पर 500 आरपीएम था, यहां पर 6 हो गया, यहां पर 800 आरपीएम हो गया, ये भी चीजें पॉसिबल हैं। सो ऑल दीज थिंग्स विल बी देयर, देन हाउ वी विल कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ पीई। तो आपको क्या करना होगा, क्योंकि सिर्फ आप जब फर्स्ट पार्ट देखोगे, फर्स्ट पार्ट हो गया, ये सेकेंड पार्ट हो गया, ये थर्ड पार्ट हो गया, तो जब आप फर्स्ट पार्ट देखोगे सो इन द फर्स्ट पार्ट क्या ये कांस्टेंट वाली बात वैलिड है, बिल्कुल वैलिड है। तो फर्स्ट पार्ट में आप निकाल के पीई वन निकाल दोगे, पीई वन निकाल दोगे, दैट इज S1 X1 V FR1 प्लस Y FA1, ठीक है, ये आ जाएगा। सिमिलरली X1 Y1 ऐसे ही आप पीई टू निकाल दोगे, इस केस में इक्विवेलेंट लोड आप निकाल दोगे, दैट इज S2, यहां पर आ जाएगा X2 V FR2 प्लस Y2 FA2, इस तरीके से निकाल दोगे। सिमिलरली थर्ड पार्ट में आप यहां पर भी इक्विवेलेंट लोड निकाल दोगे, S3, यहां पर तो सिर्फ यहां पर रेडियल लोड है, सो V into FR3 ये आ जाएगा आपका, ठीक है। सो इस तरीके से आप निकाल लोगे इक्विवेलेंट लोड इन द फर्स्ट पार्ट, इक्विवेलेंट लोड इन द सेकेंड पार्ट, इक्विवेलेंट लोड इन द थर्ड पार्ट। तो देखो ये जो है ना थोड़ा सा लेंदी हो जाता है, इसीलिए गेट में नहीं पूछा जाता, है ना। गेट में इस पर्टिकुलर पार्ट से क्वेश्चन अभी तक इसीलिए नहीं आया है क्योंकि थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा, बट हाँ ऐसा पूछा जा सकता है अगर सिर्फ दो पार्ट हो, दो पार्ट देन गेट में आ सकता है ये, क्योंकि तब इतना ज्यादा लेंदी नहीं होगा। ओके, अब आप यहां पर लिखिए, ये तो आपका पीई वन पीई टू पीई थ्री आ गया, बट आपको क्या चाहिए, इक्विवेलेंट लोड चाहिए। सो फॉर बॉल बियरिंग पीई वैल्यू विल बी N1 PE1 क्यूब प्लस N2 PE2 क्यूब प्लस N3 PE3 क्यूब डिवाइडेड बाई N1 प्लस N2 प्लस N3, दिस डिवाइडेड बाई वन दिस टू द पावर 1/3। सो यूजिंग दिस फॉर्मूला आप निकाल सकते हो पीई की वैल्यू फॉर द बॉल बियरिंग एंड फॉर रोलर बियरिंग, ये क्यूबिकल मीन लोड है, ये आप यहां पर क्यूबिकल मीन निकाल रहे हो। सो फॉर रोलर बियरिंग के लिए क्या हो जाएगा फॉर्मूला आपका, फॉर द रोलर बियरिंग अगर आपको पीई लोड चाहिए, सो दिस पीई लोड इज N1 PE1 टू द पावर 10/3 प्लस N2 PE2 टू द पावर 10/3 प्लस N3 PE3 टू द पावर 10/3 डिवाइडेड बाई N1 प्लस N2 प्लस N3 टू द पावर 3/10। ओके, सो ये आपके पास एक्सप्रेशन आ जाएगी फॉर द बॉल बेयरिंग एंड फॉर द रोलर बेयरिंग इक्विवेलेंट लोड कैलकुलेट करने की। ओके, सो विद द हेल्प ऑफ दिस फॉर्मुला यू कैन कैलकुलेट द इक्विवेलेंट लोड फॉर द बॉल बेयरिंग
एंड फॉर दिस फॉर्मूला यू कैन कैलकुलेट द इक्विवेलेंट लोड फॉर द रोलर बेयरिंग. यहां से आप रोलर बेयरिंग के लिए निकाल लोगे. इज दिस पॉइंट क्लियर? यहां तक क्लियर होगी बातें? ओके, सो यस, जस्ट वन और टू मोर कॉन्सेप्ट एंड देन विल कम टू द न्यूमेरिकल, है ना? उसके बाद फटाफट से न्यूमेरिकल पर आ जाएंगे. सो आई होप दिस पार्ट इज क्लियर टू एवरीवन, है ना? यहां तक चीजें क्लियर है? तो देखो, ये एक्सप्रेशन है, हम लोग क्यूबिकल मील लोड यहां पर निकाल रहे हैं. नाउ सी दिस वन, दैट इज द लाइफ ऑफ द एंटी फ्रिक्शन बेयरिंग, जिससे आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे. लाइफ ऑफ द एंटी फ्रिक्शन बेयरिंग हम लोग कैसे कैलकुलेट करते हैं. ओके, सो सपोज दीज आर द बॉल्स, है ना? दीज आर द बॉल्स इन द बेयरिंग. ओके, सो हेयर, यहां पर आप लोग कैलकुलेट करते हो फटीग फेलियर होता है. इनका कैसा फेलियर होता है? फटीग फेलियर. यहां पर जो बॉल्स का फेलियर होगा, सो दैट विल बी फटीग फेलियर विल बी देयर. फटीग फेलियर मींस देयर विल बी नो यील्डिंग, कोई यहां पर यील्डिंग नहीं होगी. अगर स्टैटिक लोड होगा तो यील्डिंग होती है, देन फेलियर होता है. यहां पर यील्डिंग नहीं होगी, फटीग फेलियर होगा. दैट मींस फटीग फेलियर का मतलब हो गया नो यील्डिंग, एंड फटीग फेलियर का मतलब हो गया देयर विल बी ए फ्रैक्चर और क्रैक. There will be a fracture or crack will be there. So आप लोग life कैसे निकालते हो? Life देखो, life आप लोग ऐसे निकालते हो number of revolutions में, number of revolutions. Life आप लोग निकालते हो number of revolutions में. Suppose ये 2000 घंटे के लिए चला, 2000 hours. Okay, so 2000 hours के लिए आपकी जो bearing है इसने perform किया, और आप इसको चलाते थे 600 rpm पे. 600 RPM पे कितने घंटे तक? 2000. तो नंबर ऑफ revolutions कैसे आप निकालोगे? नंबर ऑफ revolutions निकालोगे 2000 hours into 60 minute into कितने revolution हो जाएंगे. तो इस तरीके से आप निकाल दोगे 72 into 10 to the power 6 revolution. तो कितना हो गया? 72 million revolution. ये हो गया 72 million revolution. इस तरीके से आप निकालते हो, ठीक है? So mainly हम लोग life को इस तरीके से define करते हैं कि जब फर्स्ट एविडेंस ऑफ क्रैक आपको नजर आ जाए, उसके पहले कितना रेवोल्यूशन इसने परफॉर्म किया है, दैट इज द लाइफ ऑफ द एंटी फ्रिक्शन बेयरिंग. लाइक ये बेयरिंग है, ये बेयरिंग आपकी 2000 आवर्स तक रन करती है. कितने आरपीएम पे? 6000 आरपीएम पे. उसके बाद यहां पर क्रैक इनिशिएट हो गया. तो जैसे ही पहला एविडेंस आपको मिला कि क्रैक आ गया है, तो वहीं तक आप बोल दोगे दिस इज द लाइफ ऑफ द बेयरिंग. तो उसके पहले जितने भी रेवोल्यूशन इसने परफॉर्म किए होंगे, यू हैव टू कैलकुलेट एंड देन यू विल टेल दिस इज द लाइफ ऑफ दिस बियरिंग. और इसको हम लोग जो लाइफ जनरली बताते हैं वो मिलियन रेवोल्यूशन में बताते हैं. सो दिस विल बी 72 मिलियन रेवोल्यूशन. तो लाइफ को हम लोग कैसे डिफाइन कर रहे हैं कि जब पहला एविडेंस आपको मिला कि अब क्रैक जनरेट हो गया है, तो उसके पहले जितना भी रेवोल्यूशन आपकी बियरिंग परफॉर्म करेगी, दैट विल बी द लाइफ ऑफ दिस एंटी फ्रिक्शन बियरिंग. क्लियर? तो मेनली आपको यह कैलकुलेट करने का क्वेश्चन में पूछा जाएगा. तो जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो आपको यही कैलकुलेट करने के लिए पूछा जाएगा, ठीक है? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं. लेट सी द नेक्स्ट पार्ट, दैट इज द नॉर्मल लाइफ, जिसको हम लोग रेटेड लाइफ भी बोलते हैं, या इन जनरल लाइफ भी बोलते हैं, या L90 से रिप्रेजेंट करते हैं, या L10 से भी रिप्रेजेंट करते हैं, या कहीं ऐसा भी क्वेश्चन में लिखा होता है लाइफ विद 90% रिलायबिलिटी. सब के सब एक ही चीज है. ऑल द थिंग्स आर सेम, है ना? वेदर इट इज नॉर्मल लाइफ, वेदर इट इज रेटेड लाइफ, या आपका सिंपली लाइफ बोल दिया गया, या ये L90 बोल दिया गया, L10 बोल दिया गया, लाइफ विद 90% रिलायबिलिटी, ऑल आर सेम. ये सब के सब सेम चीजें हैं, ठीक है? तो चलिए इसको देखते हैं. सो हेयर दिस इज ऑलवेज ऑलवेज डिफाइंड फॉर ग्रुप ऑफ आइडेंटिकल बेयरिंग, है ना? ये हमेशा डिफाइन होता है फॉर द ग्रुप ऑफ आइडेंटिकल बेयरिंग. तो नॉर्मल लाइफ या रेटेड लाइफ हम लोग किसको बोलते हैं, है ना? नॉर्मल लाइफ या रेटेड लाइफ अगर हम लोग बात करें, सो विच बेयरिंग किसको हम लोग बोलते हैं, नॉर्मल लाइफ है या रेटेड लाइफ है? सी, अगर आपका एक ग्रुप ऑफ बियरिंग्स है, सपोज देर आर 100 बियरिंग्स, एंड आउट ऑफ दैट 100 बियरिंग्स आपने डिफाइन किया कि
जब आप उसको सेल कर रहे हो, है ना, वेंडर उससे आपसे परचेज कर रहा है, तो आपने बता दिया कि ये इतने मिलियन रेवोल्यूशन परफॉर्म करेगा, है ना, तो ये जो बियरिंग है दिस इज गोइंग टू परफॉर्म दिस मच ऑफ मिलियन रेवोल्यूशन, ये इसकी लाइफ है। तो अगर आपका 90% ऑफ द बियरिंग्स कैन सर्वाइव दैट लाइफ, सो दैट इज कॉल्ड एज 90% रिलायबिलिटी, और उस लाइफ को हम बोलते हैं L90। तो L90 क्या है? L90 मतलब 90% रिलायबिलिटी, और L10 क्या है? 10% फेलियर होगा। भाई अगर 90% सेफ है तो 10% फेलियर होगा ना, सो ये चीज है। तो अगर कभी आपका L90 लिखा हुआ दैट इज 90% रिलायबिलिटी, L10 लिखा होता है दैट मींस 10% फेलियर, ठीक है, फेलियर। तो आप ये कहना चाह रहे हो कि जो आपकी बियरिंग्स है, आउट ऑफ द 100 बियरिंग्स 90% ऑफ द बियरिंग्स आर गोइंग टू सर्वाइव द देयर लाइफ, देन वी कैन से दैट दिस पर्टिकुलर लाइफ इज द नॉर्मल लाइफ, या हम लोग इसको बोलते हैं ये रेटेड लाइफ है, ये L90 है, ये L10 है, ये लाइफ विद 90% रिलायबिलिटी है। बात समझ में आई? कि आपने बोल दिया कि ये 60 मिलियन रेवोल्यूशन परफॉर्म करेगा, आपने 100 बियरिंग्स दिखाया, ओके, सो आउट ऑफ द 100 बियरिंग्स आपने बोल दिया कि इनकी लाइफ, मैं बता रहा हूं आपको कि ये 60 मिलियन रेवोल्यूशन है। इफ आउट ऑफ दोज 100 बियरिंग्स इफ 90% ऑफ द बियरिंग इज गोइंग टू सर्वाइव और एक्सीड दिस 60 मिलियन रेवोल्यूशन, देन यू कैन से दैट दिस पर्टिकुलर लाइफ इज द नॉर्मल लाइफ और द रेटेड लाइफ। तो जो गेट में पूछा जाता है आपसे वो नॉर्मल लाइफ या रेटेड लाइफ के ऊपर ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। अब इसके लिए एक्सप्रेशन क्या है, लेट्स कम टू द एक्सप्रेशन, ये बाद में हम लोग देखेंगे थोड़ी देर बाद, इसको कुछ न्यूमेरिकल्स करने के बाद मैं यहां पर आऊंगा, रिलेशनशिप बिटवीन एल एंड L90। ओके, नाउ द नेक्स्ट वन इज द डायनेमिक लोड कैपेसिटी, और यहीं से आपको फॉर्मूला मिलेगा जहां से आपको सारे न्यूमेरिकल्स सॉल्व करने हैं गेट एग्जाम के, ठीक है ना। यस, डायनेमिक लोड कैपेसिटी और द डायनेमिक लोड रेटिंग, ठीक है, डायनेमिक लोड कैपेसिटी और द डायनेमिक लोड रेटिंग, दैट मींस इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, जस्ट राइट इट डाउन, इट इज इंपॉर्टेंट डेफिनेशन, इट इज डिफाइंड एज द मैक्सिमम वैल्यू, इट इज डिफाइंड एज द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द लोड, मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द लोड दैट 90% ग्रुप ऑफ, 90% ग्रुप ऑफ आइडेंटिकल, 90% ग्रुप ऑफ आइडेंटिकल बियरिंग कैन सर्व फॉर ए मिनिमम लाइफ ऑफ 1 मिलियन रेवोल्यूशन, 1 मिलियन रेवोल्यूशन, ओके, एंड हेयर यू कैन से दैट डायनेमिक लोड कैपेसिटी रिमेन्स कॉन्स्टेंट, दिस रिमेन्स कॉन्स्टेंट फॉर ए गिवेन बियरिंग। तो हम लोग डायनेमिक लोड कैपेसिटी को किस तरीके से डिफाइन कर रहे हैं, इट इज डिफाइंड एज द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द लोड दैट 90% ग्रुप ऑफ आइडेंटिकल बियरिंग्स कैन सर्व फॉर ए मिनिमम लाइफ ऑफ 1 मिलियन रेवोल्यूशन। तो एक डायनेमिक लोड है, इसको हम लोग कैटालॉग लोड भी बोलते हैं, गेट में कभी कभार क्वेश्चन में कैटालॉग लोड भी दिया होगा, यार ये प्री डिफाइंड लोड है, ये प्री डिफाइंड लोड है ना, कि अगर आप बियरिंग परचेज करोगे तो आपको पता होगा कि ये इस बियरिंग की डायनेमिक लोड कैपेसिटी है ना। सो कैटालॉग लोड, कैटालॉग क्या होता है, जैसे आप टेलर के पास जाते हैं कैटालॉग दिखाते हैं ये शेप ये डिजाइन, तो वही है ना, कि यहां पर ये वैल्यूज फिक्स हैं, इनके ऊपर टेस्टिंग हो चुकी है, लाइक दिस पर्टिकुलर बियरिंग कैन हैव मैक्सिमम वैल्यू ऑफ डायनेमिक लोड अप टू दिस वन, दैट इज डिफाइंड, और उसको हम लोग जनरली सी से रिप्रेजेंट करते हैं, सी, ओके, डायनेमिक लोड कैपेसिटी को हम लोग सी से रिप्रेजेंट करते हैं, कॉन्स्टेंट वैल्यू होती है फॉर ए गिवेन बियरिंग। तो इसका मतलब अगर आपका जो इक्विवेलेंट लोड है, जो अभी आप लोग इसके पहले हम लोग इक्विवेलेंट लोड कैलकुलेट कर रहे थे, तो अगर इक्विवेलेंट लोड सी के बराबर आ गया तो इसका मतलब लाइफ कितनी होगी, लाइफ का मतलब कौन सी लाइफ, L90 या आप L10 लिख सकते हो, L10,
ओके, लाइफ विद 10% फेलियर और लाइफ विद 90% रिलायबिलिटी, L10 कितना होगा? 1 मिलियन रेवल्यूशन। MR से मैं लिख रहा हूं, MR 1 मिलियन रेवल्यूशन होगा ना। इक्विवेलेंट लोड अगर इसके बराबर है तो हम लोग ये, क्योंकि ऐसे ही तो आपने डिफाइन किया है, इट इज डिफाइंड एज द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ लोड दैट 90% ग्रुप ऑफ आइडेंटिकल बेयरिंग कैन सर्व फॉर ए मिनिमम लाइफ ऑफ 1 मिलियन रेवोल्यूशन। और अगर आपका पीई की वैल्यू है वो लेस देन सी है, देन आई कैन से दैट जो आपकी लाइफ होगी दैट विल बी ग्रेटर देन 1 मिलियन रेवोल्यूशन। और अगर आपका इक्विवेलेंट लोड वो ग्रेटर देन ये वैल्यू आ गया, कॉन्स्टेंट वैल्यू, तब आपका L90 विल बी लेस देन 1 मिलियन रेवोल्यूशन। ये होगा। है ना, ये चीज होगी ना, क्योंकि आपने डिफाइन ही तो ऐसे किया है, आपने डायनेमिक लोड को डिफाइन ही तो ऐसे किया है कि डायनेमिक लोड कैपेसिटी क्या है, इट इज द मैक्सिमम लोड फॉर विच द बियरिंग कैन परफॉर्म 1 मिलियन रेवल्यूशन, 1 मिलियन रेवल्यूशन कर सकता है। तो ये एक्सटर्नल लोड है और ये कांस्टेंट वैल्यू है, कैटलॉग लोड है, टेबल में दिया हुआ है। तो अगर ये इसके साथ मैच करता है तो आपकी लाइफ 1 मिलियन रेवोल्यूशन होगी, और अगर पीई की वैल्यू लेस देन सी है तो लाइफ जो होगी वो लेस, वो ग्रेटर देन 1 मिलियन रेवोल्यूशन होगा। देखो अभी गेट में रिसेंटली पूछा गया था, आई थिंक गेट 2018 या 19 में क्वेश्चन पूछा गया था, जहां पर ये पूछा गया था कि ये लोड है, ये सब कुछ दिया हुआ है, तो विच ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट। तो ये पूछा था L90 जो है वो उसकी रेंज दी हुई थी। तो अगर आपको बस ये चेक करना था कि पीई की वैल्यू लेस ग्रेटर देन सी है तो जो लाइफ होगी वो 1 मिलियन से कम होगी, और अगर सारे ऑप्शन 1 मिलियन से ज्यादा हैं और एक ही ऑप्शन है जो 1 मिलियन से कम है तो आपको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, सीधा उसको टिक करो और आगे बढ़ो। बट ऐसा था नहीं, उसमें सारे के सारे ऑप्शन 1 से कम थे, आई थिंक। देखेंगे हम लोग अभी सॉल्व करेंगे वो क्वेश्चन, ठीक है। तो ये आपके कुछ शॉर्ट ट्रिक्स हैं, तो अगर आपको ये कॉन्सेप्ट पता है ना, तो अगर आप ये देखो सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं और वो सारे के सारे ऑप्शंस ग्रेटर देन 1 है, बस एक ही ऑप्शन है जो लेस देन 1 है, तब वो आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए, सो ये हो गया। सो यहां से L10 को हम लोग डिफाइन करते हैं, L10 और L90, यू कैन राइट L10 और L90, दिस इज गिवन बाई सी डिवाइडेड बाई पीई टू द पावर के। सी आपका कैटालॉग लोड है, पीई आपका इक्विवेलेंट लोड है जो बियरिंग के ऊपर एक्ट कर रहा है, एंड के इज 3 फॉर बॉल बियरिंग। अगर बॉल बियरिंग है सो के की वैल्यू 3 होगी, सो के इज 3 फॉर बॉल बियरिंग एंड के इज 10/3 फॉर रोलर बियरिंग, रोलर बियरिंग। तो यहां से जो आपकी लाइफ होगी वो मिलियन रेवोल्यूशन में आएगी, यहां पर इस फॉर्मूले से जो आपकी लाइफ आएगी दैट विल बी इन द मिलियन रेवोल्यूशन, वो आपको मिलियन रेवोल्यूशन में आंसर आएगा। इज इट क्लियर, ये पार्ट क्लियर हुआ, समझ में आई बात? सो दिस विल बी इन मिलियन रेवोल्यूशन एंड ऑलमोस्ट 90% ऑफ योर न्यूमेरिकल्स विल बी फ्रॉम दिस फॉर्मूला। इस चैप्टर के जो 90% न्यूमेरिकल होंगे वो इसी फॉर्मूले से आपके सॉल्व हो जाएंगे। एंड द नेक्स्ट वन, अगर आपको आवर्स में लाइफ निकालना है तो L10 दिस इक्वल्स टू 60 × n इंटू L10H डिवाइडेड बाई 10^6, ठीक है। यहां से ये जो L10H है दिस इज लाइफ इन आवर्स, ऊपर मैंने अभी आपको कैलकुलेशन करके दिखाया था ना, आवर्स से मैंने उसमें कन्वर्ट किया था मिलियन रेवोल्यूशन से, वैसे आप रिवर्स कर सकते हो, है ना, वैसे ही आप रिवर्स कर सकते हो, मिलियन रेवोल्यूशन से आवर्स में लाइफ निकाल सकते हो। तो L10H जो है, L10H इज द लाइफ इन आवर्स, L10H इज द लाइफ इन आवर्स। तो कभी कभी गेट में जो क्वेश्चन होता है वो आपसे पूछा जाता है मिलियन रेवोल्यूशन में आपको निकालना होता है, और कभी कभी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है लाइफ इन आवर्स आपको कैलकुलेट करना होता है। सो आई होप दिस पार्ट इज क्लियर, लेट्स मूव टू द न्यूमेरिकल्स देन, फटाफट से न्यूमेरिकल्स पर चलते हैं फिर हम लोग। हो गया सभी का? ओके देन, चलिए फिर न्यूमेरिकल्स की तरफ चलते हैं। बेसिक लोड कैपेसिटी, इसको भी हम लोग आके देखेंगे, एक बेसिक लोड कैपेसिटी पार्ट हमारा रह गया और ये रह गया, ठीक है। सो विल कम टू दैट, डोंट वरी, विल कम टू दैट, फर्स्ट सॉल्व सम न्यूमेरिकल्स। चलिए, दिस इज फ्रॉम गेट 2007। सो व्हाट इज गिवन बॉल बियरिंग,
बॉल बेयरिंग यहां पर गिवन है, ए बॉल बेयरिंग ऑपरेटिंग एट ए लोड एफ हैज 8,000 आवर्स ऑफ लाइफ, द लाइफ ऑफ द बेयरिंग इन आवर्स व्हेन द लोड इज डबल टू 2F। अगर लोड आपका एफ से 2F कर दिया गया देन व्हाट विल बी द न्यू लाइफ। चलिए कैलकुलेट करिए फटाफट से, आई एम जस्ट कमिंग एंड टेल मी द आंसर। चलिए देखते हैं इसको फिर कैसे सॉल्व करना है। एनीवन गॉट द आंसर? किसी का आंसर आया ये इसका? सी देखो यहां पर आर्स में है ना, तो इसको आर्स को आपको मिलियन रेवोल्यूशन में चेंज करने की जरूरत नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि देखिए जो चीज मिलियन रेवोल्यूशन के साथ होगा वही चीज आर्स के साथ हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अभी जो आपने फॉर्मूला देखा L10 = 60 × n × L10h/10^6। सो सपोज कि ये 2 टाइम्स हो जाता है, अगर आपका L10 2 टाइम्स हो जा रहा है तो ये भी तो 2 टाइम्स हो जाएगा, क्योंकि देखो n में कोई चेंज नहीं आ रहा है, ये सारी चीजें कांस्टेंट हैं। तो जो चीज आपका L10 के साथ होगा मिलियन रेवोल्यूशन में जो चेंज आएगा उतना ही चेंज आपका नंबर ऑफ आर्स में भी आएगा। यहां तक चीज क्लियर है ना? क्योंकि यहां पर दिया हुआ है नंबर ऑफ रोटेशन, आरपीएम के बारे में कोई डेटा नहीं है, तो वो तो सेम ही होगा। ठीक है, तो यहां पर ये जो एफ है वो क्या है? ये पीई है, PE इक्विवेलेंट लोड, जो ऊपर अभी आपने फॉर्मूला देखा उसमें जो PE था वो F है, अब वो उसको 2F कर दिया गया। ठीक है, तो यहां पर जो आपका फॉर्मूला था L10 = C/PE^K। अच्छा K की वैल्यू जो है, K की वैल्यू बॉल बेयरिंग के लिए कितनी थी? फॉर बॉल बेयरिंग द वैल्यू ऑफ K वॉज 3। ठीक है ना? सो एक्चुअल में यहां पर आपको L10 लिखना चाहिए, बट अगर क्या मैं यहां पर L10H लिख दूं तो जो चीज L10 के साथ होगी वही चीज L10H के साथ भी होगा, है ना? सो यहां पर इसको अगर आप लिखना चाहो तो सारी चीजें लिख दो, बट वो बाद में सब कैंसिल आउट ही होने वाला है ना? अगर आप एक्चुअल में लिखना चाहो L10 की जगह, तो ये लिखोगे 60 n L10H/10^6, ये लिख सकते हो आप चाहो तो, है ना? और ये दिया हुआ है 8,000 आवर्स, तो जब चेंज होगा तो क्या होगा? तो ये सारी चीजें तो कांस्टेंट है, इसको मैं नहीं लिख रहा हूं, ये सारी चीजें कांस्टेंट है, इसलिए मैं सीधा L10H यहां पर लिख रहा हूं। ठीक है, और वो कितना है? 8,000 आवर्स है, 8,000 आवर्स। अच्छा ये C है, दैट इज कांस्टेंट, C इज कांस्टेंट, सो यू कैन राइट लाइक दिस वन। सेकेंड केस में आपको चाहिए कि लाइफ कितनी हो जाएगी, C इज कांस्टेंट और यहां पर PE जो है वो F है, सेकेंड केस में 2F हो गया, सो आपका आंसर कितना हो जाएगा? ओके, सो यहां से अगर आप देखोगे सो C/F³ और ये 1/8 आ जाएगा, अगर आप 2 को बाहर निकालोगे तो 1/8 आ जाएगा। ठीक है, और C/F कितना है? 8,000। सो लाइफ कितना हो जाएगा? 1/8 × 8,000, तो ये आंसर आ जाएगा आपका 1,000। समझ में आया कि नहीं आया? कोई डाउट है तो बताओ, फिर इसको मैं फिर डिटेल में और अच्छे से इसको एक्सप्लेन करते हैं फिर। क्योंकि एक्चुअल में देखो ये 8,000 यहां पर नहीं होना चाहिए। नहीं समझ में आया अनूप? ये क्लियर नहीं हुआ? When we use maximum distortion energy theory, Rankine in design and torque and bending moment is given.
आशुतोष आपका तो क्वेश्चन ही अलग जगह से आ गया। अच्छा सर, व्हेन यू यूज टू मैक्सिमम डिस्टॉर्शन, हो गया हो गया। अच्छा, मैक्सिमम डिस्टॉर्शन थ्योरी, शियर स्ट्रेस थ्योरी, रैंकाइन थ्योरी इन डिजाइन व्हेन टॉर्क एंड बेंडिंग मोमेंट इज गिवन। हाँ, अगर टॉर्क एंड बेंडिंग मोमेंट दिया हुआ है तो मैंने, आप देखो ना, आप एक लेक्चर में जाके देखना, वहां पर मैंने मेंशन किया हुआ है अभी रिसेंटली, आई थिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तीन चार पांच दिन पहले का वो वीडियो होगा जहां पर मैंने एक टेबल दिया हुआ था, आप उस टेबल का स्क्रीनशॉट ले सकते हो। लाइक अगर आपको मैक्सिमम डिस्टॉर्शन एनर्जी थ्योरी लगानी है, तब आपके लिए अगर टॉर्क और वो दिया हुआ है, तब आपके लिए फॉर्मूला क्या हो जाता है ना, अंडर रूट टी स्क्वायर, अंडर रूट एम स्क्वायर प्लस 3 टी स्क्वायर, वो आप देख सकते हो, ठीक है। और अगर वो है, कब लगाना है, जब दिया होगा, अगर मेंशन होगा मैक्सिमम डिस्टॉर्शन यूज करना है तब यूज करना, और अगर मेंशन नहीं है तो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस थ्योरी यूज करोगे आप, ठीक है। तो आप वहां पर जाके देख सकते हो प्रीवियस, इसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, डिजाइन फॉर स्टैटिक लोडिंग नाम से वीडियो होगा, ठीक है। ओके, चलिए फिर मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मूविंग टुवर्ड द नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज फ्रॉम गेट 2014। So, यहां पर क्या गिवन है, बॉल बियरिंग्स आर रेटेड बाय ए मैन्युफैक्चरर फॉर ए लाइफ ऑफ 10^6 रेवोल्यूशन। हाँ, उसी के लिए हम लोग रेट करते हैं। द कैटलॉग रेटिंग ऑफ ए पर्टिकुलर बियरिंग इज 16 किलो न्यूटन। कैटलॉग रेटिंग का मतलब क्या दिया हुआ, सी दिया हुआ है। कैटलॉग रेटिंग का मतलब यहां पर सी दिया हुआ है, दैट इज 16 किलो न्यूटन। इफ द डिजाइन लोड इज 2 किलो न्यूटन, डिजाइन लोड कौन सा हो गया आपका, डिजाइन लोड का मतलब पीई दिया हुआ है। So, PE दिया हुआ है 2 किलो न्यूटन, C दिया हुआ है आपका, PE दिया हुआ है 2 किलो न्यूटन और C दिया हुआ है आपका कितना, 16 किलो न्यूटन। इसका मतलब लाइफ 1 मिलियन रेवोल्यूशन से तो ज्यादा आएगी, है ना, बिकॉज PE इज लेस देन C, जो लाइफ होगी वो 1 मिलियन रेवोल्यूशन से ज्यादा ही होगी, करेक्ट। सो यू हैव टू कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ P, इफ P इफ सॉरी द लाइफ ऑफ द बियरिंग विल बी P इंटू 10^6। तो चलिए कैलकुलेट करिए और बताइए, यान ये क्वेश्चन इजी है, बहुत इजी क्वेश्चन है। चलिए फटाफट सॉल्व करिए एंड टेल मी व्हाट्स द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। एवरीथिंग इज गिवेन, L10 का फॉर्मूला है आपको पता है, C डिवाइडेड बाई PE टू द पावर क्यूब आ जाएगा, क्यों, क्योंकि बॉल बेयरिंग दिया हुआ है तो K की वैल्यू 3 हो जाएगी, C आपके पास है 16, कैटलॉग लोड है ना, कैटलॉग रेटिंग, ऊपर मैंने बताया था इसको हम लोग कैटलॉग रेटिंग भी बोलते हैं, दिस इज ऑल्सो कॉल्ड एज द कैटलॉग रेटिंग। सो दैट इज 16 किलो न्यूटन एंड द डिजाइन लोड दैट इज इक्विवेलेंट लोड PE आपको गिवेन है, दैट इज 2 किलो न्यूटन, इसका आप क्यूब कर लीजिए। So, ये हो जाएगा 8 का क्यूब, दैट इज 8 का क्यूब कितना हो जाएगा, 512, 512। सो ये आ जाएगा 512 मिलियन रेवोल्यूशन। सो 512 इंटू 10^-6 रेवोल्यूशन, तो वही चीज मिलियन रेवोल्यूशन को यहां पर 10^6 रेवोल्यूशन लिखा हुआ है। सो यहां पर आंसर आ जाएगा आपका 512। इज इट क्लियर, 512, यस अनु करेक्ट है ना। सो 512 विल बी द आंसर। जीरो पॉइंट 0.00512, सैम नहीं, सैम ये नहीं होगा, 512 विल बी द आंसर। 512 ये कहां से आ रहा है, किस तरीके, क्यों गलती हो रही है, सी देखो ना, दिस इज ऑल्सो गिवेन इन किलो न्यूटन, ये भी 16 किलो न्यूटन है, ये 2 किलो न्यूटन है, तो 16/2 अगर आप पुट करोगे तो यहां पर कितना हो जाएगा, 8 का क्यूब ना, और ये जो आता है मिलियन रेवोल्यूशन में होता है, तो 512 इंटू 10^6 रेवोल्यूशन हुआ, और आपको पूछा है P इंटू 10^6 रेवोल्यूशन, तो P की वैल्यू पूछा है, तो P की वैल्यू क्या हो जाएगी, 512 हो जाएगा ना, यस ठीक है। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करें फिर। सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ। यूनिट चेंज नहीं करना है, यूनिट क्यों चेंज करेंगे, ये भी किलो न्यूटन में, ये भी किलो न्यूटन में, क्या करोगे, 16 इंटू 10^3 लिखो और 2 इंटू 10^3 क्यों लिखना है
है ना, सेम यूनिट है तो चेंज करने की जरूरत नहीं है ना, फालतू में क्यों मतलब एक स्टेप आगे बढ़ाना, हाँ सेम यूनिट है, यस, तो चेंज करने की जरूरत नहीं है। ओके सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ। यहां पर गिवन है ए सेल्फ अलाइनिंग बॉल बेयरिंग हैज ए बेसिक डायनेमिक लोड रेटिंग, बेसिक डायनेमिक लोड रेटिंग दैट इज C10। C10 वही कैटलॉग लोड C के बारे में बात यहां पर दिया हुआ है। फॉर 10 to the power 6 रेवोल्यूशन इज 35, तो यहां पर C की वैल्यू दी हुई है 35, करेक्ट। इफ द इक्विवेलेंट रेडियल लोड ऑन द बियरिंग इज 45 किलो, देखो इक्विवेलेंट रेडियल लोड मतलब सिर्फ और सिर्फ रेडियल लोड है, तो यहां पर PE की वैल्यू हो जाएगी 45 किलो न्यूटन। द एक्सपेक्टेड लाइफ 10 to the power 6 रेवल्यूशन इज, एक्सपेक्टेड लाइफ आपसे पूछ रहा है कि क्या होगा, वॉट विल बी द एक्सपेक्टेड लाइफ। सो यहां पर आप देखो जो PE की वैल्यू है दैट इज ग्रेटर देन C है, और इस केस में जो लाइफ होती है L10 दैट इज लेस देन 1 मिलियन रेवल्यूशन होता है, ये तो आपको पता है, ये ऊपर चीज मैंने आपको दिखाया था। अगर PE की वैल्यू C से ज्यादा हो गया तो आपका जो लाइफ होगा वो 1 मिलियन रेवल्यूशन से कम होगा, तो मतलब ये आंसर तो हो नहीं सकता। अगर यही उल्टा होता तो ये आंसर हो जाता, और अगर यही उल्टा दिया होता, C की वैल्यू होती 45 और PE की वैल्यू होती 35, तब आपको सॉल्व करने की जरूरत नहीं होती क्योंकि सब के सब एक से कम है और एक ही एक से ज्यादा है, फिर ये आपका आंसर हो जाता, ठीक है। तो ऐसे भी आप लोग सॉल्व करोगे तो देखो ऐसे आप अपना टाइम बचा सकते हो, बट यहां पर आपको सॉल्व करना पड़ेगा क्योंकि सब के सब 1 से कम है, तो आपको चेक करना पड़ेगा कि किस रेंज में आ रहा है आपका आंसर। Anyone got the answer? किसी का आंसर आया? So, सिंपल है, निकालिए। So, यहां से आप L10 निकालोगे C डिवाइडेड बाई PE टू दी पावर K। अच्छा आपका आंसर आ गया SMA। हाँ सो लेट्स चेक दैट, C की वैल्यू है 35, इसकी वैल्यू है 45, और यहां पर कर देते हैं क्यूब। सो लेट्स चेक दैट, सो 35 डिवाइडेड बाई 45, इसका आप कर लीजिए क्यूब, सो 0.47 आ रहा है। सो दिस विल बी 0.47 मिलियन रेवोल्यूशन, ये आ गया आपका L10 की वैल्यू, 0.47 मिलियन रेवोल्यूशन, दैट इज ऑप्शन ए, ऑप्शन ए आ जाएगा सनु, करेक्ट है ना, ऑप्शन ए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। चलिए ठीक है, सो लेट्स मूव अहेड, सो ऑप्शन ए विल बी द आंसर। इस तरीके से आपको चेक करना है कि क्या होगा। देखिए कितने अभी तक हम लोगों ने 3 क्वेश्चन किए, फ्रॉम 18, 14 एंड 7, ऑल द क्वेश्चंस आर वेरी इजी, फॉर्मुला बेस्ड क्वेश्चंस हैं, बहुत इजी क्वेश्चंस हैं। नाउ ट्राई टू सॉल्व दिस क्वेश्चन। द एक्सपेक्टेड लाइफ ऑफ ए बॉल बियरिंग सब्जेक्टेड टू ए लोड ऑफ 9800 न्यूटन एंड वर्किंग एट 1000 RPM इज 3000 आवर्स। व्हाट इज द एक्सपेक्टेड लाइफ ऑफ द सेम बियरिंग फॉर द सिमिलर लोड ऑफ 4900 न्यूटन एट ए स्पीड ऑफ 2000 RPM। तो यहां पर एक बियरिंग है जिसके लिए दिया हुआ है कि सब्जेक्टेड टू लोड, पीई की वैल्यू दी हुई है 9800 न्यूटन, वर्किंग एट दिस आरपीएम एंड 3000 आवर्स के लिए वर्क कर रहा है, तो आपको बताना है कि सेम बियरिंग के लिए एक्सपेक्टेड लाइफ क्या होगी अगर आपने लोड चेंज कर दिया 4900 न्यूटन और स्पीड भी चेंज कर दी 2000 RPM। चलिए इसको देखते हैं किस तरीके सॉल्व करेंगे। सो फर्स्ट व्हाट यू हैव टू डू, चलिए देखिए, ओके सो फर्स्ट यू शुड ट्राई, चलिए ट्राई करिए देखिए क्या आ रहा है इसका आंसर, 1500, ओके गेमर, चलिए चेक करते हैं। सो लेट्स चेक दैट,
So in the first case, apply this formula, L10 equals to 60 into N into L10H, 60 into N into L10H upon 10 to the power 6. तो यहां से आप लिखोगे तो फर्स्ट केस में देखो 60 N दिया हुआ है 1000 RPM, N दिया हुआ है आपका 1000 RPM और इसकी जो लाइफ है वो 3000 आवर्स दी हुई है, 10 टू द पावर 6 से डिवाइड कर देंगे तो आपको मिलियन रेवोल्यूशन में आ जाएगा लाइफ, ठीक है। सो जस्ट कैलकुलेट दिस, सो ये आ जाएगा 60 into 1000 into 3000 डिवाइडेड बाय दिस वन, सो ये आ जाएगा 180 मिलियन रेवोल्यूशन L10 आ जाएगा यहां से फर्स्ट केस में, ठीक है। एंड यू नो दैट, एक चीज आपको पता है दैट L10 equals to C divided by PE to the power K, correct? और यहां पर क्या दिया हुआ, बॉल बियरिंग है, this is a ball bearing, so this is 180 आ गया आपके पास, और 180 into, यहां पर देखो इसको आप लिख सकते हो C to the power K और इसको लिख सकते हो PE to the power K, और K क्या है, क्यूब है, तो यहां पर दोनों का क्यूब लिख सकते हो। अच्छा, C क्या है, एक कांस्टेंट वैल्यू है, C इज ए कांस्टेंट वैल्यू, और इफ दिस इज ए कांस्टेंट वैल्यू तो C का क्यूब वो भी एक कांस्टेंट ही आएगा, वो भी एक कांस्टेंट वैल्यू ही आएगा, और PE का क्यूब का मतलब हो गया 9800 का हो जाएगा क्यूब, ठीक है। ये आपको इक्वेशन नंबर वन मिल गई। अब आ जाइए आप सेकेंड केस में, सेकेंड केस में आपको क्या दिया हुआ है, सेकेंड केस में आपको लोड दिया हुआ 4900, सेकेंड केस में आपका क्या हो जाएगा, सेकेंड केस में L10 इक्वल्स टू, सॉरी L10 इंटू PE2, L10 इंटू PE2 का क्यूब, दिस इक्वल्स टू कांस्टेंट, ये कांस्टेंट के बराबर होगा, यहां पर भी कांस्टेंट के बराबर होगा, ठीक है। सो सेकेंड केस में L10 आप निकालोगे, सेकेंड केस में लोड कितना है, सेकेंड केस में लोड है आपका 4900, सेकेंड केस में आपका लोड है 4900 का क्यूब, और ये कांस्टेंट, यहां से कांस्टेंट आ जाएगा कितना, 180 इनटू 9800 का क्यूब। तो यहां से आपको L10 पता चल जाएगा सेकंड केस में, तो चेक करिए कितना आ रहा है, 180 इनटू 9800 का क्यूब कर लेते हैं डिवाइडेड बाय 4900 का क्यूब, सो L10 यहां से आपका आ जाएगा 1440 मिलियन रेवोल्यूशन। बट आपको क्वेश्चन पूछा गया है आर्स में, तो सेकेंड केस में आप L10H निकाल दो, सो यू नो दैट 1440 दिस इक्वल्स टू 60 इनटू N, नंबर ऑफ रोटेशन कितना हो जा रहा है 2000, नंबर ऑफ रोटेशन इज 2000 इनटू L10H सेकेंड केस में 10 टू द पावर 6, सॉल्व दिस, सो L10H यहां से आ जा रहा है आपका 12000 आर्स। ओके, सैम का आंसर आ गया था 12000 एंड यस, सो बी इज द करेक्ट आंसर, बी आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा, यस सैम करेक्ट, ओके 12 के, यस करेक्ट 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 अनूप, क्वेश्चन समझ में आया किस तरीके से करना है ना। सी, क्योंकि यहां पर एक चीज देखो, इसको ऐसे क्वेश्चन को कैसे हमने फ्रेम किया, तो पहले जो कंडीशन गिवन है, फर्स्ट कंडीशन से आप L10 निकाल सकते हो, लाइफ इन मिलियन रेवोल्यूशन, क्योंकि RPM दिया हुआ है और ये दिया हुआ, दोनों चीजें यहां पर आपको मेंशन है, सो आप यहां पर निकाल सकते हो 180 मिलियन रेवोल्यूशन आ गया। अब यहां पर दिया हुआ सेम बियरिंग का मतलब है कि कैटलॉग रेटिंग सेम होगी, सी की वैल्यू सेम होगी, ऊपर मैंने लिखवाया था है ना कि फॉर द सेम बियरिंग दिस वैल्यू इज कांस्टेंट, एक बियरिंग के लिए जो सी वैल्यू है वो कांस्टेंट होती है, सो इसीलिए यहां पर फिर हम लोगों ने फॉर्मूला किया, सी का क्यूब करोगे तो वो भी कांस्टेंट आएगा, सो यहां से इसको इक्वेट कर दो, यहां से आपको L10 पता चल जाएगा, सेकेंड केस में L10 कितना है 1440 मिलियन रेवोल्यूशन, बट आपसे आर्स में पूछा गया है तो यहां पर RPM पुट करो, ये पुट करो, यहां से आपको सेकेंड केस में मिल जाएगा 12,000 आर्स। क्लियर हुआ, क्वेश्चन समझ में आया सभी को, ओके देन चलिए फिर नेक्स्ट पार्ट पर मूव करते हैं, लेट्स मूव टू द नेक्स्ट पार्ट। सो
देर इज वन पार्ट डेजिग्नेशन ऑफ बॉल बियरिंग. इससे क्वेश्चन तो अभी तक गेट में नहीं आया, बट यू शुड नो हाउ वी शुड डेजिग्नेट ए बॉल बियरिंग. ओके, सो दैट इज 6 6 6 6. इस तरीके से हम लोग डेजिग्नेट करते हैं, 1 2 3 4. बस आपको बेसिक्स पता होना चाहिए, ज्यादा इसमें ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है. गेट में इसलिए नहीं पूछा जाएगा क्योंकि ये जो चीज है आपका 0 6 0 7. ओके, ये डिजाइन डेटा बुक का पार्ट है, डिजाइन डेटा बुक का पार्ट है. तो जो भी चीजें डिजाइन डेटा बुक से रिलेटेड होती है जनरली गेट में आपसे नहीं पूछी जाती, ठीक है ना. सो ये लास्ट टू डिजिट क्या बताती हैं? लास्ट टू डिजिट बताती हैं कि इसमें अगर आप 5 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपको बोर डायमीटर पता चल जाएगा. बोर डायमीटर व्हेन मल्टीप्लाइड बाय, सो दिस गिव्स बोर डायमीटर व्हेन मल्टीप्लाइड बाय, When multiplied by 5, 5 से multiply करोगे तो आपको bore diameter मिल जाएगा. Similarly 0.5 into 5, so that will be 25. Similarly 0.6 into 5, so this will be 30 millimeter. So in this way, you can get these values. Correct? इस तरीके से आप निकाल सकते हो. Now ये वाले जो terms होते हैं, ये आपको बताते हैं कि series क्या है. जो अगर first है, तो extra light series है. बहुत हल्के loads के लिए. Extra light series. सिमिलरली 2 हो जाता है आपका लाइट सीरीज के लिए, 2 हो जाता है आपका लाइट सीरीज के लिए. सिमिलरली 3 हो जाता है आपका मीडियम सीरीज के लिए, 3 इज योर फॉर मीडियम सीरीज. 4 वैसे ही आपका हो जाता है हैवी सीरीज के लिए, ठीक है, हैवी सीरीज. सो इस तरीके से हम लोग डेजिग्नेट कर देते हैं. और जो फर्स्ट वाला है ये बताता है कि कौन सी आपकी बियरिंग है. सो 6 यूज होता है डीप ग्रूव बॉल बियरिंग के लिए, डीप ग्रूव बॉल बियरिंग, डीप ग्रूव बॉल बियरिंग के लिए यूज करते हैं हम लोग 6, ठीक है. ऐसे 7 होता है थ्रस्ट बियरिंग के लिए. सो यू नीड नॉट टू रिमेंबर दीज वैल्यूज. बस आपको ये पता होना चाहिए कि पहला लेटर क्या बताता है, कि बियरिंग किस तरीके की है. दूसरा बताता है कि सीरीज कैसी है, लोड कैसा वो बियर कर रहा है. और लास्ट के दोनों क्या बता रहे हैं आपको, अगर उसमें 5 से मल्टीप्लाई करोगे तो आपको बोर डायमीटर पता चल जाएगा. बस आपको ये पता रहना चाहिए, ये वैल्यूज याद करने की, या 1 किसके लिए है, लाइट के लिए है, हैवी के लिए है, ये सब आपको याद करने की जरूरत नहीं है गेट के लिए, ठीक है. चलिए फिर ये बात हो गई. सो नाउ विल सी जो पार्ट्स अभी हम लोगों ने ऊपर लीव किया था, एक दो पार्ट्स जो हम लोगों ने ऊपर छोड़ा था उसको भी कवर कर लेते हैं फटाफट से. एंड देन विल कम टू द स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बेरिंग. उसके बाद हम लोग आ जाएंगे स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बेरिंग के ऊपर, ठीक है ना. चलिए वापस चलते हैं उन पॉइंट्स के ऊपर जो हम लोगों ने अभी ऊपर एक दो पॉइंट्स लीव किया था. सो लेट्स कवर दैट पॉइंट्स ऑल्सो. So life of anti friction bearing and yes relationship between L and L90. हाँ ये करते हैं, ठीक है. तो ये चीज हम लोगों ने देख लिया था, normal life, rated life, life with 90% reliability, और उसके ऊपर हम लोगों ने questions भी solve कर लिए, correct. Now see here relationship between L and L90. इसके बारे में देखते हैं relationship between L and L90 क्या है ये relation इन दोनों के बीच में. तो generally जो आप लोग सॉल्व करते हो वो हमेशा 90% रिलायबिलिटी के लिए सॉल्व कर रहे हो. कभी ऐसा नहीं हुआ कि आप लोगों ने 90 से हट के कुछ के लिए सॉल्व किया हो, कि 60 के लिए क्या है, 70 के लिए क्या है, 80 के लिए क्या है. ऑलवेज इन गेट अभी तक ऐसा पूछा भी नहीं गया है, तो इसलिए हम लोगों ने अभी तक ऐसा कोई क्वेश्चन भी सॉल्व नहीं किया, ठीक है. अब देखो, बट सपोज कि रिलायबिलिटी कुछ डिफरेंट है, एल है ना, वो हो सकती है रिलायबिलिटी आपकी 80%, 70%, 60%, कुछ भी हो सकती है. तो अगर रिलायबिलिटी कुछ अलग है, क्योंकि जो भी चीज आपने डिफाइन किया है वो सब का सब 90% के लिए है ना, या बोलो आप L10 के लिए है या L90 के लिए है, बट अगर कुछ और आ जाएगा तब हम लोग कैसे निकालेंगे. तो उसके लिए क्या है, L डिवाइडेड बाय L90, दिस इज गिवन बाय LN 1 डिवाइडेड बाय R अपॉन LN 1 डिवाइडेड बाय R90 टू द पावर 1.17 टू द पावर 1.17, है ना. सो ये रिलेशन है, विद द हेल्प ऑफ दिस रिलेशन आप निकाल सकते हो किसी और रिलायबिलिटी के ऊपर, है ना. कोई और रिलायबिलिटी अगर गिवन है तो उसके लिए आप निकाल सकते हो आंसर. फॉर एग्जाम्पल अभी जो आपने क्वेश्चन सॉल्व किया उसमें कितना आंसर आया था आपका. सो लेट्स सी दिस, ये वाला क्वेश्चन देखते हैं, है ना. So, इस क्वेश्चन में आपको अगर सेकेंड केस में देखो, आपका जो लाइफ आई वो 1440 मिलियन रेवोल्यूशन आया 90%. अगर इसी क्वेश्चन को, नहीं ये वाला, इसको मैं कह रहा हूं,
वो मिलियन रेवोल्यूशन में बताएगा ना, वो भी जो फॉर्मूला बताएगा वो आपको मिलियन रेवोल्यूशन में आंसर देगा, बाद में आप कन्वर्ट कर सकते हो आवर्स में, ठीक है। तो ये 1440 मिलियन रेवोल्यूशन, या मैं बोलूं 12,000 आवर्स, तो बट अभी मैं इसको ये लेके चलता हूं 1440 मिलियन रेवोल्यूशन, बट कितने परसेंट रिलायबिलिटी पर? 90%। अगर इसी का आपको 80% रिलायबिलिटी पर मैं पूछता कि 80% रिलायबिलिटी पर कितना आएगा, तो वो क्या होगा? LAT, वो कितना होगा? चलिए इसको देखते हैं यहां से, इस फॉर्मूले से। सो यहां से ये जो फॉर्मूला अभी आप लोग देख रहे हो हेयर, सो यहां पर आपको करना क्या है, सपोज आपको 80% पे निकालना, तो हेयर यू विल राइट LAT डिवाइडेड बाई L90, दिस इक्वल्स टू LN1 डिवाइडेड बाई 0.80, 80% रिलायबिलिटी डिवाइड बाई LN1 डिवाइडेड बाई 0.90 टू द पावर 1.17। और L90 जो है क्वेश्चन में गिवन है, कितना गिवन था? 1440, अभी जो आपने निकाला उस क्वेश्चन के लिए। सो यहां से आप इसको सॉल्व करो और देखो कितना आ रहा है, 1 डिवाइडेड बाई 0.8, इसका आप लॉग ले लो, डिवाइडेड बाई LN 1 डिवाइडेड बाई 0.90, ठीक है, टू द पावर 1.17, और इसमें मल्टीप्लाई करो 1440। सो इसको आप सॉल्व कर दो कितना आ रहा है, L80, सो 3464.75 मिलियन रेवोल्यूशन, याद रहा है? चेक करो, आर यू गेटिंग द सेम आंसर? ओके, सो आर यू गेटिंग द सेम आंसर? यहां से आपका सेम आ रहा है, सो यू विल गेट L80 इक्वल्स टू 3484। सो ये हो गया आपका लाइफ विद 80% रिलायबिलिटी। सेम क्वेश्चन में अगर आपने 90% रिलायबिलिटी की तो आपका आंसर था 1440, और जब 80% रिलायबिलिटी हो जाएगी तो आपका आंसर आ जाएगा ये। मेरा SSC JEE मैकेनिकल ब्रांच से हूँ, 70 मार्क्स आया, मेरे को क्या JEE की प्रिपरेशन करनी चाहिए या छोड़ देनी चाहिए? प्रदीप, सो या प्रदीप, इट डिपेंड्स, अगर आपका 70 मार्क्स है एंड आई एम नॉट अवेयर कि कट ऑफ कितना गया इस बार, व्हाट इज द कट ऑफ, आप कट ऑफ के कितने आसपास हो, आई डोंट हैव द एग्जैक्ट आइडिया रिगार्डिंग दैट, है ना? सो उसके अकॉर्डिंगली आप डिसाइड कर सकते हो इफ यू आर नियर टू दैट। अगर आप नियर नहीं भी हो, सो सी इट्स गोल, अगर आपका गोल है कि यस अभी एग्जाम फिर आने वाला है ना, सो सेकेंड एग्जाम जो 2021 वाला होने वाला है वो आई थिंक 3-4 महीने के अंदर ही होगा। सो अगर आप यहां तक पहुंच गए हो, सो गिव योर बेस्ट फॉर नेक्स्ट 3 to 4 months, है ना? प्री का 150+ मार्क्स जाता है, ठीक है, प्री का 150+ मार्क्स जाता है, कोई बात नहीं है, स्टिल देर इज टाइम, है ना? देर इज टाइम ऑफ 4 to 5 months, जब आपका नेक्स्ट पेपर होगा 2021 वाला, है ना? मार्च एंड में है, ठीक है, मार्च एंड में है, तभी आपके पास टाइम है ना, बहुत टाइम है। सो आप फुल टाइम आप डेडिकेट करो अपने प्रिपरेशन को उसके अकॉर्डिंगली, है ना? उससे रिलेटेड प्रीवियस ईयर के पेपर सॉल्व करो, इसके अलावा टेक्निकल के अलावा जो चीजें और पूछी जाती है उसको सॉल्व करो। सो गिव इट ए ट्राई, और इसके बाद आप डिसाइड करो वेदर यू शुड गो और नॉट फॉर दिस वन, उसका रिजल्ट आपको बताएगा, है ना? सो प्रिपेयर फॉर दैट वन, क्योंकि अब यहां तक आप आ चुके हो और आप प्रिपरेशन में कंटिन्यू कर रहे हो, सो यस यू शुड गो फॉर द नेक्स्ट वन जो कि मार्च में है। ओके, सो ये क्वेश्चन समझ में आया सभी को? सो इन दिस वे यू हैव टू सॉल्व फॉर दिस वन, एंड सपोज बिल्कुल बिल्कुल कोशिश करिए, जरूर हो जाएगा उसमें, है ना? सो हेयर अगर आपका एल ये लिखा हुआ L10, तो इसका मतलब यहां पर L90 हो जाएगा, इधर फेलियर, और अगर L20 है तो इसका मतलब ये L80 होगा, करेक्ट? सो ये L30 है, और तो ये हो जाएगा L70, ये है L40, सो ये हो जाएगा L60, सो L50, सो हेयर इट विल बी L50,
ठीक है। सो ये वाली जो चीजें हैं, दिस साइड ये आपका रिलायबिलिटी है, ये आपकी रिलायबिलिटी है, और ये वाले जो साइड्स हैं दीज आर द फेलियर्स, दीज आर द फेलियर्स। तो अगर फेलियर के टर्म्स में लिखा होगा तो इस तरीके से होगा, और अगर इस तरीके से होगा तो ये रिलायबिलिटी के होगा, उसमें रिलायबिलिटी के उसमें लिखा होगा, करेक्ट। सो हेयर आपको ये चीज ध्यान रखनी है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है, जब आप ये फॉर्मूला अप्लाई करते हो, वेन एवर यू अप्लाई दिस फॉर्मूला, आपको हमेशा रिलायबिलिटी यहां पर पुट करनी है, कभी भी आपको यहां पर फेलियर वाली वैल्यूज नहीं पुट करनी है। फॉर एग्जाम्पल सपोज इट इज गिवेन, एंड जस्ट 1 मिनट, इसको मैं आपको दिखाता हूं। फॉर एग्जाम्पल अगर ये दिया हुआ L20 और L10, तो आप इसको कन्वर्ट, अगर आपने एज इट इज लिख दिया, दैट इज LN1 डिवाइडेड बाई 0.20 डिवाइडेड बाई LN1 डिवाइडेड बाई 0.10 टू द पावर 1.17, अगर आपने ये लिख दिया, ठीक है ना, ओके। सो अगर आपने ये लिख दिया, सो दिस विल बी रॉन्ग, ये आपका गलत हो जाएगा। तो कभी भी आपको फेलियर के टर्म्स में वैल्यूज दी हुई हैं, तो फर्स्ट कन्वर्ट दैट फेलियर इनटू द रिलायबिलिटी टर्म, इसको आपको रिलायबिलिटी में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर कभी L20 और L10 के फॉर्म में है, तो पहले उसको कन्वर्ट करो 80 और इसके फॉर्म में, देन 1 डिवाइड बाई 0.80, उसके बाद डिवाइड बाई 0 LN 1 डिवाइडेड बाई 0.90 टू द पावर 1.17, है ना। तो कभी भी इस फॉर्मूले में फेलियर के टर्म्स में आपको वैल्यूज नहीं पुट करनी है, फेलियर के टर्म्स में वैल्यूज पुट नहीं करनी है, हमेशा आपको रिलायबिलिटी के टर्म्स में वैल्यूज पुट करनी है, ठीक है। ओके, सो ये एक टर्म हो गया आपका, और ये हमारा एक रह गया था, एंड वन मोर टॉपिक वॉज देयर, जहां पर हम लोगों ने स्टैटिक बेसिक लोड कैपेसिटी के बारे में बात कर रहे थे। सो ये भी एक छोटी सी डेफिनेशन है, सो लेट्स सी दिस ऑल्सो। सो इफ द लोड इज एक्टिंग, सपोज आपने इसके ऊपर इक्विवेलेंट लोड लगा दिया, पीई लोड इज एक्टिंग हियर, ओके। सो ड्यू टू दिस पीई लोड, जो सिग्मा इंड्यूस्ड होगा इन द बियरिंग, सो दिस इज इक्वल्स टू लोड अपॉन ये प्रोजेक्टेड एरिया हो जाएगा, ठीक है, नंबर ऑफ रोलिंग एलिमेंट्स इनटू ए, ए हो जाएगा आपका प्रोजेक्टेड एरिया। सो आपका सेफ कंडीशन जो हो जाएगी, यहां पर स्टैटिक लोड है तो स्टैटिक स्ट्रेसेस की हम बात करेंगे, ओके। सो सेफ कंडीशन क्या हो जाएगी, सेफ कंडीशन हो जाएगी आपकी, सेफ कंडीशन यहां से सिग्मा इंड्यूस्ड शुड बी लेस देन इक्वल्स टू सिग्मा परमिसिबल। सिग्मा इंड्यूस्ड क्या है, पीई अपॉन एन ए, दिस शुड बी लेस देन इक्वल्स टू सिग्मा परमिसिबल। तो हम लोग या एंटी फ्रिक्शन बेरिंग, एस पर डिपेंड इज एंटी फ्रिक्शन बेरिंग। सो किस तरीके से हम लोग डिफाइन करते हैं इसको, अगर आपने स्टैटिक लोड अप्लाई कर रहे हो, इफ यू आर अप्लाइंग ए स्टैटिक लोड ऑन ए बियरिंग, एंड उस स्टैटिक लोड, अगर किसी स्टैटिक लोड के करस्पॉन्डिंग बॉल में या रेसेस में, दिस इज द बॉल या रेसेस, सो बॉल या रेसेस में किसी भी जगह पर अगर परमानेंट डिफॉर्मेशन हो जाता है, कितना परमानेंट डिफॉर्मेशन ऑफ 0.0001 ऑफ द बॉल डायमीटर, इस बॉल डायमीटर के इतने टाइम्स अगर कहीं पर परमानेंट डिफॉर्मेशन हो जाता है करस्पॉन्डिंग टू ए पर्टिकुलर लोड, सो उस लोड को आप बोलोगे स्टैटिक लोड कैरिंग कैपेसिटी, दिस इज द स्टैटिक लोड कैपेसिटी ऑफ दिस बियरिंग। बात समझ में आई। सो द लोड करस्पॉन्डिंग टू विच, द लोड करस्पॉन्डिंग टू विच देर इज ए परमानेंट डिफॉर्मेशन इन बॉल और रेसेस, बॉल में भी हो सकता है, रेसेस में भी हो सकता है, कहीं पर भी हो सकता है, कितना 0.001 ऑफ द बॉल डायमीटर, अगर इतना परमानेंट डिफॉर्मेशन कहीं पर हो गया करस्पॉन्डिंग टू ए पर्टिकुलर लोड, सो आप उस लोड को बोलोगे दैट इज द स्टैटिक लोड कैपेसिटी ऑफ दिस बियरिंग। तो कभी कभार इंजीनियरिंग सर्विसेज में ऐसे क्वेश्चंस आते हैं कि जो आपकी स्टैटिक लोड कैपेसिटी है वो रोलिंग एलिमेंट्स के ऊपर डिपेंड करती है, यस, क्योंकि यहां पर प्रोजेक्टेड एरिया में नंबर ऑफ रोलिंग एलिमेंट्स आ रहा है, तो यस ये डिपेंड करता है, जो आपकी स्टैटिक लोड कैपेसिटी है वो नंबर ऑफ रोलिंग एलिमेंट्स पर डिपेंड करती है, बट डायनेमिक लोड कैपेसिटी नंबर ऑफ रोलिंग एलिमेंट्स पर डिपेंड नहीं करती है, दैट इज इंडिपेंडेंट ऑफ द नंबर ऑफ रोलिंग एलिमेंट्स। ओके,
ओके सो ये पार्ट हो गया एंड देर वॉज ए क्वेश्चन, एक क्वेश्चन था जो कि उस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड था, जहां पर मैंने आपको बताया था कि इस तरीके का क्वेश्चन अभी तक गेट में तो नहीं आया, बट इफ यू वॉन्ट टू डू सो लेट्स सॉल्व वन क्वेश्चन जहां पर ये चीज गिवेन है. लेट्स सी वो लास्ट में होगा वो क्वेश्चन एंड देन विल स्टार्ट दिस वन. उसके बाद हम लोग ये स्टार्ट कर देंगे. ओके सो इस तरीके के क्वेश्चन अभी तक गेट में नहीं पूछा गया, जहां पर टाइम के साथ चेंज हो रहा है, जहां पर टाइम के साथ चेंज हो रहा है, इस तरीके का क्वेश्चन नहीं पूछा गया. बट लेट्स सॉल्व वन क्वेश्चन, है ना, एक क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक से. यहां पर क्या गिवन है, द डायनेमिक लोड कैपेसिटी ऑफ ए सिंगल रो डीप ग्रूव बॉल बियरिंग इज दिस वन. डायनेमिक लोड कैपेसिटी दैट मीन सी गिवन है, ऑपरेटिंग ऑन ए फॉलोइंग वर्क, इस वर्क के ऊपर फॉलो ऑपरेट कर रहा है. पहले जो है रेडियल लोड कितना है, 15,000 न्यूटन 500 आरपीएम के लिए, 0.25 ऑफ द टोटल टाइम, टोटल टाइम का 0.25% टाइम. फिर 10,000 न्यूटन का लोड लग रहा है, 700 आरपीएम का रोटेशन है और इतने टाइम के लिए है. फिर आपका लोड जो है वो 7,000 है, आरपीएम आपका ये है और टाइम आपका ये गिवन है. ठीक है, ये चीज गिवन है. सो आपको एक्सपेक्टेड हाफ लाइफ ऑफ द बेयरिंग पूछ रहा है, एक्सपेक्टेड हाफ लाइफ ऑफ द बेयरिंग. अच्छा, मैंने अभी आपको हाफ लाइफ के बारे में नहीं बताया. ओके सो ऊपर जब अभी हम लोग सॉल्व कर रहे थे, यहां पर एल डिवाइडेड बाई एल 90, दिस इक्वल्स टू एल एन वन डिवाइडेड बाई आर, एल एन वन डिवाइडेड बाई आर 90 टू द पावर 1.17. ये जब हम लोग कर रहे थे, तो जब आप 50% रिलायबिलिटी पर आते हो, एल 50, सो इफ यू कैलकुलेट एल 50 डिवाइडेड बाई एल 90, सो दिस इज गिवन बाई एल 1 बाई 0.5, एल एन 1 डिवाइडेड बाई 0.90 टू द पावर 1.17. तो यहां से आप इसको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा 5 टाइम्स L90. ओके जब आप इसको सॉल्व करोगे सो यू विल गेट एल 50 इक्वल्स टू 5 टाइम्स ऑफ L90. बहुत से पेपर्स में ऐसे पूछा जाता है डायरेक्टली हाफ लाइफ की वैल्यू कितनी है. ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं क्योंकि 50% रिलायबिलिटी है, सो वी कैन से दैट दिस इज द हाफ लाइफ और द एवरेज लाइफ. इसको आप एवरेज लाइफ भी बोलते हो, हाफ लाइफ और द एवरेज लाइफ. इट इज 5 टाइम्स द रेटेड लाइफ, रेटेड लाइफ के 5 टाइम्स हो जाता है, L90 का ये 5 टाइम्स हो जाता है. करेक्ट, सो दिस इज द 5 टाइम्स ऑफ L90. सो हाफ लाइफ और एवरेज लाइफ. तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है हाफ लाइफ, मतलब L50 पूछा जा रहा है आपसे आर्स में. ठीक है, तो एक ऐसा क्वेश्चन कर लेते हैं जहां पर ये सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी. ओके सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट्स ड्रॉ द फिगर. इसके लिए मैं आपको फिगर ड्रॉ करके दिखाता हूं कि किस तरीके से लोड और टाइम का जो आपका डिस्ट्रीब्यूशन है वो किस तरीके से है. सी दिस इज योर टाइम, और तीन पार्ट में टाइम को डिवाइड कर देते हैं. फर्स्ट पार्ट है 0.25% ऑफ द टाइम, सेकेंड पार्ट है 0.5% ऑफ द टाइम, और थर्ड पार्ट है 0.25% ऑफ द टाइम. ठीक है, तो फर्स्ट में 0.25, फिर 0.25 और 5 ऐड हो जाएगा तो 0.75 हो जाएगा, और इसमें 0.25 ऐड हो जाएगा तो 1 हो जाएगा. ठीक है, तो ये ड्यूरेशन है. अब फर्स्ट ड्यूरेशन में लोड जो है वो 15,000 न्यूटन है. फर्स्ट ड्यूरेशन में जो लोड है आपका वो सिर्फ और सिर्फ रेडियल लोड है, और वो कितना है, 15,000 न्यूटन. अच्छा, इसमें आरपीएम कितना है, 500 आरपीएम. यहां पर जो एन की वैल्यू है वो 500 आरपीएम है. सेकेंड केस में आप आते हैं, सेकेंड केस में लोड कितना हो जा रहा है, सेकेंड केस में लोड हो जा रहा है 10,000 और ये है 700. सो सेकेंड केस में जो लोड हो जा रहा है एफ आर टू, ये हो जा रहा है 10,000 न्यूटन, और ये जो एन टू हो जा रहा है ये हो जा रहा है 700 आरपीएम. ठीक है, ये एन वन है, ये एफ आर वन है. और थर्ड केस में जो आपका रेडियल लोड है एफ आर थ्री, वो हो जा रहा है कितना, 7,000, और ये 400, ये वैल्यू हो जा रही है आपकी 7,000 न्यूटन, और एन थ्री हो जा रहा है आपका 400 आरपीएम. करेक्ट, सो नाउ यहां से आप पीई वन की बात करोगे तो पीई वन, क्योंकि यहां पर सिर्फ रेडियल लोड है, सो पीई वन हो जाएगा आपका 15,000 न्यूटन. एन वन क्या हो जाएगा, देखो 500 आरपीएम है बट कितने समय के लिए है, 0.25, तो ये हो जाएगा 500 × 0.25,
तो ये आ जाएगा 125 रेवोल्यूशन। फिर PE2 इक्विवेलेंट लोड इन द सेकेंड केस, सेकेंड केस में इक्विवेलेंट लोड है आपका 10,000 न्यूटन, और N2 हो जाएगा 700 का हाफ, दैट इज 350 रेवोल्यूशन। फिर आ जाएगा आपका PE3, ये हो जाएगा आपका 7,000 न्यूटन, और N3 हो जाएगा 400 को आप 4 से डिवाइड कर दीजिए तो ये हो जाएगा 100 रेवोल्यूशन। ठीक है, यह आ जाएगा। अब क्वेश्चन में देखिए क्या गिवन है, डीप ग्रुप बॉल बेयरिंग, बॉल बेयरिंग गिवन है, तो आप लोग बॉल बेयरिंग का फॉर्मूला यूज करिए, ये वाला PE इक्वल्स टू N1 PE1 क्यूब प्लस N2 PE2 का क्यूब प्लस N3 PE3 का क्यूब डिवाइडेड बाई N1 प्लस N2 प्लस N3 टू द पावर 1/3। दिस इज द क्यूबिकल मीन लोड, यहां से आपको क्यूबिकल मीन लोड कैलकुलेट करना होगा। सो नाउ पुट ऑल द वैल्यूज, N1 कितना है 125, P1 कितना है आपका 15,000 का क्यूब हो जाएगा, देन आपका 350 इंटू 10,000 का क्यूब हो जाएगा, प्लस 100 इंटू 7,000 का आपका क्यूब हो जाएगा, डिवाइडेड बाय इन तीनों को ऐड कर दीजिए, दैट इज 125 प्लस 350 प्लस 100 टू दी पावर 1/3। सो सॉल्व दिस, कितना आ रहा है, सो जस्ट सॉल्व दिस वैल्यू, सो दिस यू विल गेट 125 इंटू 125 इंटू 15,000 का यहां से कर देते हैं क्यूब, प्लस 350 इंटू 10,000 का क्यूब कर दीजिए, प्लस 100 इंटू 7,000 का हो जाएगा क्यूब, डिवाइडेड बाई 125 प्लस 350 प्लस 100, इसको आप डिवाइड कर दीजिए और इसका क्यूब रूट निकाल दीजिए, सो यू विल गेट इक्विवेलेंट लोड, यहां से आपको आ जाएगा पीई की वैल्यू 1119, 1192.3 किलो, सॉरी ये जो है न्यूटन, इतना न्यूटन आ जाएगा इक्विवेलेंट लोड। ओके, नाउ यू हैव गॉट द इक्विवेलेंट लोड। अब आप यहां से L10 निकाल सकते हो, दैट इज द लाइफ विद 90% रिलायबिलिटी, दैट इज गिवेन बाई सी डिवाइडेड बाई पीई टू द पावर के, और के की वैल्यू होगी 3 फॉर द बॉल बियरिंग, फॉर द बॉल बियरिंग। ओके, सो यहां से आप निकाल सकते हो सी की वैल्यू, देखो क्वेश्चन में कितनी गिवन है, सी की वैल्यू गिवन है क्वेश्चन में, यहां से इसको लिख लेते हैं, सो द वैल्यू ऑफ सी इज गिवेन इन द क्वेश्चन एज 40500 डिवाइडेड बाई 11192.3 क्यूब, 40500 डिवाइडेड बाई दिस आंसर, इसका आप कर दीजिए क्यूब, सो यहां से आपका आंसर आ जाएगा L10 विल बी 47.38 मिलियन रेवोल्यूशन। ये आ गया लाइफ विद, हाँ ये हो जाएगा, यस करेक्ट, कनुप आ जाएगा K3। सो यहां से आपका L10 आ जाएगा लाइफ विद 90% ऑफ द रिलायबिलिटी और 10% फेलियर, दैट इज 47.38 मिलियन रेवोल्यूशन। अब आपको 50% रिलायबिलिटी पर चाहिए, तो 50% रिलायबिलिटी पर अगर चाहिए तो सीधा 5 से मल्टीप्लाई कर दो, सीधा 5 से मल्टीप्लाई कर दो, सो इतना मिलियन रेवोल्यूशन आ जाएगा, जस्ट मल्टीप्लाई बाई 5, तो यह आ जाएगा 236.90, 236.90 मिलियन रेवोल्यूशन, ये आ जाएगा आपका L50। तो क्या ये आंसर हो गया 236, यहां से आपका, ओके सो हेयर यहां पर आई हैव टू ऐड सम स्लाइड, जस्ट 1 मिनट। सो बट आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया है, आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया है वो पूछा गया है मिलियन रेवोल्यूशन में नहीं पूछा गया, वो नंबर ऑफ आर्स में पूछा गया है। ओके, सो हेयर यू कैन सी इन द क्वेश्चन दे आर आस्किंग लाइफ इन नंबर ऑफ आर्स, नंबर ऑफ आर्स में आपसे लाइफ पूछी गई है। सो यस 47.38 आप क्या आ गया आपका L10, बट आप L50 निकालोगे सो 236 आ जाएगा, करेक्ट है नूप। अब आप जब इसको आर्स में निकालोगे तो L50 इक्वल्स टू 60 इंटू एन इंटू L50H अपॉन 10^6 हो जाएगा। अब ये जो L50 आपने निकाला है दैट इज 236.904, दिस इक्वल्स टू 60, n क्या है अभी हम लोग लिखेंगे,
और ये आ जाएगा L50H डिवाइडेड बाई 10^6 डिवाइडेड बाई 10^6। ठीक है, अब ये n कितना रखना चाहिए हमें? देखो, अगर आप टोटल टाइम को 1 मिनट मानते हो, टोटल टाइम को 1 मिनट मानते हो, तो पहले 0.25 मिनट में इसने कितना रेवोल्यूशन किया? 125 किया। फिर नेक्स्ट 0.5 मिनट में इसने 350 रेवोल्यूशन किया, और नेक्स्ट 0.25 मिनट में इसने 100 रेवोल्यूशन किया। सो व्हाट इज द टोटल रेवोल्यूशन इन 1 मिनट? सो टोटल रेवोल्यूशन इन 1 मिनट एन इक्वल्स टू N1 प्लस N2 प्लस N3। सो दिस वैल्यू विल बी 125 प्लस 350 प्लस 100। तो यह आ जाएगा 350, 450, 550, 575, 575 रेवोल्यूशन इन 1 मिनट। तो आप इसको आरपीएम लिख सकते हो ना, 575 रेवोल्यूशन इन 1 मिनट। तो यहां पर n की जो वैल्यू आएगी दैट विल बी 575। तो यहां से आपका L50H जो आ जाएगा दैट विल बी 6866.80 आर्स। इतनी आर्स की हो जाएगी ये लाइफ। इज इट क्लियर? है ना? So, ये आ जाएगा 575। यस करेक्ट अनुप, है ना? ये आ जाएगा आपकी वैल्यू। ओके, सो दिस विल बी द वैल्यू। यहां से आपका आंसर आ जाएगा। तो पहले तो देखो, यहां पर आपसे क्वेश्चन में पूछा गया था एक्सपेक्टेड हाफ लाइफ। एक्सपेक्टेड हाफ लाइफ का मतलब होता है 50% रिलायबिलिटी, और वो 5 टाइम्स होता है 90% रिलायबिलिटी के। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि इसके थ्रू आपको ये वैल्यूज निकाल लेनी है, N1, N2, N3, ये सारी वैल्यूज से आप ये निकाल लोगे कि इक्विवेलेंट लोड कितना है। ये आ गया। नाउ इस इक्विवेलेंट लोड को यहां पर पुट करो, और ये आपका आंसर आ गया 90% रिलायबिलिटी के साथ। अब आपको 50% रिलायबिलिटी के साथ 5 मल्टीप्लाई कर दो, तो ये आ गया मिलियन रेवोल्यूशन में। नाउ यू कैन कन्वर्ट दिस इंटू आवर्स, और ये हो जाएगा आपका आंसर। दिस विल बी योर आंसर इन आवर्स। ओके, सो लेट्स टेक ए स्मॉल ब्रेक, है ना? अभी क्या करते हैं, एक स्मॉल ब्रेक लेते हैं, एंड आफ्टर द ब्रेक विल स्टार्ट द स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग, है ना? सो आफ्टर द ब्रेक विल स्टार्ट। सो देर इज सो नाउ विल टेक ए ब्रेक ऑफ 15 मिनट्स। ओके, सो विल स्टार्ट एट, अभी कितना हो रहा है? सो या 10, 15, 25, 26। ओके, सो विल स्टार्ट एट 11। ओके, सो 11:30 पर स्टार्ट करते हैं। ओके, सो विल स्टार्ट एट 11:30। ओके, सो वी आर गोइंग टू स्टार्ट द स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग, है ना? सो हम लोग स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग स्टार्ट करेंगे आफ्टर 15 मिनट्स ऑफ ब्रेक। सो विल स्टार्ट एट 11:30। So all the numericals, all the theoretical parts, so we'll cover for sliding contact bearing also. So let's have a break and then we'll start again.
ओके सो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर नेक्स्ट पार्ट हमारा दैट इज द स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग. सो वी हैव कवर्ड द रोलिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग एंड वी हैव कवर्ड द न्यूमेरिकल पार्ट जो कि गेट में अभी तक जितने पूछे गए हैं. ऑल द न्यूमेरिकल्स वी हैव कवर्ड एंड फ्यू एक्स्ट्रा थिंग्स वी हैव कवर्ड जो कि इंपॉर्टेंट है उसके उस पर. ओके सो चलिए आगे बढ़ते हैं फिर. सो द नेक्स्ट वन इज योर स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग. नेक्स्ट है आपका स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग. सो स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग का भी उसी तरीके से हम लोग कवर करेंगे लाइक फर्स्ट थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से जो क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं एंड देन विल कम टू द न्यूमेरिकल पॉइंट ऑफ व्यू. ओके सो जनरली इससे इजी क्वेश्चन ही आते हैं आपको सोमरफील्ड नंबर वगैरह से पूछा जाता है. यू हैव टू कैलकुलेट द सोमरफील्ड नंबर एंड ऑल. ओके सो लेट्स सी द स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग. सो बिफोर वी स्टार्ट लेट्स एनालाइज द स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग विद द हेल्प ऑफ दिस फिगर. है ना, इस फिगर से समझने की कोशिश करते हैं. सो देर आर थ्री स्टेजेस, स्टेज वन, स्टेज टू एंड दिस इज द थर्ड स्टेज. ओके सो इन द फर्स्ट कंडीशन सी वॉट यू कैन सी, देर इज ए मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट एट दिस पोजिशन. देर इज ए मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट बिटवीन, ओके सो दिस इज द बियरिंग और ये आपका जनरल है. जनरल मीन्स द पार्ट ऑफ द शाफ्ट विच इज इन साइड द बेयरिंग, उसको हम लोग बोल रहे हैं जनरल. सो इसको हम लोग जनरल बेयरिंग भी बोलते हैं. स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग को हम लोग जनरल बेयरिंग भी बोलते हैं. सो द पार्ट ऑफ द शाफ्ट विच इज इन साइड द बेयरिंग दैट इज कॉल्ड एज द जनरल. सो एट द फर्स्ट स्टेज, इनिशियल स्टेज, देर इज ए मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट. फिर जब आप स्टार्ट करोगे रोटेशन, सपोज आपने स्टार्ट किया रोटेशन क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, सो क्या होगा, ये ऊपर की तरफ जाना चाहेगा. जब आपने इसको क्लॉकवाइज रोटेशन किया तो ये पोजीशन अपनी चेंज करके यहां पर आ जाएगा. ओके सो दिस विल मूव टू द पोजीशन, न्यू पोजीशन जो कि एफ पॉइंट पर है. सो इनिशियली ये ई पॉइंट पर था, फिर इसका पॉइंट ऑफ कांटेक्ट चेंज होकर एफ पॉइंट पर चला गया. नाउ हियर यू कैन सी ई पॉइंट से ये गया आपका एफ पॉइंट पर. सो एट सम स्पीड, है ना, जब ये स्लो स्पीड पे होगा तब इसका मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट रिमूव नहीं होगा. सो वी नीड ए सर्टेन मिनिमम स्पीड जब जाके यहां पर एक इनके बीच में गैप फॉर्म होगा. ओके सो एट ए सर्टेन स्पीड होने के बाद यहां पर आपका देर विल बी ए मिनिमम गैप, देर विल बी ए गैप बिटवीन द जनरल एंड द बेयरिंग दैट इज गिवन बाई एच नॉट से हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं. ये स्मॉल आर है, दिस स्मॉल आर इज द रेडियस ऑफ द जनरल एंड ई इज द एसेंट्रिसिटी बिटवीन द सेंटर. ये ओ जो है सेंटर ऑफ द बेयरिंग है, ओ डैश इज द सेंटर ऑफ द जनरल है और ई जो है वो एसेंट्रिसिटी है इन दोनों के बीच में. जनरल और बेयरिंग के सेंटर के बीच में जो डिफरेंस है दैट इज द एसेंट्रिसिटी बिटवीन द जनरल एंड बेयरिंग. ओके सो होता क्या है, सी इनिशियली वी इंक्रीज द स्पीड, इंक्रीज द स्पीड. सो एट ए सर्टेन स्पीड वॉट विल हैपन, देयर विल बी ए कन्वर्जिंग फिल्म. यहां पर फिल्म कन्वर्ज हो रही है और यहां पर फिल्म डाइवर्ज हो रही है. सो ड्यू टू दिस कन्वर्जिंग फिल्म यहां पर हाई प्रेशर जोन क्रिएट हो जाएगा और ड्यू टू द डाइवर्जिंग फिल्म यहां पर लो प्रेशर रीजन क्रिएट हो जाएगा. सो डिफरेंस हो गया. सो देर इज ए डिफरेंस इन प्रेशर. यहां पर आपका हाई प्रेशर जोन हो गया, यहां पर आपका लो प्रेशर जोन हो गया. सो इस हाई एंड लो प्रेशर जोन की वजह से ये क्या होगा, ड्यू टू दिस हाइड्रोडायनेमिक एक्शन, इस एक्शन को हम बोलते हैं ड्यू टू दिस हाइड्रोडायनेमिक एक्शन, सो द शाफ्ट विल बी लिफ्टेड, द जनरल विल बी लिफ्टेड. सो वी कैन से दैट यहां पर जो शाफ्ट के वेट को सपोर्ट कर रहा है वो कौन सपोर्ट कर रहा है, दैट इज द हाइड्रोडायनेमिक एक्शन, हाइड्रोडायनेमिक एक्शन ऑफ द लुब्रिकेंट, हाइड्रोडायनेमिक एक्शन ऑफ द लुब्रिकेंट. दैट्स वाई वी से दैट दिस बियरिंग इज द हाइड्रोडायनेमिक बियरिंग. इसको हम लोग बोलते हैं हाइड्रोडायनेमिक बियरिंग. ठीक है, सो इसको देखो, ये जो पॉइंट्स हैं यहां पर मैंने मेंशन किए, जो भी चीज यहां पर मैंने बताई है. सो पॉइंट वन आपको क्या बता रहा है, जनरल एट रेस्ट, और रेस्ट पर होने की वजह से क्या है, देर इज ए मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट एट पॉइंट ई. ई पॉइंट पर मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट है, करेक्ट. व्हेन द जनरल स्टार्ट्स रोटेटिंग इन द क्लॉकवाइज डायरेक्शन, जब ये आपका क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इसने रोटेशन स्टार्ट कर दिया, ठीक है. सो यहां पर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेशन स्टार्ट हुआ, सो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट शिफ्ट हो गया ई से एफ पर. पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट आपका शिफ्ट हो गया फ्रॉम ई टू एफ, दैट इज ट्राइज टू क्लाइंब द बियरिंग. ये बियरिंग को क्लाइंब करना चाहेगा, है ना, ऊपर की तरफ जाना चाहेगा. ओके सो उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं. व्हेन द स्पीड ऑफ जनरल इंक्रीजेस, जब धीरे धीरे स्पीड को हम लोग इंक्रीज करते हैं, देन ए कॉन्टिन्यूअस
फ्लूइड फिल्म इज एस्टेब्लिश्ड सो दैट जनरल इज सिफ्टेड विद मिनिमम ऑयल थिकनेस एट ए। तो होता क्या है कि धीरे धीरे जब स्पीड इंक्रीज होती है तब यहां पर एक कॉन्टिन्यूस फ्लूइड फिल्म जनरेट हो जाती है जिसकी वजह से ये शिफ्ट हो जाता है एट दिस पॉइंट ए। ये पॉइंट आपका ए है, करेक्ट। सो ये हो गया पोजिशन यहां पर। सो फ्रॉम सी टू ए इन द डायरेक्शन ऑफ रोटेशन, फ्रॉम सी टू ए इन द अच्छा ये हो जाएगा आपका पॉइंट ए, ओके। सो फ्रॉम सी टू ए इन द डायरेक्शन ऑफ रोटेशन, इन द डायरेक्शन ऑफ रोटेशन देर इज ए कन्वर्जिंग फिल्म, दिस यू कैन सी। फ्रॉम सी टू ए इन द डायरेक्शन ऑफ रोटेशन द फिल्म इज कॉन्टिन्यूसली नैरोइंग एंड हेंस देर इज ए कन्वर्जिंग फिल्म। कन्वर्जिंग फिल्म वहां पर बन गई एंड दिस कन्वर्जिंग फिल्म सफिशियंट प्रेशर इज डेवलप्ड विच सपोर्ट द लोड। तो यहां पर आपका इतना ज्यादा प्रेशर हाई हो जाता है जिसकी वजह से इतना प्रेशर है सफिशियंट है दैट इट कैन सपोर्ट द लोड ऑफ दिस शाफ्ट और दिस जनरल, इस जनरल या इस शाफ्ट के लोड को वो सपोर्ट कर देता है। सो द लोड ऑफ द शाफ्ट इज टेकन बाय द लुब्रिकेंट ड्यू टू द डायनेमिक एक्शन, डायनेमिक एक्शन एंड हेंस दीज बियरिंग्स आर नोन एज हाइड्रोडायनेमिक बियरिंग्स। इसलिए हम इसको बोलते हैं दिस इज द हाइड्रोडायनेमिक बियरिंग, ओके। सो आई होप दिस पार्ट इज क्लियर, है ना। सो ये इसको हम लोग हाइड्रोडायनेमिक क्यों बोलते हैं, क्योंकि यहां पर जो लोड बियरिंग को सपोर्ट किया जा रहा है दैट इज ड्यू टू द डायनेमिक एक्शन ऑफ द लुब्रिकेंट, दैट इज ड्यू टू द डायनेमिक एक्शन ऑफ लुब्रिकेंट एंड हेंस दीज बियरिंग्स आर नोन एज हाइड्रोडायनेमिक बियरिंग्स। इज इट क्लियर, ये पॉइंट क्लियर हुआ आपका। सो नाउ द नेक्स्ट पॉइंट, सी आप ये देख सकते हो कि जब स्टार्ट हो रहा है और स्टॉप हो रहा है, जब आप बियरिंग को स्टार्ट या स्टॉप कर रहे हो तभी वहां पर मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट है, या आप बोल सकते हो कि फिजिकल कॉन्टैक्ट है उन दोनों के बीच में, जनरल एंड बियरिंग के बीच में फिजिकल कॉन्टैक्ट इस्टेब्लिश हो रहा है। कब? एट द स्टार्टिंग एंड एट द टाइम ऑफ स्टॉपिंग, जब आप स्टार्ट कर रहे हो और जब आप स्टॉप कर रहे हो बस उसी समय यहां पर मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट है इन दोनों के बीच में। ठीक है, सो एट स्टार्टिंग एज देर इज मेटल टू मेटल कॉन्टेक्ट हाई इनिशियल टॉर्क इज रिक्वायर्ड, आपका हाई इनिशियल टॉर्क स्टार्टिंग में रिक्वायर्ड होता है। सो देयर फॉर इसको हम लोग यूज नहीं कर सकते जहां पर फ्रीक्वेंट ऑन एंड ऑफ कंडीशन होती है, जहां पर आपकी फ्रीक्वेंट ऑन एंड ऑफ कंडीशन है वहां पर आप इसे यूज नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि स्टार्टिंग में इसमें मेटल टू मेटल कॉन्टेक्ट है इसलिए हाई इनिशियल टॉर्क रिक्वायर्ड होता है। तो हम लोग इसको वहां पर रन करते हैं जहां पर हमें कॉन्टिन्यूस रन की जरूरत होती है, 24/7 अगर आपकी मशीन चल रही है, रुकी नहीं है, तब आप इसको यूज करते हैं वहां पर। ठीक है, जैसे फ्रीक्वेंट ऑन एंड ऑफ हो गया, आपका फैन हो गया या आपका मोटर वगैरह हो गया, तो आप उसको ऑन एंड ऑफ करते रहते हो फ्रीक्वेंटली, तो वहां पर इसे यूज नहीं कर सकते। और यहां पर जो लुब्रिकेंट है दिस ऑल्सो एक्ट लाइक ए डैम्पिंग मीडियम, इसीलिए हम इसको यूज कर सकते हैं शॉक एब्जॉर्बिंग कंडीशन के लिए, जहां पर शॉक वगैरह होते हैं वहां पर भी इसे यूज किया जा सकता है। ओके, सो यस, दीज आर द few points regarding the hydrodynamic bearing. So is there any doubt, कोई भी doubt है आपको इससे तो पूछे इस point से, and take down these points, or if you want you can take the screenshot of these points. Okay, तो ये हो गया एंड नाउ लेट सी दिस पॉइंट्स। ये जो पॉइंट्स है ना इनको देखते हैं कि यहां पर जो टर्म्स थे उनका यूज क्या है और कैसे हम लोग उसको क्वेश्चंस में यूज करेंगे। सो बेसिकली सेकंड पार्ट में जो आपका स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग का पार्ट है, स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बियरिंग के पार्ट में जो आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है वो मेनली डिजाइन ऑफ द जनरल बियरिंग के लिए होता है। डिजाइन ऑफ द जनरल बियरिंग से ही आपको क्वेश्चन पूछा जाता है उसमें। ठीक है, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। So here there are few terms. So let's see what are these terms. So यहाँ पर आप देखोगे E plus R. This is E plus small r. E आपकी eccentricity है, ये आपका small r हो गया, और ये H not हो गया जो कि minimum oil thickness है। ये होता है R के equal. This is equals to R. That is the radius of the bearing. So here you can see E plus H not. This equals to R minus R. इसको आप बोल सकते हो R minus R.
ओके, सो ई प्लस एच इक्वल्स टू आर माइनस आर, और ये जो आर माइनस स्मॉल आर है इसको हम लोग बोल सकते हैं दिस इज द सी आर, और दिस इज द रेडियल क्लियरेंस, इसको हम लोग बोलते हैं रेडियल क्लियरेंस, ये हो जाएगा रेडियल क्लियरेंस। ओके, सो दिस विल बी द रेडियल क्लियरेंस, यहां पर ई जो है एसेंट्रिसिटी है, ई इज योर एसेंट्रिसिटी, ई इज योर एसेंट्रिसिटी, आर जो है दैट इज द रेडियस ऑफ द बियरिंग है, रेडियस ऑफ द बियरिंग, रेडियस ऑफ द बियरिंग, एंड स्मॉल आर को आप लिख सकते हो दैट इज द रेडियस ऑफ द जनरल, स्मॉल आर दैट इज द रेडियस ऑफ द जनरल, रेडियस ऑफ द जनरल, जो कि आपका शाफ्ट ही है ना, शाफ्ट का वो पार्ट जो कि उसके इनसाइड है, दैट इज द रेडियस ऑफ द जनरल, एंड एच नॉट इज इक्वल टू द मिनिमम ऑयल थिकनेस, एच नॉट क्या है आपका मिनिमम ऑयल थिकनेस, एच नॉट इज द मिनिमम ऑयल थिकनेस। तो ये आपकी फॉर एग्जाम्पल इसको हम लोग कहां पर यूज करते हैं, जहां पर कॉन्टिन्यूस रन के लिए यूज किया जाता है, फॉर एग्जाम्पल स्टीम टर्बाइन वगैरह हो गया, स्टीम टर्बाइन वगैरह में आपको ये देखने को मिलेगा, ओके, बिकॉज वो कॉन्टिन्यूसली रन करती हैं, दैट रन कॉन्टिन्यूसली, सो दैट्स वाई वी विल सी कि टर्बाइन्स वगैरह के केस में, स्टीम टर्बाइन वगैरह के केस में आपकी जो बेयरिंग यूज होती है दैट इज द जनरल बियरिंग। ओके, सो ये हो गया, नाउ द नेक्स्ट वन इज योर हाइड्रोस्टैटिक बियरिंग, हाइड्रोस्टैटिक बियरिंग, इसको हम लोग एक्सटर्नली एक्सटर्नली प्रेशराइज्ड बियरिंग भी बोलते हैं, एक्सटर्नली प्रेशराइज्ड बियरिंग, दिस इज ऑल्सो कॉल्ड एज द एक्सटर्नली प्रेशराइज्ड बियरिंग। ओके, सो इस केस में क्या होता है, यहां पर सी एक्सटर्नल एजेंसी होती है, पंप वगैरह यूज होता है, एक्सटर्नल एजेंसी होती है, और वो जो है यहां पर ऑयल को पंप करता है, तो पिछले वाले केस में क्या था, डायनेमिक एक्शन ऑफ लुब्रिकेंट की वजह से जनरल को लिफ्ट किया गया था, बट यहां पर एक्सटर्नल पंपिंग एजेंसी है, देयर इज एक्सटर्नल पंपिंग एजेंसी, सो ये जो ऑयल है वो पंप करती है एक्सटर्नल पंपिंग एजेंसी, जिसकी वजह से जनरल को लिफ्ट किया जाता है, तो यहां पर स्टार्टिंग में भी मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट नहीं होता है, यहां पर मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट नहीं होता है, आप फ्रीक्वेंट ऑन एंड ऑफ कंडीशन में इसको यूज कर सकते हो, है ना, क्योंकि स्टार्टिंग टॉर्क इसका उतना ज्यादा नहीं हो, क्योंकि मेटल टू मेटल कांटेक्ट नहीं होगा जब आप स्टार्ट करोगे तो, ठीक है, सो इसको आप यहां पर लिख सकते हो हाइड्रोस्टैटिक बियरिंग में, इफ द लोड ऑफ द शाफ्ट इज टेकन बाय, इफ द लोड ऑफ द शाफ्ट इज टेकन बाय प्रेशराइज्ड लुब्रिकेंट, इज टेकन बाई द प्रेशराइज लुब्रिकेंट, इफ द लोड ऑफ द शाफ्ट इज टेकन बाई द प्रेशराइज लुब्रिकेंट विच इज नॉट ड्यू टू द डायनेमिक एक्शन, विच इज नॉट ड्यू टू द डायनेमिक एक्शन, ये डायनेमिक एक्शन की वजह से नहीं हो रहा है, विच इज नॉट ड्यू टू द डायनेमिक, विच इज नॉट ड्यू टू द डायनेमिक एक्शन बट ड्यू टू एक्सटर्नल पंपिंग, बट ड्यू टू एक्सटर्नल पंपिंग, एक्सटर्नल पंपिंग की वजह से अगर हो रहा है, ओके, देन सच बियरिंग्स आर नोन एज हाइड्रो डायनेमिक, then such bearings are known as hydrodynamic bearing. इन bearings को हम लोग बोलते हैं hydrodynamic bearings. Okay? So hydrostatic और sorry, such bearings are known as hydrostatic. मैंने यहाँ पे hydrodynamic लिख दिया, hydrostatic, sorry, hydrostatic. ओके, सो हाइड्रोडायनेमिक बेयरिंग हम क्या कह रहे थे, डायनेमिक एक्शन ऑफ द लुब्रिकेंट जो था वो आपको लिफ्ट कर रहा था जनरल को, बट यहां पर क्या है, डायनेमिक एक्शन नहीं है, यहां पर एक्सटर्नल पंपिंग एजेंसी है जो उसको पंप करके उसको लिफ्ट कर रही है, ठीक है, सो ये हो जाएगा आपका हाइड्रोस्टैटिक बियरिंग, दिस विल बी योर हाइड्रोस्टैटिक बियरिंग। सो नाउ व्हाट आर द एडवांटेजेस ऑफ हाइड्रोस्टैटिक बियरिंग ओवर द हाइड्रोस्टैटिक बियरिंग, है ना, सॉरी, हाइड्रोस्टैटिक बियरिंग का क्या एडवांटेजेस है ओवर द हाइड्रोडायनेमिक बियरिंग, सो दिस इज हाई
लोड कैरिंग कैपेसिटी, हाई लोड कैरिंग कैपेसिटी, हाई लोड कैरिंग कैपेसिटी इवन एट लो स्पीड, इवन एट लो स्पीड, है ना। देखो लो स्पीड पे भी ये हाई लोड कैरिंग कैपेसिटी है। क्यों इसकी हाई लोड कैरिंग कैपेसिटी? क्योंकि स्टार्टिंग में यहां पर मेटल टू मेटल कांटेक्ट तो है नहीं, एक्सटर्नल पंपिंग एजेंसी की वजह से देर इज नो मेटल टू मेटल कांटेक्ट। सो आप यहां पर हाई लोड कैरिंग कैपेसिटी कर सकते हो लो स्पीड में। बट अगर आपका हाइड्रोडायनेमिक बियरिंग है तो क्योंकि वहां पर स्टार्टिंग में मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट है सो आपको एक मिनिमम स्पीड चाहिए। अगर लोड ज्यादा है तो आपको ज्यादा स्पीड चाहिए सो दैट कि आप वो डायनेमिक एक्शन की वजह से जनरल को लिफ्ट कर सको, करेक्ट। अगर लोड ज्यादा है और स्पीड कम है तब आप हाइड्रोडायनेमिक बियरिंग यूज नहीं कर सकते, उस केस में आपको हाइड्रोस्टैटिक यूज करना पड़ेगा, करेक्ट। यहां पर नो स्टैटिक फ्रिक्शन, कोई स्टैटिक फ्रिक्शन नहीं है, नो स्टैटिक फ्रिक्शन, क्योंकि स्टार्टिंग में मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट नहीं है ना। पिछले वाले केस में मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट था तो स्टार्टिंग फ्रिक्शन होगा, स्टैटिक फ्रिक्शन होगा, जिसकी वजह से स्टार्टिंग टॉर्क भी बहुत ज्यादा होगा हाइड्रोडायनेमिक का, बट हाइड्रोस्टैटिक में ये चीजें नहीं है। नाउ द थर्ड वन, नो रबिंग एक्शन। जब मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट नहीं होगा तो रबिंग एक्शन भी नहीं होगा। नो रबिंग एक्शन, नो रबिंग एक्शन दैट मीन्स कोई वियर भी नहीं होगा, नो वियर। ओके, सो दीज आर द एडवांटेजेस ऑफ हाइड्रोस्टैटिक बियरिंग ओवर द हाइड्रोडायनेमिक बियरिंग। क्लियर ये पार्ट? सो आई होप दिस पार्ट इज क्लियर। सो इफ दिस पार्ट इज क्लियर सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट पार्ट देन। आगे बढ़ते हैं। ओके, सो लेट्स मूव अहेड एंड सी व्हाट आर द डिफरेंट टर्म्स विच वी आर गोइंग टू यूज फॉर द डिजाइनिंग, है ना, कि इसकी डिजाइनिंग के लिए हम लोग को कौन कौन सा टर्म्स यूज करना है। सो द फर्स्ट टर्म इज विस्कोसिटी इंडेक्स दैट वी आर गोइंग टू यूज। सो व्हाट इज दिस विस्कोसिटी इंडेक्स? दिस इज द वेरिएशन ऑफ काइनेमेटिक विस्कोसिटी, वेरिएशन ऑफ काइनेमेटिक विस्कोसिटी, वेरिएशन ऑफ काइनेमेटिक विस्कोसिटी विद रिस्पेक्ट टू टेम्परेचर। सो टेम्परेचर के साथ जो वेरिएशन है काइनेमेटिक विस्कोसिटी का, इसको हम लोग बोलते हैं विस्कोसिटी इंडेक्स, इसको हम लोग बोलते हैं विस्कोसिटी इंडेक्स, करेक्ट। सो ये सारे टर्म्स अभी हम लोग यूज करेंगे जब इसके हम लोग डिजाइनिंग करेंगे तो ये सारे टर्म्स यूज होंगे। ओके, सो विस्कोसिटी इंडेक्स। सो द नेक्स्ट वन इज द बियरिंग प्रेशर। सो बियरिंग प्रेशर, सो सपोज द लोड कैरीड बाई हाइड्रो डायनेमिक, द लोड कैरीड बाई हाइड्रो डायनेमिक बियरिंग, द लोड कैरीड बाई हाइड्रो डायनेमिक बियरिंग, जो हाइड्रो डायनेमिक बियरिंग लोड कैरी कर रहा है, इफ दैट लोड इज डब्ल्यू, अगर ये लोड आपका डब्ल्यू है और जनरल का जो डायमीटर है, जनरल डायामीटर, इफ दिस जनरल डायमीटर इज डी, जनरल डायमीटर डी है, लेंथ ऑफ द बियरिंग, बियरिंग की जो लेंथ है, इफ द लेंथ इज एल। ओके, सो आपको बियरिंग प्रेशर कैलकुलेट करना होगा। इफ यू वॉन्ट टू कैलकुलेट द बियरिंग प्रेशर, सो बियरिंग प्रेशर पी दैट इज गिवन बाई डब्ल्यू, जो लोड एक्ट कर रहा है, लोड कैरीड बाई द हाइड्रोडायनेमिक बियरिंग, एंड प्रोजेक्टेड एरिया, प्रोजेक्टेड एरिया हो जाएगा एल इंटू डी विल बी द प्रोजेक्टेड एरिया। सो डब्ल्यू डिवाइडेड बाई एल डी इज द बियरिंग प्रेशर, इज द बियरिंग प्रेशर, बियरिंग के ऊपर जो प्रेशर लग रहा है ये हो जाएगी वैल्यू। सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टर्म। जब हम लोग सोमर फील्ड नंबर वगैरह भी कैलकुलेट करेंगे तो वहां पर ये सारी चीजें आएंगी जहां पर आपको बियरिंग प्रेशर वगैरह कैलकुलेट करना होगा, करेक्ट। सो ये हो गया आपका नेक्स्ट टर्म, एक हो गया आपका टर्म विस्कोसिटी इंडेक्स, नेक्स्ट टर्म आपका आ गया बियरिंग प्रेशर। नाउ द नेक्स्ट टर्म, कमिंग टू द नेक्स्ट टर्म, सो द नेक्स्ट टर्म इज योर बियरिंग कैरेक्टरिस्टिक्स नंबर, बियरिंग कैरेक्टरिस्टिक्स नंबर। सो दिस इज गिवन बाई जेड एन बाई पी, बियरिंग कैरेक्टरिस्टिक्स नंबर आपका दिया जाता है जेड एन बाई पी। सो वॉट इज दिस जेड एन और पी? इसमें देखिए जेड आपका है विस्कोसिटी ऑफ द लुब्रिकेंट, विस्कोसिटी
ऑफ द लुब्रिकेंट, जो लुब्रिकेंट यूज हो रहा है उसकी विस्कोसिटी यूनिट होनी चाहिए पास्कल सेकेंड। सो ये डायनेमिक विस्कोसिटी है, सो इसको यूनिट आपको रखना पास्कल सेकंड। देखो म्यू जनरली हम लोग म्यू लिखते हैं, बट यहां पर म्यू क्यों नहीं लिख रहे हैं, क्योंकि म्यू से आपका कोफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन आएगा। सो डायनेमिक विस्कोसिटी के लिए हम लोग फ्लूइड मैकेनिक्स में म्यू यूज करते हैं, बट यहां पर जेड यूज कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि यहां पर आपका म्यू आएगा और म्यू जो होगा वो कोफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन हम लोग लेंगे। सो दैट्स व्हाई वी आर टेकिंग डायनेमिक विस्कोसिटी यहां पर जेड। एन जो होगा स्पीड होगी रेवोल्यूशन पर सेकेंड में, एन जो होगा स्पीड होगी रेवोल्यूशन पर सेकेंड में, और P जो होगा वो बेयरिंग प्रेशर होगा पास्कल में, बेयरिंग प्रेशर होगा पास्कल में। ठीक है, तो यूनिट्स बहुत इंपॉर्टेंट है कि किस यूनिट में आपको पुट करना है। जनरली आरपीएम वगैरह में दिया होगा रेवोल्यूशन, तो उसको आपको आरपीएस में कन्वर्ट करना होगा। प्रेशर अगर मेगा पास्कल में दिया हुआ है तो उसको आपको पास्कल में पुट करना होगा। सो यू हैव टू टेक केयर ऑफ दीज थिंग्स। ओके, सो यहां पर वैल्यूज क्या क्या रखनी है, ये चीजें आपको ध्यान रखनी होंगी। ठीक है, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। नाउ लेट्स सी दिस वन। सो नाउ द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट इज द मैकी ब्रदर्स इन्वेस्टिगेशन, मैकी ब्रदर्स इन्वेस्टिगेशन। ठीक है ना, ये पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। सो लेट्स सी व्हाट इज दिस इन्वेस्टिगेशन, यहां से क्या रिजल्ट हमें पता चला। ये जो आपका बियरिंग कैरेक्टरिस्टिक नंबर है, दैट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टर्म, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है हाइड्रोडायनेमिक बियरिंग के डिजाइन में। सो देखते हैं यहां पर किस तरीके से ये रोल प्ले करेगा यहां पर। सो हेयर सी, दिस इज द वेरिएशन ऑफ कोफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन एंड द बियरिंग कैरेक्टरिस्टिक्स नंबर। तो ये जो बियरिंग कैरेक्टरिस्टिक्स नंबर है आपका जेड एन बाई पी, इसके साथ और कोफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन के साथ एक कर्व ड्रॉ किया मैकी ब्रदर्स ने, ये एनालिसिस की फॉर डिफरेंट डिफरेंट बियरिंग्स। इन्होंने चेक किया कि जेड एन बाई पी, दैट इज द बियरिंग कैरेक्टरिस्टिक्स नंबर और कोफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन, इसके बीच में रिलेशन क्या है, कोफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन और बियरिंग कैरेक्टरिस्टिक्स नंबर के बीच में क्या रिलेशन है सी, और हमारी बियरिंग कहां पर काम करनी चाहिए, हमको अपनी बियरिंग के लिए बियरिंग कैरेक्टरिस्टिक्स नंबर कितना रखना चाहिए। सी हियर, बियरिंग मॉडुलस, इसको हम लोग अल्फा से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, बियरिंग मॉडुलस। दैट मीन्स बियरिंग कैरेक्टरिस्टिक्स नंबर की वो वैल्यू जहां पर कोफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन क्या है, मिनिमम है। गेटिंग माई पॉइंट, बियरिंग मॉडुलस क्या है, बियरिंग मॉडुलस इज द मिनिमम वैल्यू ऑफ बियरिंग, सॉरी इज द वैल्यू ऑफ बियरिंग कैरेक्टरिस्टिक्स नंबर फॉर विच द कोफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन इज मिनिमम। देखो जिस बियरिंग कैरेक्टरिस्टिक्स नंबर के करस्पॉन्डिंग आपको कोफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन सबसे कम मिल रहा है, उसको हम लोग क्या बोले, बियरिंग मॉडुलस। अब आपकी जो बियरिंग है वो वर्क कहां पर करनी चाहिए। सी, ये जो रीजन है ये थिक लुब्रिकेशन का है और ये जो रीजन है ये थिन लुब्रिकेशन का है ना। सो ये ऑब्जर्व किया गया कि जब आपकी बियरिंग इसके राइट हैंड साइड में वर्क कर रही है, जो लाइन आपको दिख रही है एसी लाइन, एसी लाइन के अगर राइट हैंड साइड में आपकी बियरिंग वर्क कर रही है, तो एक बात बताइए, अगर आपका जेड एन बाई पी इंक्रीज कर रहा है, इफ योर जेड एन बाई पी इज इंक्रीजिंग, जेड एन बाई पी अगर आपका इंक्रीज कर रहा है, तो कोफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन के साथ क्या हो रहा है, व्हाट इज हैपनिंग टू द कोफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन, वो भी तो इंक्रीज कर रहा है ना, वो भी इंक्रीज कर रहा है। अगर ये वैल्यू इंक्रीज हो रही है तो म्यू भी आपका इंक्रीज हो रहा है। आर यू गेटिंग माई पॉइंट? सो लेट्स एनालाइज दिस, इसको चलिए एनालिसिस करते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग एनालिसिस है ना, बहुत ही इंटरेस्टिंग एनालिसिस है। सो सी, स्टेबल रीजन की बात करते हैं, स्टेबल रीजन, स्टेबल रीजन, और इस रीजन को आप बोलते हो सेल्फ करेक्टिंग रीजन, इस रीजन को आप बोलते हो सेल्फ करेक्टिंग रीजन। क्यों बोलते हो, अभी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। ओके, सेल्फ करेक्टिंग रीजन। सो व्हाई दिस इज कॉल्ड एज स्टेबल रीजन और द सेल्फ करेक्टिंग रीजन। सी, आप लोग को पावर लॉस का फॉर्मूला पता है ना। सो पावर लॉस का फॉर्मूला क्या था, अभी मैंने ऊपर आप लोग को स्टार्टिंग में बताया था, पावर लॉस दैट इज गिवन बाय म्यू इनटू डब्ल्यू इनटू वी, है ना। म्यू क्या है, आपका कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन, डब्ल्यू क्या है, जो लोड उसके ऊपर एक्ट कर रहा है, और वी जो है वो वेलोसिटी है। ठीक है, तो सपोज करिए आपकी बियरिंग कहां पर है, यहां पर काम कर रही है, राइट हैंड साइड ऑफ दिस लाइन ए बी। आर यू गेटिंग माई पॉइंट? तो अभी जो आपकी बियरिंग है वो यहां पर कहीं पर है, राइट हैंड साइड ऑफ दिस लाइन ए सी। सो अगर ये राइट हैंड साइड में है, सो क्या होगा,
किसी वजह से सपोज करिए W बढ़ गया, किसी वजह से सपोज करिए W की वैल्यू बढ़ गई, किसी वजह से हो सकता है आपकी W की वैल्यू, आपने लोड इंक्रीज कर दिया, तो लोड इंक्रीज करने की वजह से पावर लॉस क्या होगा? चलिए बताते जाइए सब लोग फटाफट आप लोग। लोड आपने इंक्रीज किया तो पावर लॉस क्या हो जाएगा? अगर आपने देखिए यहां पर मैं फॉर्मूला अलग अलग से लिख रहा हूं, म्यू डब्ल्यू वी, तो अगर आपने यहां पे लोड को इंक्रीज किया तो पावर लॉस भी आपका इंक्रीज कर जाएगा। ठीक है, चलिए पावर लॉस इंक्रीज कर गया। पावर लॉस इंक्रीज करने का मतलब है कि हीट जनरेशन बढ़ेगा। भाई जितना ज्यादा पावर लॉस होगा तो बियरिंग के अंदर उतनी ज्यादा हीट जनरेट होगी, तो अगर हीट जनरेट होगी तो टेम्परेचर भी तो बढ़ेगा, है ना? सो हीट जनरेट होगी तो टेम्परेचर भी बढ़ेगा। अच्छा, टेम्परेचर बढ़ने की वजह से डायनेमिक विस्कोसिटी क्या होगी? ये आप लोगों ने फ्लूइड मैकेनिक्स में पढ़ा होगा। व्हाट विल हैपन इफ द टेम्परेचर विल इंक्रीज, सो डायनेमिक विस्कोसिटी विल इंक्रीज और डिक्रीज? सो टेल मी, इफ द टेम्परेचर विल इंक्रीज सो डायनेमिक विस्कोसिटी के साथ क्या होगा, ये इंक्रीज करेगी या डिक्रीज करेगी? डायनेमिक विस्कोसिटी डिक्रीज करती है ना, आप लोगों ने फ्लूइड मैकेनिक्स पढ़ा होगा कि डायनेमिक विस्कोसिटी क्या होती है, डिक्रीज करती है। टेम्परेचर बढ़ाओगे तो डायनेमिक विस्कोसिटी विल डिक्रीज। डायनेमिक विस्कोसिटी अगर डिक्रीज कर रही है देन, डायनेमिक विस्कोसिटी अगर डिक्रीज की है देन जेड एन बाई पी, ये क्या होगा? भाई देखो अगर जेड डिक्रीज हो रहा है तो जेड एन बाई पी भी तो डिक्रीज हो जाएगा। अभी तक देखो यहां तक समझ में आ रहा है सभी को? जहां पर आपको समझ में आना है जिस पॉइंट पर, उस पॉइंट पर मुझे बताइए। ठीक है, एट पॉइंट, जिस पॉइंट पर भी आपको लग रहा है कि डाउट है, ये चीज क्लियर नहीं हुआ, प्लीज पूछिए, क्योंकि ये एक चेन फॉर्म हो जाएगा अभी। सो जेड डिक्रीज होने का मतलब है जेड एन बाई पी डिक्रीज हो रहा है और हमारी बियरिंग जो है राइट हैंड साइड में है, राइट हैंड साइड में है। तो अगर जेड एन बाई पी डिक्रीज होता है तो राइट हैंड साइड में हो तो म्यू के साथ क्या होगा? देखो जेड एन बाई पी डिक्रीज होगा तो म्यू भी तो डिक्रीज हो जाएगा। आर यू गेटिंग माई पॉइंट? सो इफ द जेड एन बाई पी इज डिक्रीजिंग सो आपका म्यू भी डिक्रीज कर जाएगा, है ना? म्यू डिक्रीज, तो म्यू डिक्रीज हो गया, म्यू डिक्रीज हो गया, तो अगर म्यू डिक्रीज हो गया तो पावर लॉस डिक्रीज हो जाएगा। तो हो क्या रहा है, एक फैक्टर बढ़ा रहा है। म्यू डिक्रीज होने का मतलब है कि पावर लॉस जो है वो डिक्रीज हो जाएगी। ठीक है, पावर लॉस डिक्रीज हो गया तो मतलब फिर से टेम्परेचर डिक्रीज हो जाएगा। तो मतलब ये जो चेन है, एक चेन थी जिसने पावर लॉस को बढ़ाया था, फिर उसी की वजह से डिक्रीज भी हो गया। इसीलिए इसको बोलते हैं सेल्फ करेक्टिंग रीजन, दिस इज कॉल्ड एज द सेल्फ करेक्टिंग रीजन। अगर एक पैरामीटर पावर लॉस को बढ़ा रहा है तो दूसरा पैरामीटर ऑटोमेटिक पावर लॉस को डिक्रीज कर देगा। आर यू गेटिंग माई पॉइंट? ये चेन समझ में आई स्टेबल रीजन की? इज देयर एनी डाउट? ये पॉइंट क्लियर है सभी का? क्लियर? चलिए, ये तो हो गया स्टेबल रीजन। अब बात करते हैं अनस्टेबल रीजन की, है ना? अब बात कर लेते हैं अनस्टेबल रीजन की, जिसको हम लोग थिन फिल्म रीजन भी बोलते हैं, ये सेल्फ करेक्टिंग रीजन या थिक फिल्म रीजन भी आप बोल सकते हो। अगर आप अनस्टेबल की बात करते हो तो अनस्टेबल इसके लेफ्ट हैंड साइड है, तो जो इसका लेफ्ट हैंड साइड है वो अनस्टेबल है, ये वाला लेफ्ट हैंड साइड। ठीक है, तो अगर आप लेफ्ट हैंड साइड में काम कर रहे हो, एसी लाइन के लेफ्ट हैंड साइड में आपकी बियरिंग आप अगर ऑपरेट कर रही है, ओके, देन व्हाट विल हैपन? सी, अगर ये लेफ्ट हैंड साइड में ऑपरेट कर रही है, सो सपोज आपका डब्ल्यू की वजह से, अब देखो यहां पर मैं फिर से फॉर्मूला लिख रहा हूं पावर लॉस का। सो पावर लॉस इज गिवेन बाई म्यू डब्ल्यू वी, म्यू इंटू डब्ल्यू इंटू वी, ओके। सो अगर आपका लोड इंक्रीज कर जाता है सो व्हाट विल हैपन टू द पावर लॉस? पावर लॉस आपका इंक्रीज हो जाएगा। तो यहां पर हुआ क्या, आपका लोड इंक्रीज हुआ तो पावर लॉस आपका इंक्रीज हो गया, करेक्ट? नाउ पावर लॉस इंक्रीज होने का मतलब है कि हीट जनरेशन भी इंक्रीज करेगा, और अगर हीट जनरेशन इंक्रीज करेगा तो आपका टेम्परेचर इंक्रीज करेगा, और टेम्परेचर इंक्रीज करेगा तो लुब्रिकेंट की डायनेमिक विस्कोसिटी डिक्रीज करेगी, लुब्रिकेंट की डायनेमिक विस्कोसिटी डिक्रीज कर जाएगी। देखो जरा ये कट तो नहीं रहा है। अगर डायनेमिक विस्कोसिटी डिक्रीज हुई तो जेड एन बाई पी जो है वो आपका डिक्रीज कर जाएगा।
भाई अगर जेड आपका डिक्रीज हो रहा है तो जेड एन बाई पी भी तो डिक्रीज हो जाएगा। और अगर एक बात बताइए, अगर जेड एन बाई पी, जेड एन बाई पी जो है वो आपका डिक्रीज हो रहा है तो म्यू क्या होगा? म्यू इज इट इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग? म्यू के साथ क्या हो रहा है? व्हाट इज हैपनिंग टू द म्यू? So, यहां पर म्यू क्या हो जाएगा? सी, म्यू की वैल्यू जो है, म्यू की वैल्यू इंक्रीज कर जाएगी, म्यू की वैल्यू इंक्रीज कर जाएगी। और अगर म्यू की वैल्यू इंक्रीज करती है, सी हियर, अगर म्यू की वैल्यू इंक्रीज करती है तो पावर लॉस और इंक्रीज हो जाएगा। ओके, सो म्यू की वैल्यू इंक्रीज की तो पावर लॉस और बढ़ जाएगा। तो यहां पर हो क्या रहा है, अगर आप लेफ्ट हैंड साइड में वर्क कर रहे हो तो अगर एक पैरामीटर इंक्रीज कर रहा है पावर लॉस तो उसकी वजह से दूसरा पैरामीटर भी इंक्रीज करने लगेगा। ओके, सो पहले वाले केस में क्या था, एक पैरामीटर बढ़ा रहा था तो दूसरा पैरामीटर उसको डिक्रीज कर रहा था। बट यहां पर क्या होगा कि अगर एक पैरामीटर इंक्रीज कर रहा है तो दूसरा पैरामीटर वो भी इंक्रीज करने लगेगा। सो दिस इज नॉट डिजायरेबल, दिस इज नॉट डिजायरेबल। तो हम नहीं चाहते कि जो हमारी बियरिंग हो वो लेफ्ट हैंड साइड में काम करे, हम चाहते हैं जो हमारी बियरिंग हो दैट शुड वर्क ऑन द राइट हैंड साइड ऑफ दिस लाइन ए बी। और कितने आगे हो, अगर ये वैल्यू अल्फा है बियरिंग मॉडुलस, तो हम चाहते हैं एटलीस्ट 3 अल्फा टू 5 अल्फा पर हमारी बियरिंग वर्क करे। ओके, सो वी वॉन्ट आवर बियरिंग टू वर्क अप एट इन दिस रीजन 3 अल्फा टू 5 अल्फा, तो आपकी बियरिंग सेफ होगी। सो ये थी इन्वेस्टिगेशन, बहुत इंपॉर्टेंट इन्वेस्टिगेशन थी ये, है ना। सो आई होप ये पॉइंट आपको क्लियर हुआ होगा, समझ में आया होगा ये चीज जो मैं आपको समझाने की कोशिश किया यहां पर। ओके, सो आई होप दिस पार्ट इज क्लियर टू एवरीवन नाउ। सो लेट्स मूव दिस वन। सो वही चीज मैंने यहां पर भी लिख दिया हुआ, स्टेबल और अनस्टेबल रीजन को मैंने यहां पर स्टेटमेंट फॉर्म में लिख दिया है, तो आप वो चीज चेक कर सकते हो, है ना, कि अगर आपकी बेयरिंग सपोज करो राइट हैंड साइड में वर्क कर रही है और किसी भी रीजन की वजह से बियरिंग कैरेक्टरिस्टिक नंबर घट गया, है ना, जेड एन बाई पी आपका डिक्रीज हो गया, वो कोई भी रीजन हो सकता है, हो सकता है स्पीड कम हो गई हो, कुछ भी हो सकता है, तो उसकी वजह से क्या होगा, वो सारी चीजें यहां पर हमने लिखा है, वहां पर मैंने मेंशन कर दिए। सेल्फ करेक्टिंग रीजन क्यों बोलते हैं, क्योंकि अगर एक पैरामीटर उसको पावर लॉस को इंक्रीज कर रहा है तो दूसरा पैरामीटर ऑटोमेटिक उसको डिक्रीज करने लगेगा। ठीक है, तो इसको हम लोग बोलते हैं थिक लुब्रिकेटेड रीजन और सेल्फ ऑपरेटिंग रीजन भी बोलते हैं, अपने आप ऑपरेट करता है, यहां पर आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। बट अगर यहीं पर बियरिंग आपकी लेफ्ट हैंड साइड में चली जाएगी सो दैट इज नॉट डिजायरेबल। सो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। सो सेम चीज यहां पर मैंने मेंशन कर दिया, अगर वो लेफ्ट हैंड साइड में वर्क कर रहा है, इफ इट इज वर्किंग ऑन द लेफ्ट हैंड साइड ऑफ दिस लाइन ए बी, तो अगर आपका किसी वजह से जेड एन बाई पी डिक्रीज होता है तो अगर आपका पावर लॉस इंक्रीज हो रहा है तो दूसरा फैक्टर भी हेल्प करने लगेगा पावर लॉस को इंक्रीज करने में। ठीक है, विच इज नॉट डिजायरेबल, यहां पर मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट भी फॉर्म हो सकता है, विच इज नॉट डिजायरेबल। सो आई होप दिस पार्ट इज क्लियर, है ना। सो यू कैन टेक द स्क्रीनशॉट ऑफ दिस पार्ट एंड फिर आगे बढ़ते हैं एनालिसिस पार्ट पे। सो कुछ फॉर्मुलेस देखते हैं एंड देन विल कम टू द न्यूमेरिकल पार्ट ऑफ दिस पोर्शन। ओके, सो नाउ सी द बियरिंग मॉडुलस, जो अभी हम लोग बियरिंग मॉडुलस की बात कर रहे थे। सो सी व्हाट इज दिस बियरिंग मॉडुलस, यू कैन से दैट इट इज द बियरिंग कैरेक्टरिस्टिक्स नंबर, इट इज द बियरिंग कैरेक्टरिस्टिक्स नंबर एट विच द कोफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन इज मिनिमम, जहां पर आपका कोफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन क्या है, मिनिमम है, एट विच द कोफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन इज मिनिमम। ओके, एंड यू कैन से फॉर सेफ ऑपरेशन,
फॉर सेफ ऑपरेशन बियरिंग शुड, फॉर सेफ ऑपरेशन बियरिंग शुड नॉट बी ऑपरेटेड, बियरिंग शुड नॉट बी ऑपरेटेड फॉर सेफ ऑपरेशन बियरिंग शुड नॉट बी ऑपरेटेड एट बियरिंग मॉडुलस, है ना? अब एग्जैक्टली बियरिंग मॉडुलस पे ही नहीं ऑपरेट करानी चाहिए, शुड नॉट बी ऑपरेटेड एट बियरिंग मॉडुलस, शुड नॉट बी ऑपरेटेड एट बियरिंग मॉडुलस, इट शुड बी ऑपरेटेड, इट शुड बी ऑपरेटेड 3 to 5 times, 3 to 5 times द बियरिंग मॉडुलस, 3 to 5 times द बियरिंग मॉडुलस। सो बियरिंग मॉडुलस से 3 to 5 times पे वर्क करनी चाहिए, ऊपर मैंने आपको ये डेटा भी दे दिया था। सो इट शुड वर्क 3 to 5 times द बियरिंग मॉडुलस, ओके, सो दैट कि उसके राइट हैंड साइड में हो, एक फैक्टर अगर उसको पावर लॉस को इंक्रीज कर रहा हो तो दूसरा फैक्टर उसको डिक्रीज कर दे, ठीक है? सो ये एक टर्म हो गया बियरिंग मॉडुलस। सो कभी कभार क्वेश्चन आ जाता है बियरिंग मॉडुलस, सो बियरिंग मॉडुलस का हमको सिग्निफिकेंस पता होना चाहिए क्या है, कि इस एट दिस पर्टिकुलर वैल्यू आपका जो बियरिंग कैरेक्टरिस्टिक्स नंबर होता है, ये एक्चुअली बियरिंग मॉडुलस क्या है, एक बियरिंग कैरेक्टरिस्टिक्स नंबर है जिसके करस्पॉन्डिंग म्यू की वैल्यू मिनिमम आ रही है, करेक्ट? नाउ सी द सोमरफील्ड नंबर। तो गेट में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो जनरली आपसे सोमरफील्ड नंबर ही पूछ लेते हैं डायरेक्टली, व्हाट विल बी द सोमरफील्ड नंबर, ओके? सो दैट इज गिवन बाई जेड एन बाई पी, जेड एन बाई पी आर बाई सी आर का स्क्वायर, ओके? सो सोमर फील्ड नंबर दैट इज गिवन बाई जेड एन बाई पी आर बाई सी आर का स्क्वायर। यहां पर जेड की जो यूनिट होगी वो पास्कल सेकंड में रखना है, एन आपको रखना है आर पी एस में, और पी आपको रखना है पास्कल में, ठीक है? रेडियस ये आपकी रेडियस है, ये आपकी रेडियल क्लियरेंस है, और यू कैन राइट दिस इज गिवन बाई जेड एन बाई पी डी बाई सी डी का स्क्वायर, ओके? सो सी आर आपकी रेडियल क्लियरेंस है, सी आर इज योर रेडियल क्लियरेंस एंड सी डी इज योर डायमेट्रल क्लियरेंस, डायमेट्रल क्लियरेंस, ठीक है? तो अगर आपको डायमीटर, अगर आप यहां पर डायमीटर पुट कर रहे हो सो यू हैव टू टेक द डायमेट्रल क्लियरेंस, अगर आप रेडियस पुट कर रहे हो सो यू हैव टू टेक द रेडियल क्लियरेंस, तब आपको रेडियल क्लियरेंस कंसीडर करनी चाहिए, ठीक है? तो इस तरीके से आप सोमरफील्ड नंबर कैलकुलेट कर सकते हो। सो जनरली जो क्वेश्चन गेट में पूछे जाते हैं वो आपसे पूछे जाएंगे, आपको सोमरफील्ड नंबर कैलकुलेट करना होगा। सो व्हाट इज द सिग्निफिकेंस ऑफ दिस नंबर, सो सिग्निफिकेंस यू कैन राइट सिग्निफिकेंस ऑफ दिस नंबर, सो फॉर ए गिवेन बियरिंग, फॉर ए गिवेन बियरिंग, फॉर ए गिवेन बियरिंग इट इज कॉन्स्टेंट, इट इज कॉन्स्टेंट, फॉर ए गिवेन बियरिंग इट इज कॉन्स्टेंट, हेंस इट इज यूज्ड, हेंस इट इज यूज्ड टू कोरिलेट, हेंस इट इज यूज्ड टू कोरिलेट, हेंस इट इज यूज टू कोरिलेट डिफरेंट ऑपरेटिंग, हेंस इट इज यूज टू कोरिलेट डिफरेंट ऑपरेटिंग कंडीशंस, डिफरेंट ऑपरेटिंग कंडीशंस, डिफरेंट ऑपरेटिंग कंडीशंस विद द सेम बियरिंग, विद द सेम बियरिंग। सो सेम बियरिंग को डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेटिंग कंडीशंस पे कोरिलेट करने के लिए हम यूज करते हैं सोमरफील्ड नंबर, वी यूज दिस नंबर सोमरफील्ड नंबर, और इसको यूज करते हैं फॉर द डिजाइनिंग ऑफ हाइड्रोडायनेमिक बेयरिंग, हाइड्रोडायनेमिक बेयरिंग के डिजाइनिंग के लिए यूज किया जाता है ये नंबर, ओके? सो जो हम लोग कोरिलेट करते हैं अलग अलग ऑपरेटिंग कंडीशंस में इसकी वैल्यू को, सो ये हम लोग किसके लिए करते हैं, दिस इज फॉर द हाइड्रोडायनेमिक बेयरिंग, हाइड्रोडायनेमिक बेयरिंग्स के लिए यूज करते हैं, करेक्ट? सो आपको ये फॉर्मूला याद रखना बहुत जरूरी है, गेट में 2-3 बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, सिंपल क्वेश्चन होता है, डायरेक्ट फॉर्मूला आपको पता है, पुट करिए वैल्यूज यू विल गेट द आंसर, करेक्ट? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं एंड लेट्स सी व्हाट आर द अदर फॉर्मूलाज। सो ये फॉर्मूले से क्वेश्चन अभी तक तो नहीं पूछा गया है,
है ना, हीट जनरेशन वगैरह के अगर जो फॉर्मूले होते हैं, इन सबसे अभी तक क्वेश्चंस नहीं आए हैं। जनरली आपका सुमर फील्ड वगैरह नंबर से ही है, तो लेट्स सॉल्व द क्वेश्चन, देन विल कम टू दैट, है ना। उस क्वेश्चंस को पहले सॉल्व कर लेते हैं, देन विल कम टू दिस पॉइंट। ओके, सो लेट्स सी दिस वन। सो लेट्स सॉल्व फ्यू न्यूमेरिकल्स, देन विल कम टू दैट। ओके, चलिए इसको कैलकुलेट करिए। सिंपल क्वेश्चन, सो व्हाट इज गिवन इन दिस क्वेश्चन। ए हाइड्रोडायनेमिक जनरल बेयरिंग इज सब्जेक्टेड टू 2000 न्यूटन लोड एट ए रोटेशनल स्पीड ऑफ 2000 आरपीएम। बोथ बियरिंग बोर डायमीटर एंड लेंथ आर 40 मिलीमीटर। इफ द रेडियल क्लियरेंस इज 20 माइक्रोमीटर एंड बियरिंग इज लुब्रिकेटेड विद एन ऑयल हैविंग विस्कोसिटी ऑफ दिस, द सोमर फील्ड नंबर इज, सोमर फील्ड नंबर कितना होगा, ये आपको कैलकुलेट करना है। चलिए बताइए फटाफट से। ओके, सो ट्राई टू सॉल्व दिस क्वेश्चन। ओके, सो सॉल्व दिस क्वेश्चन क्विकली एंड टेल मी द आंसर। सी, यू नो द सोमरफील्ड इक्वेशन। सोमरफील्ड इक्वेशन अभी आपने देखी, दैट इज जेड एन बाई पी आर बाई सी आर का स्क्वायर। ओके, सो दिस इज द सोमरफील्ड नंबर। नाउ कैलकुलेट दीज वैल्यू। जेड आपके पास है, देखिए क्या क्या गिवन है। जेड आपके पास है, यस गिवन है। जेड आपके पास 0.03 पास्कल सेकेंड, ये आपके पास गिवन है। और क्या गिवन है, रेडियल क्लियरेंस सी आर गिवन है 20 माइक्रोमीटर, दैट इज 20 × 10⁻⁶ मीटर। क्या रेडियस गिवन है, सी बोथ बियरिंग बोर डायमीटर एंड लेंथ, दैट मीन्स डायमीटर गिवन है 40 मिलीमीटर, तो रेडियस कितनी हो जाएगी 20 मिलीमीटर। 20 मिलीमीटर को आप लिख सकते हो 0.02 मीटर, ठीक है। ये रेडियस गिवन है, सो रेडियस गिवन है, ये गिवन है, एन गिवन है, क्या आरपीएम में गिवन है, तो आपको इसको चेंज करना होगा स्मॉल एन में। तो स्मॉल एन कितना हो जाएगा, 2000 / 60 आरपीएस। और आपको प्रेशर निकालना होगा, प्रेशर इक्वल्स टू डब्ल्यू बाई एल डी। सो प्रेशर दिस इज गिवन बाई डब्ल्यू डिवाइडेड बाई एल इंटू डी। So, W कितना है, 2000 न्यूटन। और लेंथ और डायमीटर अगर आप बात करोगे, सो लेंथ कितनी है 40 मिलीमीटर, डायमीटर भी 40 मिलीमीटर है, तो यहां पर लेंथ हो जाएगा 0.04 मीटर, डायमीटर हो जाएगा 0.04 मीटर। सो फ्रॉम हेयर यू विल गेट दिस वैल्यू इन पास्कल। तो कितना आ रहा है, सो 2000 डिवाइडेड बाई 0.04 डिवाइडेड बाई 0.04, सो दिस वैल्यू विल बी 125 इंटू 10⁴ इंटू 10⁴ पास्कल, ठीक है। ये हो जाएगा प्रेशर की वैल्यू, ठीक है। ये आ गया आपका प्रेशर। नाउ पुट द वैल्यू इन द सोमरफील्ड नंबर, दैट इज जेड। जेड आपका है 0.03, जेड एन आ जाएगा आपका 2000 / 60, एन आ जाएगा आपका 2000 / 60, और प्रेशर आ गया 125 × 10⁴। ओके, देन आर बाई सी आर, रेडियस है आपकी 0.02 और रेडियल क्लियरेंस है आपका 20 × 10⁻⁶, 20 × 10⁻⁶, इसका कर लीजिए स्क्वायर एंड देन सॉल्व एंड टेल मी कितना आ रहा है। चलिए सॉल्व करते हैं इसको। ये आ गया मेरे पास, इसमें 60 मल्टीप्लाई कर दिया और 0.03 × 2000 डिवाइडेड बाय दिस आंसर इनटू इनसाइड द ब्रैकेट 0.02 E6 कर देते हैं, डिवाइडेड बाय 20 ब्रैकेट क्लोज, इसका स्क्वायर कर देते हैं। सो फ्रॉम हेयर यू विल गेट द सोमर फील्ड नंबर है 0.8, यहां से आपका सोमर फील्ड नंबर आ जाएगा 0.8। ओके, सॉरी वेटिंग दिस आंसर। सो सोमर फील्ड नंबर यहां पर आ जाएगा 0.8। इज इट क्लियर, दिस पार्ट क्लियर हुआ सभी का, आंसर आ रहा है। हैव यू गॉट द आंसर? ओके देन, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। सो लेट्स सी द नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं।
सो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रॉम गेट 2007. सो हेयर ऑल्सो दे आर आस्किंग द सोमर फील्ड नंबर. यहां पर भी आपसे सोमर फील्ड नंबर ऑफ द बियरिंग पूछा जा रहा है. सो वॉट इज गिवन इन द क्वेश्चन, ए नेचुरल फीड जनरल बियरिंग ऑफ डायमीटर 50 मिलीमीटर एंड लेंथ 50 मिलीमीटर ऑपरेट्स एट 20 रेवोल्यूशन पर सेकेंड. यहां पर दिया हुआ है कितना रेवोल्यूशन, 20 रेवोल्यूशन पर सेकेंड. अच्छा यहां पर n की वैल्यू आरपीएस में गिवन है, तो यहां पर आपको चेंज करने की जरूरत नहीं है. कैरीज ए लोड ऑफ 2 किलो न्यूटन, W इज गिवन एज 2 किलो न्यूटन. द लुब्रिकेंट हैज ए विस्कोसिटी ऑफ 20 मिली पास्कल सेकेंड, Z आपको गिवन है 20 मिली पास्कल सेकेंड. ओके एंड रेडियल क्लियरेंस आपको गिवन है 50 माइक्रोमीटर, रेडियल क्लियरेंस आपको गिवन है 50 माइक्रोमीटर. द सोमर फील्ड नंबर इज, सो चलिए सॉल्व करिए, बताइए कितना आ रहा है सोमर फील्ड नंबर यहां से आपका. सो S इक्वल्स टू जेड एन बाई पी, आर बाई सी आर का कर देते हैं स्क्वायर. प्रेशर विल बी W डिवाइडेड बाई L इंटू डी. W है आपका 2 किलो न्यूटन, सो 2000 न्यूटन. लेंथ और डायमीटर दोनों सेम है, दैट इज 0.05 मीटर इंटू 0.05 मीटर, तो मीटर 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 स्क्वायर हो जाएगा. क्योंकि आपको प्रेशर को पास्कल में दिखना है, सो दिस वैल्यू विल बी 2000.05.05. तो ये आ जाएगा 8 इंटू, यहां से प्रेशर आ जाएगा आपका 8 इंटू 10 टू द पावर 1, 2, 3, 4, 5, 10 टू द पावर 5 पास्कल, ये हो गया आपका प्रेशर. ठीक है, तो यहां पर वैल्यूज पुट करिए सोमर फील्ड नंबर की, यहां पर आप वैल्यूज पुट करिए. सोमर फील्ड नंबर जेड दिया हुआ है 20 मिली पास्कल सेकेंड, सो 20 मिली पास्कल सेकेंड 20 इंटू 10 टू द पावर माइनस 3 पास्कल सेकेंड आ जाएगा. एन दिया हुआ है 20, 20 रेवोल्यूशन पर सेकेंड. ओके सो एन आ जाएगा जेड एन बाई पी, पी है आपका 8 इंटू 10 टू द पावर 5, तो ये आ गया जेड एन बाई पी, करेक्ट. अब आपके पास यहां पर क्या बचा, आर बाई सी आर का स्क्वायर, तो रेडियस कितनी हो जाएगी, तो यहां पर 50 मिलीमीटर है. अच्छा रेडियल क्लियरेंस कितना गिवन है, 50 माइक्रोमीटर, और रेडियस हो जाएगा 25 मिलीमीटर, सो 25 मिलीमीटर को आप लिख सकते हो 0.025 मीटर, और क्लियरेंस कितनी है 50 माइक्रोमीटर, सो दिस विल बी 50 इंटू 10 टू द पावर माइनस 6 माइक्रोमीटर, इसका कर दीजिए स्क्वायर. सो इसको सॉल्व करिए और बताइए कितना आ रहा सोमर फील्ड नंबर. सो 20 इंटू 20 डिवाइडेड बाई दिस आंसर इंटू 1 ई माइनस 3 देन इंटू 0.025 ई 6 डिवाइडेड बाई 50, इसका कर देते हैं स्क्वायर. So, यहां से ये आंसर आ जाएगा कितना रहेगा लोग, आप एक बार चेक करिए, आर यू गेटिंग द सेम आंसर 0.125. सो सोमर फील्ड नंबर यहां से आपका आ जाएगा 0.125. इज इट क्लियर, तो सोमर फील्ड नंबर यहां से आ जाएगा, इसकी वैल्यू 0.125 विल बी द आंसर. ठीक है, सोमर फील्ड हो जाएगा 0.125, सो दैट इज गिवन इन ऑप्शन बी. ठीक है, तो सिंपल क्वेश्चन है सोमर फील्ड नंबर के, जैसे आप देखो दो तीन बार ये चीज पूछा गया है, सोमर फील्ड नंबर के ही ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है. लेट्स ओके टॉर्क लॉस, तो ये वाला जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसको करने से पहले थोड़ा सा ऊपर थ्योरेटिकल पार्ट पे वापस चलते हैं. सो कहां पर थे हम लोग, यस हीट जनरेशन, सोमर फील्ड नंबर हो गया था. सो नाउ आफ्टर द सोमर फील्ड नंबर, तो एक तो न्यूमेरिकल यहां पर सोमर फील्ड नंबर से आता है, दूसरे तरीके के जो न्यूमेरिकल्स होते हैं, यस यस अनूप करेक्ट है, बी आंसर आ जाएगा अनूप. ओके सो जो सेकेंड टाइप के न्यूमेरिकल होते हैं वो आपके पावर लॉस के ऊपर होते हैं, सॉरी पावर लॉस के ऊपर तो अभी तक नहीं पूछा गया है, टॉर्क लॉस और पावर लॉस, यस यस पावर लॉस, हीट जनरेशन के ऊपर नहीं पूछा गया है. तो एक क्राइटेरिया होता है आपका हीट जनरेशन वाला. ओके सो व्हाट इज दिस, सी हियर, तो अगर आप बात करें हीट जनरेशन की, सो व्हाट इज द हीट जनरेशन, सो हीट जनरेशन इज गिवन बाय एचजी वैल्यू, ये आ जाता म्यू डब्ल्यू और वी. ओके सो जितने पावर लॉस हो रही है, सो दैट विल बी द हीट जनरेशन आल्सो, ये हीट जनरेशन हो जाएगा. और यहां पर जो वेलोसिटी है दैट इज गिवन बाय पाई डी एन बाई 60, पाई डी एन बाई 60, डी क्या है जनरल का डायमीटर, डी इज द जनरल डायमीटर, जनरल डायामीटर. ओके इसको आपको मीटर में लिखना है. ठीक है, और ये जो है रेवोल्यूशन है आरपीएम में, तो आपका फाइनल आंसर मीटर पर सेकंड में आ जाएगा. सो इतने वॉट, दिस वॉट विल बी द हीट जनरेशन.
ओके सो म्यू डब्ल्यू वी विल बी द हीट जनरेशन, करेक्ट। नाउ ये तो हो गई हीट कितनी जनरेट हो रही है बेयरिंग के ऊपर। अच्छा इस तरीके का क्वेश्चन अभी तक गेट में नहीं पूछा गया, बट फिर भी हम लोग फॉर्मुलाइज देख लेते हैं, कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं, छोटा सा कॉन्सेप्ट है 5 मिनट का, सो दैट अगर कुछ आ भी जाता छोटा मोटा क्वेश्चन सो वी शुड बी एबल टू सॉल्व दीज क्वेश्चन। ओके सो हीट जनरेशन दैट इज गिवन बाई म्यू डब्ल्यू वी एंड हीट डेसिपेशन, हीट डेसिपेटेड टू द सराउंडिंग, हीट डेसिपेटेड टू द सराउंडिंग। तो बियरिंग के अंदर अगर हीट जनरेट हो रही है तो कितनी हीट सराउंडिंग को डेसिपेट की जा रही है, ओके सो कितनी हीट सराउंडिंग में जा रही है इसमें, सो दैट इज गिवेन बाई कन्वेक्शन, आप लोग पढ़ते हो हीट ट्रांसफर में न्यूटन्स लॉ ऑफ कन्वेक्शन, सो फ्रॉम हेयर दैट इज गिवन बाई सी ए डेल्टा टी, और डेल्टा टी क्या है, टी वी माइनस टी ए। ओके सो टी बी माइनस टी ए, सो वॉट इज दीज वैल्यूज, सो लेट्स चेक टी बी माइनस टी ए। सो ये आप लोग हीट ट्रांसफर में पढ़े होंगे, न्यूटन्स लॉ ऑफ यहां जब कन्वेक्शन में होता है, न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग। ओके सो कन्वेक्शन हीट ट्रांसफर से ही आ जाएगा आपका, जो सराउंडिंग में कितनी ट्रांसफर हो रही है, सो दैट इज गिवन बाय सी ए डेल्टा टी, वेयर सी ए इज द हीट डेसिपेशन कोफिशियंट, हीट डेसिपेशन कोफिशियंट। वॉट पर मीटर स्क्वायर केल्विन, वॉट पर मीटर स्क्वायर केल्विन विल बी द यस कन्वेक्शन में, यस हाँ कन्वेक्शन में पढ़ते हम लोग। सो हीट डेसिपेशन कोफिशियंट एंड टी नॉट यहां पर आ जाएगा ऑयल टेम्परेचर, ऑयल टेम्परेचर टी नॉट जो है आपका ऑयल टेम्परेचर है, टी ए जो है वो आपका एम्बियंट टेम्परेचर है, एम्बियंट टेम्परेचर, ओके टी आपका एम्बियंट टेम्परेचर है, एंड टी बी जो है वो आपका बियरिंग टेम्परेचर है, वो आपका बियरिंग का टेम्परेचर, बियरिंग के सर्फेस पे जो टेम्परेचर होगा दैट विल बी द बियरिंग टेम्परेचर, करेक्ट। अब देखो इसको यहां पर मैं आपको रिप्रेजेंट करके दिखा दे रहा हूं, ओके सो ये टी ए हो गया जो कि एम्बियंट का टेम्परेचर होगा, और ये जो बियरिंग के सर्फेस पे जो टेम्परेचर है वो टी बी होगा, और इसके अंदर जो लुब्रिकेंट है, ये जो ऑयल है, इसका जो टेम्परेचर होगा उसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं टी नॉट से, ऑयल का टेम्परेचर, ठीक है। और ये जो बियरिंग टेम्परेचर होता है दैट इज गिवन बाय ऑयल टेम्परेचर प्लस एम्बियंट टेम्परेचर बाय 2, तो ये हो जाएगा आपका बियरिंग का टेम्परेचर, बियरिंग का सरफेस का टेम्परेचर, ठीक है। सो ये हम लोग एवरेज ले लेते हैं कि एवरेज एवरेज मान लेते हैं कि जो बियरिंग के सर्फेस पे टेम्परेचर होगा दैट विल बी द एवरेज ऑफ द एम्बियंट एंड द ऑयल टेम्परेचर। तो यहां पर जब आप पुट करते हो तो ये बियरिंग टेम्परेचर माइनस एम्बियंट टेम्परेचर, ये बियरिंग टेम्परेचर माइनस द एम्बियंट टेम्परेचर, तो यहां से आपको पता चल जाता है कि हीट कितनी डेसिपेट हो रही है सराउंडिंग में, ओके सो दिस इज द हीट डेसिपेटेड टू द सराउंडिंग, क्लियर। सो यहां तक चीजें क्लियर होंगी आई होप। ओके नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट पार्ट, सी अगर आपका हीट डेसिपेशन, इफ द हीट डेसिपेशन, ओके सो इफ हीट डेसिपेशन इज लेस देन द हीट जनरेशन, अगर आपकी हीट ज्यादा जनरेट हो रही है, हीट डेसिपेट कम हो रही है, तब आपको आर्टिफिशियल कूलिंग की रिक्वायरमेंट है, तब आपको आर्टिफिशियल आर्टिफिशियल कूलिंग इज रिक्वायर्ड, आर्टिफिशियल कूलिंग इज रिक्वायर्ड, ओके वहां पर आपको आर्टिफिशियल कूलिंग की रिक्वायरमेंट है। सो आर्टिफिशियल कूलिंग कितनी रिक्वायरमेंट है, दैट इज हीट जनरेट जितनी हो रही है और हीट डेसिपेट जो रिक्वायर्ड है, इतना आपको आर्टिफिशियल कूलिंग की रिक्वायरमेंट होगी, ओके सो दिस इज द आर्टिफिशियल कूलिंग रिक्वायरमेंट। तो आर्टिफिशियल कूलिंग कैसे करोगे, सो उसके लिए आपको एक कूलेंट प्रोवाइड करना होगा, सो कूलेंट का ये मास फ्लो रेट हो गया, कूलेंट की ये स्पेसिफिक हीट हो गई, और ये कूलेंट का इनलेट और आउटलेट टेम्परेचर का डिफरेंस हो गया। तो क्वेश्चन आता है कि मास फ्लो रेट ऑफ कूलेंट कितना रिक्वायर्ड होगा, जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो ये आपसे पूछा जाता है कि मास फ्लो रेट ऑफ कूलेंट कितना होगा, ओके सो ये जो सी पी सी है दिस इज द स्पेसिफिक हीट
कैपेसिटी स्पेसिफिक हीट, कैपेसिटी ऑफ द कूलेंट, जो आप आर्टिफिशियल कूलेंट यूज करोगे उसकी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी जूल पर केजी केल्विन, जूल पर केजी केल्विन या डिग्री सेल्सियस आप लिख सकते हो, ये यूनिट लिखोगे। और एम डॉट सी, ये हो जाएगा मास फ्लो रेट, ये हो जाएगा आपका मास फ्लो रेट, मास फ्लो रेट दैट इज केजी पर सेकंड में होगा, मास फ्लो रेट केजी पर सेकंड में होगा। डेल्टा टी जो होगा वो कूलेंट का डिफरेंस टेम्परेचर होगा, आउटलेट टेम्परेचर ऑफ द कूलेंट माइनस इनलेट टेम्परेचर ऑफ द कूलेंट, टेम्परेचर डिफरेंस ऑफ द कूलेंट, जब कूलेंट एंटर कर रहा है उसका टेम्परेचर क्या है, और जब बियरिंग से उसने हीट बाहर लेके गया तब उसका टेम्परेचर क्या होगा, दैट इज द डिफरेंस। सो ये थोड़ा सा हीट ट्रांसफर का पार्ट यहां पर आ जाता है, हीट ट्रांसफर एंड थर्मोडायनेमिक्स का पार्ट। सो ये मास फ्लो रेट पूछा जाता है, इंजीनियरिंग सर्विसेज में इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बट टिल नाउ देयर इज नो क्वेश्चन इन गेट, बट यू शुड नो सिंपल कॉन्सेप्ट है, ऐसा कुछ भी नहीं है कि बहुत एक्स्ट्रा यहां पर चीजें आपने देखी। सिंपल दो से तीन फॉर्मूले हैं, हीट जनरेशन म्यू डब्ल्यू वी, यहां पर वी वेलोसिटी है, दैट इज गिवन बाय दिस, आपको फॉर्मूले में यूनिट क्या रखनी है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना है। देन ये हीट जनरेशन हुआ और कितनी हीट डेसिपेट हो रही है सराउंडिंग में, ये आपने यहां से कैलकुलेट कर लिया। अब इन दोनों के डिफरेंस से आपको पता चलेगा क्या आर्टिफिशियल कूलिंग की रिक्वायरमेंट है, अगर हीट डेसिपेशन कम है हीट जनरेशन से देन यू नीड आर्टिफिशियल कूलिंग। तो आर्टिफिशियल कूलिंग क्या होगी, कितनी रिक्वायरमेंट होगी, जितना इन दोनों का डिफरेंस होगा उतनी ही आपकी आपको आर्टिफिशियल कूलिंग की रिक्वायरमेंट होगी। तो दैट इज गिवन बाय मास फ्लो रेट ऑफ द कूलेंट, स्पेसिफिक हीट ऑफ द कूलेंट एंड चेंज इन टेम्परेचर। ओके, सो फ्रॉम हेयर यू विल गेट द मास फ्लो रेट ऑफ कूलेंट, जो कि आपसे क्वेश्चन में पूछा जाएगा। ओके, सो एक तो ये पार्ट हो गया। नाउ द लास्ट पार्ट ऑफ दिस चैप्टर, एक लास्ट पार्ट पे आ जाते हैं जिसके ऊपर दो तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं गेट एग्जाम में। सो लेट्स सी द लास्ट पोर्शन ऑफ दिस टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर, दैट इज द पेट्रोफ्स इक्वेशन। सो पेट्रोफ्स इक्वेशन को यूज करते हैं हम लोग कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कैलकुलेट करने के लिए। टू कैलकुलेट द कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन वी यूज द पेट्रोफ्स इक्वेशन। करेक्ट, चलिए। सो यहां पर आपको पूरा कॉन्सेप्ट फ्लूड मैकेनिक्स से यूज करना है, फ्लूड मैकेनिक्स, न्यूटन्स लॉ ऑफ विस्कोसिटी। ओके, सो हेयर यू कैन सी दिस इज योर जनरल, और ये बियरिंग है और ये इन दोनों के बीच में गैप है। ओके, सो दिस इज द गैप बिटवीन द जनरल एंड बियरिंग, C1, C1 इज द गैप बिटवीन द जनरल एंड बियरिंग। सो विल सी कि इसका डेरिवेशन हम लोग क्यों देख रहे हैं, डेरिवेशन देख रहे हैं क्योंकि जो न्यूमेरिकल्स हम लोग सॉल्व करेंगे ना इस पर्टिकुलर टॉपिक से, वो इसके डेरिवेशन पार्ट से हम लोग सॉल्व करेंगे, है ना, डेरिवेशन पार्ट का यूज करेंगे उसको सॉल्व करने के लिए। सो इफ एल इज द लेंथ ऑफ द बियरिंग, ओके, एंड सी वन इज द गैप, सी वन इनके बीच में गैप है, सो वी नो दैट टाउ इक्वल्स टू, आप लोग ये पढ़े होंगे, म्यू डी यू ओवर डी वाई या डी थीटा बाई डी टी फ्रॉम द न्यूटन्स लॉ ऑफ विस्कोसिटी। सो यहां पर जो म्यू है दैट इज द डायनेमिक विस्कोसिटी, बट हम लोग यहां पर इसको जेड से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, इस चैप्टर में हम लोग इसको जेड से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, दैट इज डी यू बाई डी वाई। ठीक है, नाउ स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते हैं। सी, सो यू कैन राइट दिस शेयर स्ट्रेस एज दिस इक्वल्स टू द शेयर फोर्स अपॉन द एरिया, जो शेयर फोर्स जिस एरिया के ऊपर एक्ट कर रहा है, दिस इक्वल्स टू जेड डी यू, ये वेलोसिटी हो जाएगा, डी वाई क्या हो जाएगा, ये गैप हो जाएगा सी वन, डी वाई क्या हो जाएगा, ये जो सी वाई, ये जो सी वन गैप है ये हो जाएगा। करेक्ट, अब यहां पर वैल्यूज पुट करिए। सो फ्रिक्शनल फोर्स और ये जो एरिया हो जाएगी वो एरिया क्या हो जाएगी, पाई इंटू डी इंटू एल, सरफेस एरिया होगी ना, सरफेस एरिया ऑफ द जनरल, सो दैट विल बी पाई इंटू डी इंटू एल, और ये जेड वेलोसिटी क्या हो जाएगा, वेलोसिटी का अभी ऊपर मैंने आपको फॉर्मूला लिखाया था, वेलोसिटी के लिए आप लोग लिखोगे पाई इंटू डी इंटू एन, अगर आपने स्मॉल एन लिख दिया दैट इज आर पी एस, तब आपको 60 से डिवाइड करने की जरूरत नहीं है, इफ यू आर राइटिंग इन आर पी एस देन यू नीड नॉट टू डिवाइड बाई 60। ठीक है,
ये हो गया पाई डी एन, दिस डिवाइडेड बाई, ये जो सी वन है ये टोटल क्लियरेंस का हाफ है ना, टोटल क्लियरेंस का हाफ है। सो यहां पर सी जो आ गया डायमेट्रल क्लियरेंस का हाफ बात करोगे तो ये रेडियल क्लियरेंस आ जाएगा। यहां तक चीजें क्लियर हैं? सो नाउ वी नो दैट कि जो आपका फ्रिक्शनल टॉर्क है, फ्रिक्शनल टॉर्क दिस इज गिवन बाय फ्रिक्शनल फोर्स इनटू द रेडियस, ये फ्रिक्शनल फोर्स इनटू रेडियस के दिया जाता है। सो नाउ इफ यू कैलकुलेट द फ्रिक्शनल टॉर्क, तो यहां से देखिए फ्रिक्शनल फोर्स कितना हो गया, फ्रिक्शनल फोर्स अगर आप यहां से लिखोगे सो दैट इज गिवन बाय जेड पाई डी एन, जेड इंटू पाई डी एन डिवाइडेड बाई सी बाई टू, और यहां पर पाई डी एल चला जाएगा और पाई डी एल और चला गया, और इसके साथ आपने आर और मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये टर्म आपके पास आ गया, दैट इज द फ्रिक्शनल टॉर्क। एंड फ्रिक्शनल टॉर्क का हमारे पास फॉर्मूला ये भी है, दैट इज म्यू इंटू डब्ल्यू इंटू आर, है ना। फ्रिक्शनल टॉर्क क्या है, फ्रिक्शनल टॉर्क अगर आप बात करोगे तो फ्रिक्शनल फोर्स इंटू रेडियस, और फ्रिक्शनल फोर्स आपको पता है म्यू इंटू द नॉर्मल फोर्स, तो डब्ल्यू लोड नॉर्मल लोड ही तो है, सो म्यू डब्ल्यू आर। तो आपको इक्वेशन वन मिल गई, इक्वेशन टू मिल गई, इन दोनों को इक्वेट कर दो, यहां से आपको म्यू का एक रिलेशन पता चल जाएगा। सो फ्रॉम हेयर यू कैन राइट फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू, फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू यू कैन गेट म्यू इक्वल्स टू टू पाई स्क्वायर जेड एन बाई पी डी बाई सी। ओके सो ये आ जाएगा यूजिंग द पेट्रोफ्स इक्वेशन, म्यू आपका आ जाएगा कोफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन, ये आपका है कोफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन, दिस इज द कोफिशियंट ऑफ फ्रिक्शन, और यहां पर जेड जो है दैट इज द डायनेमिक विस्कोसिटी। सो अगर ये वैल्यूज आपके पास गिवन है सो यू कैन कैलकुलेट दिस वन, है ना, आप ये कैलकुलेट कर सकते हो। अगर क्वेश्चन में देखो, अब कहीं कहीं देखोगे ना बुक्स वगैरह में प्लस के लिखा होता है, बट गेट में ऐसा नहीं पूछेगा, के जो होता है लीकेज फैक्टर वगैरह होता है, अगर ये गिवन है तो ऐड कर दो, नहीं गिवन है तो बस इतना फॉर्मूला आप याद रखो, ठीक है, जस्ट रिमेंबर दिस वन। यहां से यहां तक अगर क्वेश्चन में लीकेज फैक्टर वगैरह कुछ दिया हुआ है तो उसको ऐड कर दो इसके साथ, यहां पर के वैल्यू करके दिया होगा लीकेज फैक्टर, अगर कुछ क्वेश्चन में मेंशन है लीकेज फैक्टर तब आप यहां पर कंसीडर कर लो, अगर नहीं गिवन है तो डायरेक्टली बस आप ये फॉर्मूला यूज करो, जस्ट यूज दिस फॉर्मूला, सो यू विल गेट द आंसर म्यू, यहां से आपका आ जाएगा। इज इट क्लियर, क्योंकि आपको ये याद करने की जरूरत नहीं, क्योंकि ये एल एल बाई डी रेशियो के ऊपर डिपेंड करता है, जो के की वैल्यू है ये एल बाई डी रेशियो के ऊपर डिपेंड करती है, और डिजाइन डेटा बुक का पार्ट हो जाएगा, सो दैट इज नॉट रिक्वायर्ड टू रिमेंबर, है ना, उसको याद करने की जरूरत नहीं आपको। ये पार्ट समझ में आया, सो लेट्स मूव टू द न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल पे चलें, लिख लिया सभी ने ये, सो इफ दिस पार्ट इज क्लियर सो लेट्स मूव टू द न्यूमेरिकल पोर्शन देन, है ना, फटाफट से न्यूमेरिकल पे चलते हैं एंड लेट्स सॉल्व द न्यूमेरिकल फ्रॉम दिस पर्टिकुलर पार्ट। चलिए सो दिस वॉज अस इन गेट 2008, सो क्या गिवेन है यहां पर, ए जनरल बियरिंग हैज ए शाफ्ट डायमीटर ऑफ 40 मिलीमीटर, शाफ्ट डायमीटर गिवेन है कितना 40 मिलीमीटर एंड ए लेंथ ऑफ 40 मिलीमीटर, शाफ्ट डायमीटर गिवन है 40 मिलीमीटर, लेंथ गिवन है 40 मिलीमीटर, सो एल और डी दोनों 40 40 गिवन है, द शाफ्ट इज रोटेटिंग एट 20 रेडियन पर सेकेंड, ओमेगा दिया यहां पर, ओमेगा दिया हुआ है 20 रेडियन पर सेकेंड, एंड विस्कोसिटी ऑफ द लुब्रिकेंट जेड आपको मेंशन है, क्लियरेंस गिवन है 0.020 मिलीमीटर, एंड द लॉस ऑफ टॉर्क ड्यू टू द विस्कोसिटी ऑफ द लुब्रिकेंट इज अप्रॉक्सिमेटली, कितना लॉस होगा टॉर्क का ये आपको कैलकुलेट करना है। चलिए फटाफट कैलकुलेट करिए और बताइए क्या आंसर आ रहा है। तो ये दो तरीके के क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं, सो पहला पार्ट मैंने आपको बताया, पहला पार्ट इससे जो आएगा वो सोमरफील्ड नंबर से रिलेटेड क्वेश्चन आएगा, दूसरा जो आता है या तो ये टॉर्क लॉस के ऊपर होगा या पावर लॉस के ऊपर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। So, यहां पर न्यूटन लॉ ऑफ विस्कोसिटी फॉर्मूला यूज करके आपको ये वैल्यू फाइंड आउट करनी है, इसीलिए मैंने आपको वो डेरिवेशन कराया,
क्योंकि आप वो फॉर्मूला अगर यूज करोगे म्यू का तो लंबा हो जाएगा। अगर आप फॉर्मूला यूज करके आप सोचो कि फ्रिक्शनल टॉर्क म्यू डब्ल्यू आर, ये फॉर्मूला यूज कर लेते हैं, और यहां से म्यू की वैल्यू तो हमारे पास है नहीं, डब्ल्यू दिया हुआ है, डब्ल्यू दिया हुआ है नहीं दिया हुआ है, ओके आर आपके पास है, तो आप सोचो कि म्यू की वैल्यू मैं यहां से निकाल लूं, जो अभी मैंने आपको फॉर्मूला बताया म्यू का उससे निकाल लें, और वहां पर डब्ल्यू का रिलेशन आएगा, ठीक है। तो दो तरीका है, एक बहुत ही लेंदी मेथड है, दूसरा शॉर्टकट मेथड है ना। सो एक मेथड आपको क्या कहता है कि फ्रिक्शनल टॉर्क की वैल्यू आप लिखो म्यू डब्ल्यू आर, एक तो ये फॉर्मूला आता है आपके पास, ठीक है, और दूसरा फॉर्मूला आपको यूज करना पड़ेगा म्यू इक्वल्स टू 2 पाई स्क्वायर जेड एन बाई पी डी बाई सी। यहां से तो यहां से आपको म्यू और डब्ल्यू के बीच में एक रिलेशन मिलेगा, और यहां पर भी म्यू और डब्ल्यू है, जब पुट करोगे तो आपको आंसर आ तो जाएगा, बट ये लॉन्ग मेथड है, थोड़ा सा टाइम टेकिंग है, इक्वेशन वन और टू को यूज करके आपका आंसर आ जाएगा, बट दैट इज लेंदी मेथड। सो शॉर्टकट अप्रोच से सॉल्व करते हैं इसको फिर। सो लेट्स सी हाउ टू सॉल्व दिस क्वेश्चन, है ना, फिर इसको देखते हैं कि किस तरीके से सॉल्व करेंगे हम लोग। सो यहां पर वी कैन कैलकुलेट दिस वन, सी वी कैन कैलकुलेट द वेलोसिटी, वेलोसिटी इज गिवन बाय आर इनटू ओमेगा। सो ओमेगा आपका रेडियस कितना गिवन है, डायमीटर है 40, तो रेडियस हो जाएगा 20, 20 मीन 0.02 मीटर, क्योंकि 20 मिलीमीटर होगा तो उसको आपको मीटर में कन्वर्ट करना होगा, सो दैट विल बी 0.02 × 20 मीटर पर सेकेंड। सो ये आ जाएगा आपका 0.02 × 20, ये आ जाएगा 0.4 मीटर पर सेकेंड। यहां से आपकी आ गई वेलोसिटी। नाउ अप्लाई द न्यूटन्स लॉ ऑफ विस्कोसिटी, दैट इज टाउ इक्वल्स टू म्यू, की जगह यहां पर रहेगा जेड, क्योंकि हम लोग जेड से रिप्रेजेंट कर रहे हैं डायनेमिक विस्कोसिटी को, देन वी डिवाइडेड बाई सी। ओके सो जेड क्वेश्चन में गिवन है, कितना गिवन है 20 मिली पास्कल सेकेंड, तो यहां पर आप पुट करिए 20 × 10⁻³ पास्कल सेकेंड। वेलोसिटी अभी आपने निकाला 0.4, और क्लियरेंस कितना गिवन है क्वेश्चन में 0.02, सो क्लियरेंस इज गिवन है 0.02 × 10⁻³, क्योंकि ये आपका किस में गिवन है, मिलीमीटर में गिवन है, सो यू हैव टू कन्वर्ट दिस इनटू मीटर। ओके सो नाउ टेल मी टाउ कितना रहा है, इस यहां से आप टाउ कैलकुलेट करिए। सो यहां से आपका जो शियर स्ट्रेस आ जाएगा वो 400 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर आ जाएगा, दिस विल बी द शियर स्ट्रेस। ओके सो आपको अगर शियर स्ट्रेस मिल गया, दैट इज द 400, सो यू नो दैट शियर स्ट्रेस इक्वल्स टू फोर्स अपॉन एरिया, शियर फोर्स अपॉन एरिया, या बोल सकते हो फ्रिक्शन फोर्स इनटू द एरिया, और एरिया क्या हो जाएगा, एरिया विल बी पाई इंटू डी इंटू एल। सो ये आपका आया है 400 × π। डायमीटर गिवन है कितना क्वेश्चन में, डायमीटर गिवन है 40, और लेंथ भी गिवन है 40, तो यहां पे आप मीटर में कन्वर्ट करोगे, सो 0.04 मीटर × 0.04 मीटर, इतना न्यूटन का फ्रिक्शन फोर्स या आपका शियर फोर्स लग जाएगा। सो ये वैल्यू आ जाएगी आपकी 2.0106 न्यूटन, इतना आपका फ्रिक्शनल फोर्स या मैं बोल सकता हूं शियर फोर्स इसके ऊपर एक्ट कर रहा है। एंड यू नो दैट टॉर्क इक्वल्स टू द फ्रिक्शन फोर्स इनटू द रेडियस, फ्रिक्शन फोर्स है आपका 2.0106, रेडियस डायमीटर अगर 0.04 है तो रेडियस हो जाएगा 0.02 न्यूटन मीटर। तो यहां पर आंसर आ जाएगा आपका 0.0402 न्यूटन मीटर, ये आ जाएगा टॉर्क लॉस, इतना टॉर्क का लॉस हुआ। सो ये किस ऑप्शन में गिवन है, 0.04, ये गिवन है ऑप्शन ए। सो आप इससे भी करते तब भी आपका आंसर आता, बट वो लेंदी हो जाता, आपको कैलकुलेशन ज्यादा करनी पड़ती। यहां पर क्या है, आपने क्या पहले टाउ निकाल दिया, ओके सो यू हैव कैलकुलेटेड द वैल्यू ऑफ टाउ, फिर यहां पर फ्रिक्शन फोर्स आपने निकाल दिया टाउ इंटू एरिया से, यहां पर आपने एरिया को किया मल्टीप्लाई, आपका आ गया टाउ, ठीक है, ये 6 है। सो आंसर आ जाएगा, इज इट क्लियर, ये क्वेश्चन क्लियर हुआ सभी का।
सो आई होप दिस पार्ट इज क्लियर टू एवरीवन। किसी कोई डाउट है तो इसमें पूछिए। सो और विल सॉल्व वन मोर न्यूमेरिकल, है ना, इसी पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट के ऊपर एक और न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं। सो अगर किसी को कोई डाउट होगा तो यहां पर क्लियर हो जाएगा वो डाउट। सो लेट्स सॉल्व वन मोर न्यूमेरिकल फ्रॉम द सेम कॉन्सेप्ट, है ना, उसी कॉन्सेप्ट के ऊपर एक और न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं। ओके, सो यहां पर क्या गिवन है, ए लाइटली लोडेड फुल जनरल बियरिंग हैज जनरल डायमीटर ऑफ 50 मिलीमीटर एंड द बुश बोर ऑफ 50.05 मिलीमीटर। सो द बुश लेंथ इज 20 मिलीमीटर इफ द रोटेशनल स्पीड ऑफ द जनरल इज 1200 RPM, एवरेज विस्कोसिटी ऑफ द लुब्रिकेंट इज 0.03 पास्कल सेकेंड, पावर लॉस कितना होगा। पिछले में टॉर्क लॉस था, यहां पर पावर लॉस आ रहा है। यस अनूप करेक्ट है ना, 0.04 पिछले का आंसर है। यस गुड। तो पिछले वाले क्वेश्चन में आपको टॉर्क लॉस पूछा गया था, यहां पर आपसे पावर लॉस पूछा जा रहा है, तो टॉर्क इंटू ओमेगा कर देगा। बस हमको एक स्टेप और जाकर आगे बढ़ना है, ओमेगा से मल्टीप्लाई करना है। तो बेसिकली वही क्वेश्चन है, उसी तरीके का क्वेश्चन है। चलिए ट्राई करिए इसको, इस क्वेश्चन को ट्राई करिए एंड लेट्स सी व्हाट यू आर गेटिंग। तो लास्ट क्वेश्चन में आपने एक चीज ऑब्जर्व किया होगा, यहां पर दिया हुआ था सिर्फ क्लियरेंस, है ना, लास्ट क्वेश्चन में यहां पर क्लियरेंस मेंशन था। सो व्हेन ओनली नथिंग इज मेंशन, कुछ भी मेंशन नहीं है कि रेडियल है डायमेट्रल है, आपको उसको रेडियल लेके चलना है ना। अगर मेंशन नहीं है कि क्लियरेंस कौन सी, तो आप उसको रेडियल लेके चलना, इसलिए आपने यहां पर देखो सी लिखा था। तो ये रेडियल, क्योंकि यहां पर हमने रेडियल क्लियरेंस ही लिखे थे, है ना, सो हियर वी राइट द रेडियल क्लियरेंस। सो इन दिस क्वेश्चन ऑल्सो, सो अगर आप यहां पर कैलकुलेट करते हो, देखियो यहां पर भी अगर उसी तरीके से स्टेप हम लोग प्रोसीड करते हैं जैसे पिछले वाले क्वेश्चन को किया था, तो यहां पर देखो सबसे पहले तो क्लियरेंस कैलकुलेट करते हैं। सो लेट्स कैलकुलेट द क्लियरेंस। सो क्लियरेंस कितना आ जाएगा, सो यहां पर जो क्लियरेंस आएगा वो आ जाएगा 50.05 - 50 मिलीमीटर, तो ये आ जाएगा 0.05 मिलीमीटर। ये बट ये टोटल क्लियरेंस है, बट हमको क्या चाहिए, रेडियल क्लियरेंस, क्योंकि आपने जब डिराइव किया था फॉर्मूला तो आपने देखा था ना, ये लिखा था इस तरीके से। तो यहां पर ये जो C1 था, तो जब आप विस्कोसिटी वाले फॉर्मूले में लिख रहे थे तो आप C1 लिख रहे थे, है ना। सो C1 क्या हो जाएगा, दैट इज द रेडियल क्लियरेंस, वो हो जाएगा 0.05 / 2, सो 0.025 मिलीमीटर, इतना हो जाएगा आपका रेडियल क्लियरेंस। अच्छा चलिए अब टाउ निकाल देते हैं। सो टाउ इक्वल्स टू जेड डी यू ओवर डी वाई या वी डिवाइडेड बाई C1। सो यहां पर वी दिया हुआ है क्या, नहीं दिया हुआ है, तो वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, पाई डी एन डिवाइडेड बाई 60। पाई डायमीटर कितना है, 50 मिलीमीटर, इसको मीटर में कन्वर्ट करोगे तो कितना हो जाएगा, 0.05, और यहां से एन हो जाएगा 1200 डिवाइडेड बाई 60। सो इफ यू सॉल्व दिस, सो दैट इज पाई डायमीटर है 0.05, पाई डी एन डिवाइडेड बाई इसको 60 से कर देते हैं, तो यहां से आपका आंसर आ जाएगा 3.1415 मीटर पर सेकेंड, 3.1415 मीटर पर सेकेंड। तो यहां पर जेड की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है 0.03 पास्कल सेकेंड, सो पुट द वैल्यू ऑफ जेड 0.03 पास्कल सेकेंड, वेलोसिटी की वैल्यू पुट करिए 3.1415, क्लियरेंस की वैल्यू पुट करिए 0.025, बट आपको मीटर में पुट करना पड़ेगा क्लियरेंस, तो मीटर में 10^-3 आ जाएगा, इतना न्यूटन पर मीटर स्क्वायर का आ जाएगा आपका शेयर स्ट्रेस। सो फटाफट से सॉल्व करिए और बताइए शेयर स्ट्रेस यहां पर कितना आ रहा है। सो इफ यू सॉल्व दिस, 0.03 डिवाइडेड बाई 0.025 ई माइनस 3, सो यहां से जो आपका शेयर स्ट्रेस आ जाएगा दैट विल बी 3769, 3769.91 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर,
दिस विल बी द शेयर स्ट्रेस, ये आ गया आपका शेयर स्ट्रेस। सो वंस यू गॉट द शेयर स्ट्रेस, अब आप शेयर, अब आप फ्रिक्शन फोर्स, या मैं बोल सकता हूं शेयर फोर्स, आप अब आप यहां से कैलकुलेट कर सकते हो। ओके, सो यहां से आपकी वैल्यू आ जाएगी, दिस दिस वन फ्रिक्शन फोर्स, दिस इक्वल्स टू द टाउ इनटू द एरिया, एरिया दैट इज पाई इनटू डी इनटू एल। सो टाउ है आपका 37, टाउ आपका कितना है 3769, 3769.9 इनटू पाई, डायमीटर है 0.05 मीटर और लेंथ है 20 मिलीमीटर, तो कितना हो जाएगा 0.02 मीटर, तो इतना न्यूटन का फोर्स आ जाएगा। सो दिस इंटू पाई इंटू डी इंटू एल, सो जो आपका फ्रिक्शन फोर्स आ जाएगा दैट इज 11.84 न्यूटन। ओके, सो लेंथ एक बार चेक कर लेते हैं, लेंथ दिया हुआ 20 और डायमीटर दिया हुआ 50, सो फ्रॉम हेयर यू विल गेट दिस वैल्यू फ्रिक्शन फोर्स। अब आप यहां से टॉर्क निकाल दीजिए, फ्रिक्शन फोर्स इंटू द रेडियस, सो दैट इज 11.84, रेडियस हो जाएगा 25 मिलीमीटर, सो 25/1000 न्यूटन मीटर, सो दिस इंटू 0.025, तो फ्रिक्शनल टॉर्क हो जाएगा 0.296 न्यूटन मीटर। ओके, सो पावर लॉस अगर आपको चाहिए, सो पावर लॉस पी इक्वल्स टू टॉर्क इंटू ओमेगा, सो दैट इज 0.296, ओमेगा हो जाएगा 2π n/60, इतनी वॉट की पावर लॉस हो जाएगी, सो दैट इज 2π n/60, सो 37 पॉइंट समथिंग आ जाएगा, 37.20 वॉट, ये हो जाएगा आपका पावर लॉस। ओके, सो पावर लॉस हो जाएगा, अच्छा 37.10 कहीं से अनूप आपका, एक जीरो कहीं से वो हो जाएगा, एक बार चेक करो, 37.6 समथिंग आ रहा है ना, तो 37 पॉइंट उसी के आसपास है, बट कहीं जीरो की प्रॉब्लम हुई होगी, जीरो का कैलकुलेशन मिस्टेक हो रहा होगा कहीं पर, आपने 10 कहीं ज्यादा ले लिया होगा, एक बार चेक करना। सो यू विल गेट 37.2, दैट इज गिवन इन ऑप्शन ए, ऑप्शन ए में गिवन है 37। ओके, सो ए विल बी योर करेक्ट आंसर। ओके, सो आई होप दिस पार्ट इज क्लियर। सो ये टेबल देख लेते हैं, दैट इज द लास्ट पार्ट। सो यहां पर जितनी भी चीजें अभी तक हम लोगों ने इस क्लास में आज कवर की है, सो यू कैन सी इसका कंक्लूजन इस टेबल के अंदर है। सो जनरल बियरिंग जो कि आपकी हाइड्रोडायनेमिक बियरिंग का केस हो गया, और एंटी फ्रिक्शन बियरिंग जो आपकी बॉल बियरिंग या रोलर बियरिंग हो गई, सो यू कैन सी कंपेरिजन देख सकते हो कि आप जनरल बियरिंग को यूज करते हो फॉर द हाई स्पीड एप्लीकेशन, एंड दिस रोलर बेयरिंग और द बॉल बेयरिंग्स आर यूज फॉर लो एंड मीडियम स्पीड एप्लीकेशन, एंड दिस इज ओनली फॉर द रेडियल लोड, एंड दिस इज फॉर रेडियल एंड एक्सियल बोथ, है ना, कि एंटी फ्रिक्शन बेयरिंग में रेडियल के भी हैं आपके पास, अगर आप बात करते हो सिर्फ सिलिंड्रिकल रोलर बेयरिंग तो वो भी सिर्फ रेडियल लेता है, बट अगर आप ओवरऑल एंटी फ्रिक्शन बेयरिंग की बात करोगे तो रेडियल और एक्सियल दोनों प्रेजेंट हैं। ओके, जहां पर कॉन्टिन्यूअस सर्विस की रिक्वायरमेंट होती है वहां पर हम लोग जनरल बेयरिंग यूज करते हैं ना, फ्रीक्वेंट ऑन एंड ऑफ नहीं कर सकते, और यहां पर जहां पर इंटरमिटेंट सर्विस की रिक्वायरमेंट है, जहां पर फ्रीक्वेंटली ऑन एंड ऑफ करना है, यहां पर आप इसको यूज कर सकते हो। यस अरूप, 37 उसका आंसर करेक्ट है। ओके, सो कॉस्ट लेस, यहां पर कॉस्ट हाई है मैन्युफैक्चरिंग ऑफ द बॉल्स की वजह से, लाइफ इसकी ज्यादा है, इसकी कम है बिकॉज क्योंकि मेटल टू मेटल यहां पर कॉन्टेक्ट ज्यादा रहेगा, स्टार्टिंग टॉर्क यहां पर ज्यादा है, हेयर स्टार्टिंग टॉर्क इज लेस, रेडियल स्पेस इज लेस, हेयर रेडियल स्पेस इज मोर, यहां पर एक्सियल स्पेस ज्यादा है, यहां पर एक्सियल स्पेस कम है, डैम्पिंग कैपेसिटीज की ज्यादा है, ओके, बिकॉज ऑफ द लुब्रिकेंट इसकी डैम्पिंग कैपेसिटी ज्यादा है, यहां पर इसकी डैम्पिंग कैपेसिटी कम है। सो यू कैन टेक द स्क्रीनशॉट, दिस इज द इंपॉर्टेंट कंपैरिजन, है ना, एक इंपॉर्टेंट कंपैरिजन है बिटवीन द जनरल बेयरिंग एंड द एंटी फ्रिक्शन बेयरिंग। सो ऑल दीज कंपैरिजन वी हैव कवर्ड, है ना, ये सारी चीजें हम लोग ऊपर डिस्कस कर चुके हैं, एंड हेयर एक टेबल के फॉर्म में एक जगह इसको प्रोवाइड कर दिए हैं। ठीक है, सो देर इज वन
मोर टेबल ऑल्सो टाइप्स ऑफ फेलियर के ऊपर भी देख सकते हैं कि इसका सडन फेलियर होता है, उसमें इंडिकेशन होता है कि नॉइस ज्यादा करने लगता है जो आपकी बॉल बेयरिंग वगैरह होती है ये वाला। ओके, सो मिनिमम नॉइज इन ऑल बेयरिंग, यहां पर नॉइज मिनिमम होती है, यहां पर नॉइज आपकी मैक्सिमम होगी, कहां पर इसका एप्लीकेशन है, एंड दीज आर द एप्लीकेशंस ऑफ दिस वन। ठीक है, लुब्रिकेंट कैसे यूज होते हैं वहां पर, यहां पर लुब्रिकेंट कैसे यूज होते हैं, सो ऑल द इंफॉर्मेशन इज गिवेन हेयर। सो ये था आपका बेयरिंग्स चैप्टर जहां पर हम लोगों ने कवर किया रोलिंग कॉन्टेक्ट बेयरिंग और स्लाइडिंग कॉन्टेक्ट बेयरिंग। अंडर रोलिंग कॉन्टेक्ट बेयरिंग हम लोगों ने बॉल बेयरिंग देखा और रोलिंग बेयरिंग देखा। सो बॉल बेयरिंग के 4 सब क्लासिफिकेशन थे, सिमिलरली रोलिंग बेयरिंग के भी 4 सब क्लासिफिकेशन थे। उसके जो आपका थ्योरेटिकल क्वेश्चन पूछा जाएगा वो यही पूछा जाएगा कि ये बेयरिंग किस पर्टिकुलर लोड को बियर कर सकता है, मिस अलाइनमेंट है तब आप कौन सी बेयरिंग यूज करोगे, लाइफ क्या है मिलियन रेवोल्यूशन में, लाइफ क्या है आपकी आर्स में, ये सारी चीज क्वेश्चन उससे पूछे जाएंगे। और आपका जो सेकेंड पार्ट है स्लाइडिंग कॉन्टेक्ट बेयरिंग, इसमें जनरली आपसे सोमरफील्ड नंबर के बारे में पूछा जा सकता है, बियरिंग कैरेक्टरिस्टिक्स नंबर क्या है इसके बारे में पूछा जा सकता है, ठीक है, पावर लॉस क्या है, टॉर्क लॉस क्या है, इस सब से आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सो दैट्स इट फॉर टुडे सेशन, एंड यस इफ यू वॉन्ट टू फॉलो मी, सो यू कैन फॉलो मी हेयर ऑन अनअकेडमी एट unacademy.com/@90alok90। सो यहाँ पर आप मुझे फॉलो कर सकते हो और आप देख सकते हो जितने भी प्रैक्टिस सेशंस हैं, बहुत ढेर सारे प्रैक्टिस सेशंस यहाँ पर हम लोगों ने किए हैं, सो आप उसको देख सकते हो। एंड टुडे वी हैव स्पेशल क्लास ऑल्सो एट 4 PM, सो वी हैव वन स्पेशल क्लास ऑन कॉलम चैप्टर के ऊपर जहाँ पर हम लोग प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। सो यस यू कैन अटेंड दिस सेशन, एंड यस टुडे एट 6 PM देर इज अन अकेडमी कॉम्बैट, तो एक टेस्ट होगा, सो देर विल बी 15 क्वेश्चन कंप्राइजिंग, एंड 1 घंटे में टेस्ट देना होगा, सो यू कैन इनरोल फॉर दैट अन अकेडमी कॉम्बैट। आपको इसको अनलॉक करने के लिए यू कैन यूज दिस कोड टू रजिस्टर, जब आप रजिस्टर करोगे तो आपसे एक कोड मांगेगा, सो देर यू कैन यूज दिस कोड टू अनलॉक द अन अकेडमी कॉम्बैट। एंड यस देर इज ए प्राइज फॉर द रैंकर्स, है ना, टॉप टॉप रैंकर्स में प्राइजिंग भी है, सो यू कैन चेक दैट। ओके, सो यस चैलेंजिंग एंड ओरिजिनल क्वेश्चंस विल बी देयर, क्वेश्चंस बहुत अच्छे मिलेंगे, है ना, क्वेश्चंस यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। सो यस एक बार सिर्फ क्वेश्चंस के लिए जरूर देना ये सेशन आप लोग इसको, और आफ्टर द सेशन इसके वीडियो भी आपको मिल जाएंगे, वीडियो सोल्यूशन भी आपको मिल जाएगा। ओके, सो यस टूडे एट 6 PM, यस 15 क्वेश्चंस एंड 60 मिनट्स विल बी देयर। ओके, सो आपको ऐप डाउनलोड करके वहां पर करना है, एंड यस डोंट फॉरगेट टू लाइक दिस वीडियो एंड शेयर दिस वीडियो विद योर फ्रेंड्स ऑल्सो, एंड इफ यू हैवेंट सब्सक्राइब टू दिस चैनल सो सब्सक्राइब टू दिस चैनल सो दैट यू कैन गेट द नोटिफिकेशन रिगार्डिंग द वीडियोज, एंड इफ यू आर गोइंग फॉर प्लस सब्सक्रिप्शन और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन देन यू कैन यूज माई कोड टू गेट द डिस्काउंट, और इफ यू वॉन्ट टू अनलॉक द स्पेशल क्लास सो यू कैन यूज दिस कोड। ओके, एंड डोंट फॉरगेट टू हिट दिस बेल आइकन सो दैट यू कैन गेट द इंस्टेंट नोटिफिकेशन, और ये टेलीग्राम ग्रुप आप ज्वाइन कर सकते हो, इसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, और मेरे जो पुराने वीडियोस हैं जो भी, और इसके ऊपर मैंने पहले मैराथन सेशन लिए हैं वो भी मिल जाएगा। ओके, सो थैंक यू एवरीवन, बाय बाय, एंड करते हैं आज का सेशन।